Remember you and me, and how careless we could be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah. Never run off. We'd hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, open when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be. Nights, long fights, it felt right, we were alive. We would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless, we were reckless. Time was precious. We loved to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was live, staying out late, testing our fate, running away. We live for today, young and so bold, never get old. Screw what we're told, we can't be controlled. I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be. It's too late now, I remember you and me.
and how careless we could be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah, never run off. We'd hook up in my car, drive it so far. Play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, open when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. Now I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be. Long fights, it felt right. We were alive. We would go out, we were so loud. We were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless. We were reckless, time was precious. We loved to waste time, whiskey and wine. Drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive. Never arrive, our journey was live. Staying out late, testing our fate. Running away, we live for today. Young and so bold, never get old. Screw what we're told, we can't be controlled. Now I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be. But it's too late now, I remember you and me, and how careless we could be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah, never run off. We'd hook up in my car, drive it so far. Play your guitar,
guitar. You'd show me your art, let down our guards, think with our hearts, stare at the stars. We were never apart, drinking too young, way too much fun, out in the sun, or been when it's gone. Took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on. Now I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be. Nights, long fights, it felt right, we were alive, we would go out. कैसे हैं आप लोग और भाइयों, क्या हाल चाल है? गेमर एक्समा विद द साइड वेलकम्स यू ऑल ऑन इम्बाइब ईस्पोर्ट्स यूट्यूब चैनल प्रेजेंट्स बैटल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन ग्रैंड फाइनल्स. Play together, stay united. And नजर डालेंगे यहाँ पर सबसे पहले स्लॉट लिस्ट की तरफ. मैं आपको ब्रीफ में एक बार बता देता हूँ कि कौन कौन किस किस स्लॉट्स पर आज विराजमान है. सबसे पहले आपको मिल जाएगी अंतर्राष्ट्रीय स्पोर्ट्स की टीम, जहां पर आपको खेलते हुए देखने को मिल जाएंगे यूई डार्क, गैसली, रेड यूई एंड पाव किलो. साथ में यहाँ पर आपको मिल जाएंगे जीओ के प्लेयर्स, यानी कि गेम ऑन के प्लेयर्स, एलएसएम वन शॉट की टीम यहाँ पर. चौथे नंबर पर हमारी अपनी, मेरी अपनी सीजीएन स्पोर्ट्स की टीम, जहां पर आपको खेलते हुए देखने को मिलेंगे फ्रेडी उज्जू डाकू एंड हमारे गौरव भैया दी आईजीएल. साथ ही साथ यहां पर आपको मिल जाएंगे ईस्पोर्ट्स मेनिया, बैंगलोर गेमर्स, अर्बन ईस्पोर्ट्स, एनएक्सजी, इम्बाइब ईस्पोर्ट्स इन द फाइनल्स, BCR आपको मिल जाएगी. 302 सजा मिलेगी आज किसे या किसे मिलेगी नहीं रहेगी देखने वाली चीज. साथ ही साथ यहाँ पर PMPC की टीम, द बेस्ट इन द कम्युनिटी टू ऑर्गेनाइज वन ऑफ द बेस्ट पेड स्क्रिम्स ऑन डेली बेसिस. सो PMPC की टीम आज यहाँ पर आपको खेलती हुई देखने को मिलेगी. साथ ही साथ OFC KOD स्पोर्ट्स, अभी तक तो करंट में एकदम बूम बाम चल रहा है KOD स्पोर्ट्स का, तो बादल भाई की ये टीम मिलेगी आपको स्लॉट नंबर 16 पर. लेजिट स्पोर्ट्स पर्पल माफिया लियो भाई की ये टीम, IYD M कॉर्प्स मॉडलिंग कॉर्प्स की ये टीम, कॉम्प्लेक्स स्लेयर्स एंड द नूब गैंग, मेरे हिसाब से ऑलमोस्ट सब आ चुके हैं. IYD के एक प्लेयर की यहाँ पर रहेगी इंतजार, साथ में इम्बाइब का भी एक प्लेयर शॉट यहाँ पर, तो कहीं ना कहीं यूई के 5 प्लेयर्स हैं, तो एक प्लेयर को यहाँ पर वेट जरूर करना पड़ेगा. गेम ऑन का भी एक प्लेयर यहाँ पर अभी के लिए शॉर्ट है, ये इम्बाइब की पुरानी दिक्कत है. ये 3 प्लेयर्स आते हैं ना जाने क्यों. एंड आज तो संडे है मास्टर गॉड, आज तो तूने स्कूल भी नहीं जाना, तेरी टीम कहाँ है, जल्दी लाओ. IYD शुभम यहाँ पर आपको मिल जाएंगे एंड बड़ा जबरदस्त प्रदर्शन इनकी टीम का भी रहता है आज यहाँ पर. ये जो ऑर्गेनाइजेशंस के लिए इवेंट मैनेज किया गया था, एक ऑर्गेनाइजेशन ने ही ये कराया था विद अ सिंगल मोटो, हैशटैग प्ले टुगेदर स्टे यूनाइटेड, मतलब साथ में खेलो क्लेश कम करो. तो क्लेश कम करने के लिए यहाँ पर गठबंधन के लिए सबको बुलाया गया, गठबंधन की सरकार बनेगी एंड टॉप कौन करेगा, सरकार बनेगी किसकी. अभी तक तो यहाँ पर दबदबा है, OFC का भी दबदबा था. वंस अगेन IQ4 के सपोर्टर्स यहाँ पे मुझे बहुत दिख रहे हैं, बट IQ4 की टीम नहीं दिख रही, ऐसा क्यों?
जी हाँ, IQ4 की टीप नहीं है, बट कोई बात नहीं, सपोर्टर्स अच्छी बात है। E-sports mania is Elcraft roster. हाँ, तो कहीं ना कहीं ये चीज है। KOD e-sports OP, I'll be looking out some chats. Mangalore gamers Mithun, welcome to the stream Mithun. And legit SMR Vasu, welcome to the stream and thank you all those जिन्होंने इस इवेंट को अच्छा decent support दिया। ऐसा नहीं है कि below expectations or par expectations, the average we thought we have got and thank you to all those who made this thing happen. And Blade Gaming YT says game on, तो बिल्कुल यहाँ पर game on, आखिरी player game on के यहाँ पर आ चुके हैं। गौतम भाई यहाँ पर, इन्हें भी हम जानते हैं अच्छे से, बड़ा जबरदस्त ये GFX करते हैं। IMB के सैफ यहाँ पर आ चुके हैं, तो कहीं ना कहीं इंतजार हुआ खत्म, सिर्फ सैफ एंड ये गेम ऑन के प्लेयर की वजह से ही था इंतजार। एंड सब विराजमान हो चुके गेम ऑन वाले भैया, आप भी अपनी ये पहली कुर्सी छोड़कर अपने स्लॉट की पहली कुर्सी पर विराजें एंड हमें शुरुआत करने का मौका दें। चार बैक टू बैक मैचेस खेले जाने वाले हैं, पहला ये मैच खेला जाएगा रंगल के मैच के अंदर। एंड थैंक यू फॉर द सुपर चैट केओडी एंड माय व्यू इन द चैट, $2.79 कैनेडियन, कनाडा तो आया मेरा प्रा, प्राणो सलाम करो हो बादल भाई, ओपन द चैट कर दो एक बार, वन अ बिग हैशटैग, अ वेरी बिग शाउट आउट टू केओडी एंड बादल भाई। लेट्स गो, यहां पर हो चुका है पहला मैच शुरू, अब आएगा ना मजा, अब देखते हैं यहाँ पर, अब ट्रस्ट वर्सेस CGN, CGN वर्सेस अर्बन, अर्बन वर्सेस इम्वाइब एंड साथ में KODN लेजेट, ओए होए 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 होए, क्या ही मजेदार ये सिनेरियो रहने वाला है, कितना जबरदस्त ये माहौल रहने वाला है, अब देखना होगा। अर्ली इन द मैच आई एम प्रीटी मच एक्साइटेड, इफ यू गाइस आर एक्साइटेड टू जस्ट लेट मी टेल यू व्हाई एग्जैक्टली द गेम साउंड इज नॉट कमिंग, गिव मी अ मोमेंट, डज इट फाइन, actually yes, so we'll be just waiting for this glitch to you know bhag jaye yahan se jaldi se ye glitch. And hello Mayavi Sonali Jan, welcome to the stream. KOD is your PC CGNOP bolte, are thank you for the super chat. Swamadeep Sarkar BCR for the win, wo to dekhna padega na, wo to dekhna padega Bagadi, 40 rupaye mein kya ye kar raha baba. Reaper X is a main roster of IYD, okay. Legit, legit, CGN, BCR, KOD will be having number of supporters out there. IQ4 and 1M को हम यहाँ पर थोड़ा सा मिस करेंगे, जिनकी लाइनअप में कहीं ना कहीं दम जरूर था, बट वो स्पैरो का जो नेट था ना, वो कहीं ना कहीं इन्हें क्वालिफाई करने में अटका गया, हो सकती है वो चीज मुमकिन। एंड पहला ये मैच सुबह सुबह का ये मैच, और ग्लिच ने किया हमारा स्वागत, कोई नहीं कर लेंगे रीस्टार्ट, क्या ही जा रहा है हमारा, नहीं आती गेम ना आए कर लेंगे हम जुगाड़, जी लेंगे अपनी जिंदगी ऐसी, जब ये नहीं मानते तो फिर कोई बात नहीं। केओडी स्पोर्ट्स ऑलवेज ओपी, आप सपोर्ट क्यों नहीं करते ईएम टीम को, टॉक्सिक साक्षे, ऐसा तो मत बोलो यार, ऐसा तो नहीं है मैं किसी को सपोर्ट क्यों ना करूं, एंड ईएम वाले से तो एलक्राफ्ट के हमारे भाई बंधु खेल रहे, हमारे शिनशन ब्रो खेल रहे, ब्रो शिनशन ब्रो, बैंगलोर गेमर्स यहाँ पर जीजो के साथ, यहाँ पर ये जो मैच स्टार्ट इन 59 सेकंड्स, इनसाइड द लॉबी भी है तो ज़्यादा टाइम नहीं लेते, जब पता ही है कि ग्लिच लगना ही है, जब ग्लिच लग ही चुका है तो जल्दी से इसको कर लेते हैं, रीड अ स्टार्ट। KOD Esports, लेट्स हिट 100 लाइक्स, जल्दी से जाओ 100 लाइक्स पूरे कर दो यार, KOD Esports ऑलवेज ओपी, रीपर एक्स, ये मैं पढ़ चुका हूँ, जो चैट में पढ़ चुका हूँ, अच्छा डिले भी तो है, ओके चलो, आप स्पैम कर रहे हो दिस इज गुड, बट जब आपको पता लग जाए कि हाँ हमारा ये जो मैसेज है रीड कर लिया गया, उसके बाद दोबारा उसको स्पैम मत करो, कुछ नया स्पैम करना ताकि मजा भी आए, ओके अब ट्रस्ट बोलते, असुर गेमिंग वाइट इज सपोर्टिंग अब ट्रस्ट, एंड क्यों ना हो भाई, अब ट्रस्ट भी तो सबको इतना सपोर्ट करता है, करो अपनी अपनी फेवरेट टीम्स को सपोर्ट करो, एंड जल्दी से जल्दी यहाँ पर ये ग्लिच हो जाए बस खत्म, और अपना मैच हम करेंगे शुरू, सुबह सुबह का पहला मैच, सुबह सुबह की पहली बीटी, एंड उम्मीद करते हैं कि आप सब ने अपना ब्रेकफास्ट कर लिया होगा, क्योंकि मैंने नहीं किया, बट अभी के लिए नजर डालेंगे यहाँ पर, ले तो आया मैं स्पॉन आइलैंड के अंदर, बेटे लॉबी शुरू हो चुकी है, अंदर चलो, 80 बंदों की लॉबी तो रेडी हो चुकी है, धीरे धीरे किल फीड दिखेगी, एंड धीरे धीरे हमें OG रेड दिखेंगे, जो ब्लू कलर के स्काई एंड हरी कलर की घास में खड़े हैं, नाम इनका रेड है, बट जाके लूटो रेड भाई, यहाँ क्या कर रहे हो, क्यों बैठे हो खाली, क्या खाओगे माँ बहन की गाली, जल्दी बजाओ ताली, जल्दी से कर दो लाइक एंड सब्सक्राइब जिसने अभी तक नहीं किया। हाई प्लाइबिलिटी यहाँ पर सलमान बॉय के चलते KOD के प्लेयर्स को कर रहे हैं डाउन, वो चिंकी तो बिल्कुल आना ही नहीं चाहिए था, वो चिंकी तो आना ही नहीं चाहिए था। रेड बुल किधर है, रेड बुल तो पेट में है और मुंह से निकलेगी, बट अभी के लिए जियो के 4 एस मानो पी
पूरे जोर लगाते हुए खिड़की टापने की कोशिश कर रहे हैं, नहीं टाप पा रहे। नहीं हो रहा क्या ये मोहन भाई? नहीं हो रहा क्या ओजी के डार्क ये सड़क के बीच में? टीजीएन की तरफ नजर डालते हैं, कहीं ना कहीं हमारी हेल्प कर सकते हैं इंग्लिश ठीक करने में। लगेगा कम से कम 2 मिनट का समय तो गाइस लगेगा ये, जब तक सारा सामान सारी लॉबी लूबी रेंडर होगी तक के लिए कुछ समय तो जरूर लगेगा। ईएम शिनचैन ये रेडी घूम रहा था, इसी को दिखाते हैं, ये ठीक कराने में हेल्प करेगा। टीजीएन ओपी मैंगलोर गेमर्स एंड चैट सेक्शन इज गुड यार, केओडी इज ऑलवेज बूम बम करने के लिए तैयार, लेजिट और ग्रेट इनिशिएटिव बाय इम्बाइब, मच अप्रिशिएटेड पराग भाई सेज लेजिट और थैंक यू फॉर द 100 रुपीस सुपर चैट मेरे भाई, लेजिट ओपन द चैट एवरीवन द वन हु आर यू नो कमिंग अक्रॉस टू अप्रिशिएट द फैक्ट दैट इम्बाइब हैड ऑर्गेनाइज्ड सच अ ग्रेट इवेंट, वी अप्रिशिएट द फैक्ट दैट यू अप्रिशिएट अस एंड गाइज यू शुड अप्रिशिएट देम एज वेल। सो एक दूसरे को अप्रिशिएट करो, एक दूसरे का साथ दो, एक दूसरे को सपोर्ट करो एंड दिस इज वॉट इम्बाइब हैज टू से, प्ले टुगेदर स्टे यूनाइटेड एंड ए ग्लिच काफी जल्दी होने वाला है ठीक। ऊंची नीची कूदियां मारी थी अभी इस भाई ने एंड ये करवा देंगे, ये हमारी हेल्प जरूर करेंगे। इंजन इतना लंबा ग्लिच मत दे यार, हो गया बस अब 2 मिनट से ऊपर होने वाले, जल्दी जल्दी ठीक करो। टीटो एमजी के टीटो यहाँ पर हाइप क्या अपेक्स? अरे भाई ये तो मूव ही नहीं कर रहे यार, किसी गाड़ी वाले को पकड़े क्या? वो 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 बीसीआर कराएगा, बीसीआर कराएगा बगाड़ी तेरी तेरी टीम कराएगी ठीक। और माए भी क्या हाल है, कल उतरी या नहीं? अबे इसकी नहीं उतरी गेम की यार, बंदा ये बिंदास है। कोई नहीं गाइस चिल करते हैं, आराम से आएगा, कल से फाइनल स्टार्ट है। ओके आया मेरे पास मैसेज कि कल से फाइनल स्टार्ट है तो कर देना फाइनल्स, थोड़ी है कर देंगे आपका भी काश, बट ये इसको ठीक कराओ आज गाइस, कनेक्टर आ जाएगा मेरा आज, आज की बीटी और ले लो बस, कल से आईफोन 11 के अंदर स्ट्रीम होगी तो अरे भाई की क्वालिटी एकदम ओपी, इतना चैट कर देंगे। Bangalore legit, everyone is good, everyone is enjoying, KOD is always a boom bomb, बिल्कुल यार KOD open the chat, are you chaser bro? No, it's me, Gamer X Maya with this side. वैसे chaser कौन है? Raster के बारे में पूछ रहे थे। ENG दिल से, imbibe OP, Kicha 20P, PUBG M fake account, वाह, class का और roll number भी लिख देते। भाई भी भाई तेरा sound थोड़ा बड़ा ना, मेरा आवाज कम है क्या? अच्छा चलो बढ़ा देते हैं यार, ये लीजिए ओजी रेड यहाँ पर मूव करते हुए दिख रहे हैं। डार्क भाई अब इसको ठीक करवा दो, बहुत टाइम हो गया, 2 बार रिस्टार्ट हो गया, इससे ज़्यादा नहीं होगा, बंदे मर नहीं रहे, अच्छी बात है हमने कुछ मिस नहीं किया अभी तक भी, बट मूव हो रहा है अब, मुझे लग रहा है कि ज़्यादा और 2 मिनट के अंदर ये मामला ठीक हो जाएगा। इट्स बीन 5 मिनट्स यार, जोन जाएगा थोड़ा सा ईस्टर्न एरिया पर, करीबी मामला यहाँ पर TNG के प्लेयर्स के साथ हमें होता हुआ देखने को मिल सकता है। Angular gamers, please don't spam. अरे why don't spam? Let them do. Spec IYD. अरे करेंगे बट एक बार ये ग्लिच तो सही हो, सबको दिखाऊंगा यार एक एक बार, किसी को छोड़ना इंच नहीं है। करीबी मामला यहाँ पर KOD की टीम के साथ अभी भी बना हुआ है, बट ये मूव तो करे। KOD drip god, बस यही दिक्कत है, बस एक ग्लिच का ही चक्कर है तो ठीक होता ही नहीं है। तो में से 2 बार लगता है ठीक होने में, इसका कुछ नहीं पता कब कितने टाइम में ठीक हुआ। ये ओडी के शेरों दिखाओ, शेर दिखाएगा, रिस्की है। पीसीआर गुस्तावो, गुस्ताकी माफ गुस्तावो भैया। यूजी के पाओ किलो, भैया मुझे नहीं लग रहा ये गलिस ठीक होने वाला, कोई एक मूविंग प्लेयर चाहिए हमें, मूविंग प्लेयर पे लगा के छोड़ देंगे ये BCR रचित, ये तो गाड़ी में बैठ गया। ओपी के फाइनल्स कब से हैं? ओपी के फाइनल्स कल से शुरू होंगे। इस भाई जिस टीम के प्लेयर ने इसको ठीक करवाया ना तो एक बेहतरीन चीज दे दूंगा, बट इसको ठीक करवाओ। IYD शुभम तू करवा दे यार, तू भी शुभम हूं मैं भी शुभम हूं, दोनों शुभम मिलके अनलकी हो रहे हैं। Mangalore gamers, Mangalore gamers, कोशिश यहाँ पर जारी है गाइस, किल फीड नहीं आ रहा मेरे पास। आया TNG के A1 ने यहाँ पर KOD के Vegito को कर दिया डाउन, अगर इसी तरीके से ये मूव करता रहा तो कहीं ना कहीं ये चीज ठीक जरूर होने का चांस है,
दो बार ऑलरेडी रीस्टार्ट कर दिया, थोड़ा सा पेशेंस रखते हैं, थोड़ा सा और पेशेंस रखते हैं गाइस, ये चीज़ ठीक हो सकती है। अब इसमें देखो हमारा कोई फॉल्ट नहीं है, इसमें बड़े से बड़ा स्ट्रीमर बड़े से बड़ा कास्टर भी होगा तो ये इन गेम फॉल्ट है, इसमें हम कुछ कर ही नहीं सकते। और मुझे तो ये भी सुना है कि ये सिर्फ एंड्रॉयड में नहीं है, एप्पल में भी होता है। आप लोग खेल रहे हो बट स्पेक्टेटिंग में जाकर अगर चेक करोगे ना तो ये होगा ही। क्या हाल है ब्रो, गॉड हो क्या गॉब्लिन गेमिंग? अरे कहाँ गॉड वॉड भाई, कहाँ ले जा रहे हो यार? एम कॉप्स बीटा 4, जटायु वाले कपड़े, हिलने का नाम नहीं। ये डार्क भी नहीं हिल रहे, गास्ली भी नहीं हिल रहे, फाव किलो भी नहीं हिल रहे। इम्बाइब ओपी, माया ओपी, एमसीबीसी ओपी, बीसीआर फॉर द विन, 400 रुपीस सुपर चैट, थैंक यू फॉर द सुपर चैट, सो मच सबकार। गाइस एक बार पूरी चैट के अंदर बीसीआर ओपी कर दो एंड जल्दी से बीसीआर ओपी कर दो एंड हम इंतजार कर रहे हैं इसके ठीक होने का, जल्दी से ठीक हो जाए यार, बहुत हो गया। हुआ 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 UX4AM मान ओपी, मान साहब, गुरदास मान साहब, की बड़ो दुनिया दा पकाड़ी अंधा पैसा, रिस्टार्ट कर लो गेम। अरे तीन बार कर लिया यार, दो बार कर लिया। डीजेन गौरव दफा 302 के तहत यहाँ पर फाइट लेते हुए आ चुके एक डिसेंट एरिया पर। अपनी रोटेशंस के बीच में गौरव को बड़ा कार 98 का फटका, 302 के प्लेयर्स ने यहाँ पर चलती गाड़ी से मेरे हिसाब से एक फटका दिखाया एंड डाकू यहाँ पर ओए गाड़ी क्या ही उड़ रही है भाई, बाप रे बाप। उज्जू मूव करके राजी नहीं है, फ्रेडी नहीं मूव हो रहे, 302 भी नहीं मूव हो रहा, कुछ नहीं मूव हो रहा। क्या बोलती पब्लिक, एक बार फिर से रिस्टार्ट। पकाड़ी अब त्रस्ट ओपी लिख दे, 4 रुपीज मैं दे देता। अरे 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 नेटवर्क बदलो भाई, 300 Mbps का नेटवर्क है ये, नेटवर्क वुटवर्क का कुछ है ही नहीं, ये इन गेम ग्लिच है। अब वो हम वो वाला वर्जन यूज़ कर रहे हैं जो हमारी कंट्री में नहीं है लीगलाइज, या फिर मतलब ये हमारी कंट्री के लिए स्पेशलाइज वर्जन नहीं है ना, तो थोड़ा सा तो ग्लिच आएगा यार। Do I think clear clash cash of the game? Cash होगा ही क्यों, मैं खेलता थोड़ी हूँ। ओ हुआ शायद, ठीक हुआ। Blind है bro, these are not the matches for teams, these are matches for organizations. खेलने वाले खिला रहे हैं, ECR OP, BR OP, but ये अब बहुत हो गया यार, अब इसको ठीक करवाओ जल्दी से। Yes, OP, Mangalore Gamer. चल रही है AKM चल रही है। TGN की टीम बिल्कुल सेंटर में यहां पर आ चुकी है। IYD के शुभम यहां पर अभी के लिए बिल्कुल सेंट्रलाइज एरिया पर होल्ड जरूर कर रहे हैं। अगर ये IYD के शुभम के बाद भी ये चीज ठीक नहीं होती है तो फिर हम एक बार फिर से रिस्टार्ट के लिए जाएंगे। नेक्स्ट जी लव फ्रॉम IYD, किया मैंने IYD पे शिफ्ट ही नहीं हो रहा, ये तो वैसे ही नहीं मूव कर रहे यार, गाड़ी वालों पे आएगा नहीं। Tough time, very tough time. वापिस से उज्जू में चलते हैं। This is irritating sometimes यार। टाटा पे गेम खेलो शायद से ठीक हो जाएगा, इस फोन में सिम नहीं है, ओनली ऑन वाईफाई। बस नाउ इट्स अ टाइम फॉर दैट रिस्टार्ट सिनेरियो, वन मोर टाइम, क्योंकि प्लेयर्स मर चुके हैं और ये 78 पर ही अटका हुआ है तो इसके ठीक होने का चांस अब मुझे लग रहा है कम। अभी रैंगल में ये हाल है तो मीरा मार में भी पक्का गड़बड़ हो सकती है, कुछ और जुगाड़ करना पड़ेगा। स्टार्ट कर लो, कर दिया। रिपेयर रिपोर सब कुछ कर चुका हूं मैं कल रात को, बावजूद उसके ये सब पंगा यार। TNG को स्पेक करो, हो जाएगा ठीक। चलो इसके बाद यही ट्राई करते हैं, अगर ये अभी भी अलाइव में 78 लिखे हुए रहे तो ये अभी भी नहीं ठीक होगा। सेटिंग्स में जाकर ट्राई करिए, सेटिंग्स में जाकर क्या ट्राई करना बताओ मुझे, आप बताओ क्या बताना चाह रहे हो आप, सेटिंग्स में जाकर क्या ही ठीक होगा। आई प्लेबिलिटी अभी भी 72 पे अटका हुआ भाई, ये ना होता ठीक। अब
बैंडेज लगाते हुए यहाँ पर ओजी रेड फर्स्ट एड उठाई, आई थिंक ठीक हुआ गाइस, आई थिंक ये ठीक हो चुका है, आई थिंक ये ठीक हो चुका है। सो चलिए देर से आए दुरुस्त आए, बट अब ये मैच हम एंजॉय करेंगे एंड आई अश्योर यू ऑल कि अब ये मैच इतना जबरदस्त बनने वाला है, बिकॉज 72 प्लेयर्स अभी भी यहाँ पर बचे हैं, फाइट्स यहाँ पर हमने कुछ खास मिस नहीं करी है, जोन यहाँ पर लेकर जा चुका है इसका नॉर्दर्न आर्चेप्ट, एंड नाउ इज द टाइम फॉर टीम सीजीएन टू परफॉर्म, नाउ इज द टाइम फॉर एवरी टीम टू परफॉर्म, वी विल बी लुकिंग आफ्टर सम क्लोज एनकाउंटर्स एंड आई थिंक एम कॉर्प्स इज प्रीटी मच इन्वॉल्व्ड इन सम फाइट्स एज वेल। M-Cops के कैप्सूल आपको यहाँ पर मिल जाएंगे DP-28 यहाँ पर यूज करते हुए, M-Cops दिखाओ, बिल्कुल M-Cops ही आपकी स्क्रीन पर है, पोचिंकी की रीजन पर DP से ADS खोल कर चेकआउट कर रहे हैं कि वेर एक्जैक्टली सम फाइट्स सम किल्स यहाँ से निकाल सके या नहीं। तो उनके बीचों बीच एकदम आपको अच्छे एरियाज पर मिलेंगी। मैं टीम सीजन की तरफ आज थोड़ा सा ज़्यादा प्रभावित होना चाह रहा हूँ एंड कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि आज टीम सीजन एक अलग कलर में नजर आती हुई हमें जरूर देखने को मिलेंगी। अकू यहाँ पर ग्राउंड लेवल पर नंबर ऑफ टीम्स है गाइस, MG की टीम हैविंग देम एट स्लॉट नंबर 8, आई थिंक दीज आर मैंगलोर गेमर्स, एट 8 विल बी हैविंग मैंगलोर गेमर्स, द नंबर ऑफ सपोर्टर्स विल बी हैविंग इन द चैट सेक्शंस आर वेरी वेरी हाई वेरी गुड एंड कहीं ना कहीं यहाँ पर नजर डालेंगे MG के T2 साथ में हाई पैपेक्स लाइबिलिटी LMG क्योया एंड साथ में यहाँ पर PMPC के प्लेयर्स भी है, काला डाकू लेजेंड कैप्टन एंड लेवेंट साथ में CGN फ्रेडी, एक बार फिर से क्या निकाल पाएंगे नॉक इस बार, अतरश की टीम टफ टाइम के अंदर दो नॉक्स निकल चुके हैं, यहाँ पर पाओ खेलो क्लोज रेंज के अंदर तैयारी बनाएंगे अपनी, थर्ड पार्टी गर्ल्स के लिए जा रहे हैं, सामने इनको एक मिल चुके कैजुअलिटी, एक ही प्लेयर है यहाँ पर इसके अंदर KOD के ड्रिप गॉड जिसको आप शायद ड्रिप चढ़ने वाली है, बिकॉज यहाँ पर तीनों के तीनों प्लेयर्स अब तरस के आ चुके हैं, चढ़कर बोलेंगे चढ़कर किल्स अपने खाते में लेंगे, फिनिश ऑफ कर दिया यहाँ पर करीबी मामला, एक बार नजर डालेंगे ये वाली टीम की तरफ EM जरूर सचिन 302 के तहत टीम TNG की भी वाइट चल रही है, बिल्कुल जोन के बीचों बीच करीबी मामला यहां पर 302 का भी उमांश यहां पर जो अर्बन ही स्पोर्ट्स हाइप डिस्क्रिप्शन में स्लॉट लिस्ट है तो एक बार स्लॉट के हिसाब से बताओगे तो बहुत बेटर रहेगा यार। TNG के इमोर्टल TNG के प्लेयर्स यहां पर थोड़े से टफ टाइम में बराबर नॉक्स है, बराबर नॉक्स है, दफा 302 के प्लेयर्स भी जिस तरीके से चल रहे हैं एरिया खोलेंगे नॉकआउट करेंगे, दफा 302 की टीम हो जाएगी यहां पर बाइज़त बरी एंड TNG की टीम को मिलेगी बाइज़त बरी तो नहीं सजा मिलेगी इन्हें तो। PMPC की टीम है, टीम CGN है, LMG के क्योया जिनको मिला था अभी एक नॉक, हो जाएंगे यहां पर रिवाइवल एंड काफी ज्यादा करीबी मामला CGN के लिए। अकू तुम हमें लैग मत दो, मुझे तो उज्जू का भी ये ऐसा लग रहा है जैसे पिंग विंग हाई सा, क्या चल रहा है, ये लोग मूव क्यों नहीं कर रहे हैं, कितना रिस्टार्ट करोगे भैया। एम के सिंचन, ओ मेरा नाम सिंचन नगारा है, मैं यहाँ पर आपको स्लॉट नंबर 7 पर खेलता हुआ दिखूंगा, क्या आप लोगों ने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब किया, माय अभी ओपी सेस के ओडी स्पोर्ट्स, थैंक यू फॉर द कैनेडियन $3.99 इस बार $4 की सुपर चैट कमिंग फ्रॉम मेरे बादल भाई की तरफ से एंड कहीं ना कहीं एम के सचिन आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। EM सिंचन ओपी, यस बिल्कुल यहाँ पर सिंचन ओपी KOD ओपी एंड कहीं ना कहीं टीम हो या ना हो सपोर्ट दिल से किया जाता है एंड जबरदस्त यहाँ पर सपोर्ट आप सब अपनी टीम्स को देते हुए, सबसे बेस्ट एरिया पर अगर कोई है तो वो है PLM की टीम, बिल्कुल जोन के बीचों बीच बेहतरीन इनके पास स्क्वाड हाउस एंड बिल्कुल वेकेंट एरियाज। बात करें अगर PMPC की टीम की, सो नाउ इज द टाइम फॉर देम, एक रोटेशन के बीच में एक नॉक निकला, मिल जाएंगे यहाँ पर आपको कुछ और प्लेयर्स भी, PMPC के एल इवेंट टी के प्लेयर्स क्या यहाँ पर होल्ड कर कर आगे की फाइट्स लेंगे, बिकॉज इनका एक प्लेयर नॉक है। लुकिंग फॉर द डिसेंट एरिया, लुकिंग फॉर द डिसेंट डिप्स जो कहीं ना कहीं अलाव अभी तक तो मुझे नहीं लग रहा इन्हें किया गया। ये CGN के प्लेयर्स यहाँ पर अभी के लिए जोन के कॉर्नर पर है जो कि नहीं चाह रहे बहुत ज़्यादा रोटेशन लेना, अभी के लिए जोन के कॉर्नर पर है, एक वेस्टर्न एक ईस्टर्न शिफ्ट यहाँ पर प्रेफर कर रहे हैं एंड पहला किल यहाँ पर PMPC की टीम के लिए ये निकल जाएगा, ये आपकी फाइट जो थी वो आप निकाल सकते थे जो कहीं ना कहीं रोटेशन के बीच में फिनिश ऑफ हो गई। नंबर ऑफ प्लेयर्स तो गाइस डिसेंट हैं बट फाइट्स अभी भी नहीं हो रही हैं, जानिए क्यों, बताते हैं क्यों, क्योंकि सब अभी एक डिसेंट डिस्टेंस के ऊपर है। OFC के बाप ने यहाँ पर 302 एक बार फिर से 302 की टीम फाइट्स में करीबी मामला यहाँ पर B1 तवा CSK स्पाइडर हाई पापिक्स यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, मैंशन के रीजन का ये एरिया स्क्वाड हाउस की तरफ कुछ प्लेयर्स एंड कुछ प्लेयर्स आपको मिल जाएंगे हवा महल की तरफ भी, दफा 302 की भी फाइट, 302 की एक फाइट दिखा चुके हैं, एक फाइट दिखाएंगे यहाँ पर अर्बन ईस्पोर्ट्स की, अर्बन ईस्पोर्ट्स वाले हमारे भाई प्लेयर्स हमारे सारे मेरे जान पहचान वाले मेरे बंधु एंड कहीं ना कहीं यहाँ पर टफ टाइम लाइबिलिटी को करना हुआ यहाँ पर ओवर अटैक, फाइट लेने की कोशिश में कामयाब जरूर हुए थे एपिक्स को, यहाँ पर अंदर अब जाना ही होगा,
Short HP किया स्पाइडर को. Spider goes down. The only player surviving is Astom. The only player surviving is Astom, and he exactly know where he is. Will he be able to get him down? Instead of providing that healing process done, he is providing that revival. 1v1 के fight ground. Shoot dot HP and he made it. Wow! 5 kills इनके खाते में, 8 kills के साथ Urban Esports खेल रही है. बड़ा बेहतरीन यहाँ पर squad है उसके पास. यहाँ पर अच्छा attack किया, अच्छा retaliate किया and लेकर गए बड़ा जबरदस्त kills अपने खाते में. Zone के बीचों बीच legit की team भी कहीं ना कहीं एक अच्छी fight में involved जल्द ही होने वाली है. बड़ा जबरदस्त ये मामला लेजिट के गो टू. इन्हें मैं काफी समय से जानता हूँ. इम्बाइब ओपी मायावी जानी आई ये केओडी ओपी इन द चैट. गाइस एक बार केओडी ओपी इन द चैट हर सूरत में कर दो. एवरी सिंगल टाइम व्हेन वी रिक्वायर सपोर्ट, व्हेन द कम्युनिटी नीड सपोर्ट, एंड कहीं ना कहीं जब भी आपको मिलेगी हेल्प की जरूरत, जाइए बेफिक्र होके. हमारे बादल भाई खुले आसमान की तरह आपको अपने अंदर प्यार से समेट लेते हैं एंड आपकी हर कामना, हर हेल्प करने के लिए तैयार ये बंदा 24 घंटे. दिस इज बादल फॉर यू फ्रॉम कॉडी स्पोर्ट्स केओडी. Look at the rotations of Imbibe coming from the very corners of the zone, initiating those rotations so well in the match. And up front, they'll be having a vision from Legit as well. This is what I was talking about. This is what the vision I was talking about coming from that left side. Will Legit be able to get them down? Because ye running vehicle se utarna itna asaan nahi hota. But if they made that thing happen, Legit will be enjoying those kills. Up front, they'll be having few players from OG, means Upthrust as well. And kahin na kahin kya par OG ke power killer will be having a better chance. I think he'll be having a better chance. No, he's inside the vehicle as well. There's no point. यहाँ पर interactions होने वाले थे. गाड़ी को decent damage लग रहा है, but ये rotation कहीं ना कहीं decent जरूर मिल जाएंगे आपको. NXG के Gogeta यहाँ पर having their slot number 10. NXG के players, एक single player की casualty, PMPC के players सामने. 1v1 की fight यहाँ पर बनेगी. pre-nade यहाँ पर cook कर दिया जाएगा. ये nade connection बना सकता है क्या? वो ये अच्छे एरिया पर गया गया था. तीनों जगह पर यहाँ पर अच्छे ग्रेनेड करें, बट अनफॉर्चुनेटली तीनों में से एक भी ग्रेनेड कनेक्ट नहीं होगा. के पास यहाँ पर मौका, एनएक्सजी के प्लेयर्स के पास मौका. स्पॉट यहाँ पर कर लिया जाएगा. एकेएम का आइडिया से एक नॉक, पूरा किल सिक्योर करेंगे हाथों हाथ नॉक एंड फिनिश. एनएक्सजी का गोगीटा यहाँ पर पीएमपीसी की टीम को करेंगे फिनिश ऑफ. एक ही प्लेयर यहाँ पर पीएमपीसी का भी बस सवा. अब आएगा मजा, अब आएगी नंबर ऑफ फाइट. यहाँ पर लेजिटो को आपको मिल जाएगा सामने. यहाँ पर आ चुके 11 नंबर के प्लेयर्स इंपैक्ट प्लेयर्स का क्लोज एनकाउंटर में बिलीव रखते हैं. लेजिट वर्सेस इंपैक्ट, मजेदार सिनेरियो यहाँ पर बनने वाला है. मजा बड़ा जबरदस्त यहाँ पर आने वाला है. नेड करा है, नेड अंदर जाएगा या नहीं रहेगी डिफरेंट चीज, बट सामने से जो नेड आया वो भी यहाँ पर टॉप था इनके लिए. लेजेंड के प्लेयर्स अगर घर के बाहर इस टाइम जाना मेरे हिसाब से कहीं से भी सेफ नहीं है. अगर आपको इम्बाइब से डैमेज नहीं मिला तो कहीं और से जरूर मिल सकता है. ये सिनेरियोस काफी ज्यादा टफ है इम्बाइब के प्लेयर्स यहाँ पर एंड लेजेंड के प्लेयर्स इन दैट सिंगल कंपाउंड. लेजेंड अल्फा कमिंग फ्रॉम दोज ओपन रीजंस, विल ही बी एबल टू गेट दैट अटैक डन? नेड कमिंग अप फ्रंट, व्हाट अ ग्रेट नेड दैट वाज. लेजेंड यहाँ पर डोमिनेट करते हुए सैफ के ऊपर यहाँ पर रश इन जाएगा. गोकटू की तरफ यहाँ पर सिंगल टैप का मार देने की कोशिश करेंगे सैफ. यहाँ पर निकल के अंदर के चलते इनको भी कर दिया जाएगा डाउन. डोप द ओनली प्लेयर सर्वाइविंग. नो, ही इज नॉट द ओनली प्लेयर सर्वाइविंग. लेजेंड गॉट दोज किल्स. लेजेंड परफॉर्मिंग ट्रेमेंडसली वेल. आई थिंक सीजन इज नो मोर. TGN is in the match as of now. Legit के एरिया पर ही यहाँ पर बिल्कुल उन्हीं जगहों पर एंड कहीं ना कहीं बहुत अच्छी एंट्री मिल सकती है. बट रनिंग व्हीकल से Legit का ये बेहतरीन स्प्रे कर दिया IGL को डाउन. ये एरिया अच्छा है, यहाँ पर बिल्कुल होल्ड किया जा सकता है. बहुत बढ़िया ये जोन, बहुत ही बेहतरीन ये एरिया. IGLing अच्छी, बट डाकू को उतारा वो थोड़ा सा गलत. खतरनाक स्प्रे था भैया Legit वालों का भी, जिसका भी था बड़ा बेहतरीन था. 3 के 4 किल्स तो कंफर्म मिल जाएंगे, बट वो किल लेकर कौन जाएगा. जोन के कॉर्नर में IYD के शुभम अभी भी यहाँ पर बैंडेजेस अप्लाई कर रहे हैं. थोड़े से अनलकी जरूर रहेंगे बिकॉज द फर्स्ट एड नहीं है एंड ना ही है यहाँ पर उतने ज्यादा बैंडेजेस भी. अगर बात करें MG की तो ये भी रोटेशन लेकर जा रहे हैं. आ चुके हैं सारे ही मैंशन के एरिया पर. मैंशन का एरिया एक थोड़े से बड़े एरिया के अंदर आ जाता है. नंबर ऑफ टीम्स यहाँ पर आराम से ज्यादा से ज्यादा होल्ड कर सकती हैं. आई थिंक डाकू को भी रिवाइवल दिया जा सकता है, गाड़ी लेके जाया जा सकता है. कुछ ऐसा प्रॉब्लम अभी के लिए है नहीं. जी हाँ, बिल्कुल जाया जा सकता है. गौरव गाड़ी लेके आराम से जा सकते थे डाकू को रिवाइवल देने के लिए. डाकू का रिवाइवल बहुत इजी था, बहुत ज्यादा इजी था. रियली सॉरी डाकू, आपको यहां पर फिनिश ऑफ होना पड़ेगा. एंड ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा मिसकंसेप्शन भी. मुंह कर गाड़ी का कवर बनाकर शायद ये चीज बहुत आसानी से मुमकिन थी. एंड आई होप आई हैवंट लेफ्ट एनी ऑफ दो सुपर चैट अराउंड. एंड
₹100 आई मिस दैट ओके अ ह्यूज शाउट आउट फॉर पराग भाई फॉर दिस इवेंट पीएमपीसी इंबाइब ओपी बी फॉर रैम ओपी एंड अ बिग शाउट आउट फ्रॉम माय साइड डैनी आईना प्यार मायावी द बेस्ट कास्टर केओडी स्पोर्ट्स थैंक यू सो मच फॉर योर सपोर्ट एज वेल मुझे लग ही रहा था मैंने दो सुपर चैट मिस कर दिया बट भाई है बादल ओपी देव ओपी क्या ले एमजी के प्लेयर्स यहाँ पर सामने से भसड़ हर जगह यहाँ पर मामला बड़ा खतरनाक इवन एमकॉप्स के प्लेयर्स यहाँ पर एडीएस ग्लिच के साथ ये तो भैया खतरनाक ही चीज है एडीएस ग्लिच वाली तो हाथ में गन है तो आप अपने स्पेस दिखा सकते हैं बिकॉज आजकल ये कोरियन अलाउ नहीं करते किसी को भी मुंह से चलती है फ्रेंच और गन से निकलती है कोरियन यहाँ से फ्रेडी क्या थर्ड पार्टी खेल से जा पाते हैं अभी तक के लिए एक भी खेल नहीं है टीम सीजीएन के पास बट आई थिंक थोड़ा सा करीबी मामला और यहाँ पर एंड सीजीएन कहीं ना कहीं और किल्स लेकर जा सकती है बहुत नंबर ऑफ प्लेयर्स काफ़ी ज़्यादा है यार बीसीआर की टीम यहाँ पर अभी के लिए बची हुई ज़रूर है एंड टफ टाइम है यहाँ पर क्या बीसीआर के प्लेयर्स रिकावर दे पाएंगे केओडी के रचित यहाँ पर जो खेला करते थे अभी बीसीआर रचित है डॉट एचपी डाउन हो जाएंगे एंड ना जाने इन्हें कहाँ से डैमेज पड़ रहा है PLM के प्लेयर्स यहाँ पर एमकॉप्स की टीम यहाँ पर जोन लेकर जाएगा एक बड़ा बेहतरीन शिफ्ट कहीं ना कहीं सभी टीम्स जो नॉर्थन इंडिया पर एक बहुत ही अच्छे एंगल पर लेजिट की टीम मैं दिखाना चाहूंगा ये अभी भी जोन के बाहर है बट इन्हें एंट्री लेने के लिए पड़े बिल्कुल डायरेक्ट क्लोज इन डालना ही पड़ेगा सीधा स्लैम इन डालना पड़ेगा लेजिट की टीम 6 kills ऑलरेडी लेकर जा चुकी है जोन के बाहर के प्लेयर्स को स्पॉट कर लेंगे देखते ही देखते दोनों प्लेयर्स ने एक फिर दिया दोनों प्लेयर्स ने एक एक नॉक कर दिया दिस इज टीम लेजिट फॉर यू अब स्लैमिन या फिर सीधा किल्स के लिए जी हाँ यहाँ पर स्लैमिन डाला जा सकता है गाड़ी की रोटेशन देखिए गाइस कितनी बेहतरीन कितने एक्सपीरियंस यहाँ पर लग रहे हैं सीजीएन के ऊपर यहाँ पर टैग जा रहे हैं स्मोक्स यहाँ पर कर चुके हैं उज्जू को देना होगा रिवाइवल आ तो चुके हैं रिवाइवल देने के लिए बट क्या ये रिवाइवल इतना ज़्यादा आसान है स्मोक वहाँ पर खत्म हो जाएगा तो दोनों डाउन हो जाएंगे रिज का अच्छा कवर था आपके पास रिज के कवर पर आराम से जा सकते हैं अब दो प्लेयर्स यहाँ पर बचे शायद इतना गए फिर अभी के लिए उज्जू है गौरव यहाँ पर एक अलग एंगल पर जोन के अंदर जाने लेजिट जो सबसे लेट आए थे बावजूद उसको उनके इन्हें इतनी अच्छी एंट्री मिल गई जोन के अंदर पूरा स्क्वाड हाउस उन्होंने होल्ड कर दिया ये पूरा मैच कहीं ना कहीं लेजिट के आसपास निकल कर जाएगा ये पूरा मैच कहीं ना कहीं लेजिट के आसपास ही निकलेगा वो देखिए गाड़ी लेकर आए एम के प्लेयर्स भी सीधा यहाँ पर मैंशन की मेन बिल्डिंग में नीचे बग गया घुमाते हुए पीएलएम के प्लेयर्स ने बिल्डिंग्स में ऑलरेडी होल्ड मचा रखा है शिनचैन यहाँ पर बिल्कुल अकेले पीएलएम के प्लेयर्स यहाँ पर सारे कंपाउंड्स के अंदर मॉडलिंग कॉप्स के पास वहाँ पर उसका कॉर्नर एंड वन शॉट की टीम के दो प्लेयर्स यहाँ पर अपनी एंट्री लेकर जाएंगे एक प्लेयर वहाँ पर जोन के बाहर हिल बैटल भी करता हुआ के प्लेयर्स बिल्कुल सुन के कॉर्नर में पीएलएम के प्लेयर्स को यहाँ पर बड़ा आसानी से मिल जाएंगे खेल शिनचैन यहाँ पर अंदर जरूर जा रहे हैं घिली सूट एंड M249 इनके पास जरूर है होल्ड कर रहे हैं यहाँ पर एक ऐसे कमरे में जहाँ पर शायद इन्हें स्पॉट करना उतना ज्यादा आसान नहीं है बट स्टिल एक अच्छे एरिया पर एक अच्छे एंगल पर वन शॉट की टीम को भी मिल गया छोटा सा कवर बीसीआर को यहाँ पर डाउन कर दिया एक अच्छा ग्रेनेड यहाँ पर किया सीजीएन के प्लेयर्स ने एंड किल अभी भी नहीं मिला यहाँ पर पहला किल मिला फ्रेडी काफी ज्यादा लो भैया को यहाँ पर डैमेज देकर जाएंगे सामने बीसीआर के दो प्लेयर्स है बकार्डी वर्सेस मायावी सीजीएन वर्सेस बीसीआर की फाइट कौन जीतेगा यहाँ पर बीसीआर रचित यहाँ पर अकेले बचेंगे की पेड़ के पीछे कहीं ना कहीं यहाँ पर डैमेज देने का पूरा प्रॉपर चांस पूरा यहाँ पर एक्यूरेट नेड आप कर सकते हैं बीसीआर के रचित को यहाँ पर डाउन कर दिया जाएगा एंड लेजिट की टीम जैसा कि मेरा मानना जैसा कि मैंने कहा था कहीं ना कहीं ये जबरदस्त तरीके से लेजिट की टीम पूरा का पूरा मैच डोमिनेट करी थी जोन के बहुत बाहर थी बावजूद उसके इन्होंने स्लैम इन डाला स्क्वाड हाउस इन्हें वेकेंट मिल गया जोन का एक बेहतरीन एरिया मिल गया एंड इनके पास स्किल्स भी बड़े जबरदस्त है अभी के लिए LSM के पीयूष के पास अब यहाँ पर कोई फर्स्ट एड नहीं है हील बैटल कहीं ना कहीं आपके फेवर में नहीं गई 26 मीटर से जोन के अंदर जाना है बीसीआर की टीम को फिनिश ऑफ कर दिया शिनचैन यहाँ पर अकेले लेजिट के प्लेयर्स के लिए डिसेंट एंट्री या नहीं इनके प्लेयर्स यहाँ पर सामने ये वाली रेज अभी भी जोन के अंदर नहीं है तो आपके प्लेयर्स को डैमेज देने की कोशिश यहाँ पर गौरव के खेल के प्ले कनेक्शन बना पाएंगे बीसीआर के प्लेयर्स ने अभी भी यहाँ पर गौरव के लिए टफ टाइम बना कर रखा है सीजीएन के लिए टफ टाइम एंड एमकॉप्स विल बी गेटिंग दोस किल्स ब्रिज ऑफ यहाँ पर कर दिया जाएगा स्मोक्स का यूज उतना अच्छा नहीं हो पाया एंड कहीं ना कहीं यहाँ पर एमकॉप्स की टीम को मिलेगी अच्छी एंट्री बट मैं देखना चाहूंगा लेजिट को वो नॉट द टफ टाइम फॉर लेजिट एज वेल वेनम यहाँ पर अकेले फर्स्ट एड पॉप इन कर रहे हैं लेट जरूर हो जाएंगे हील बैटल का यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हैं पीएलएम की टीम सबसे पहले बोल दिया था सबसे अच्छी प्रेडिक्शन थी बहुत अच्छे एरिया पर आ गए थे जोन का फेवर मिल गया किल्स उतने ज्यादा खैर नहीं मिल पाए बट यहाँ पर अभी के लिए शिनचैन को भी डाउन कर दिया जाएगा मिलेगा यहाँ पर छठा किल भी एमकॉप्स की टीम 2 kills के साथ एरिया होल्ड करते हुए बड़े आराम के साथ यहाँ पर पहुंच चुके हैं जोन के अंदर 34 मीटर का यह सफर ज्यादा मुश्किल नहीं रहने वाला
बात करें अगर वन शॉट की, सबसे लेट आए थे, इन्होंने भी लेट एंट्री ली थी एंड कहीं ना कहीं वो जो छोटा सा कंपाउंड इन्हें खाली मिल गया उसके चलते इन्हें मिला फायदा। पीएलएम की टीम यहां पर फुल एंजॉय करती थी। लेफ्ट के आखिरी प्लेयर को भी कर दिया डाउन, टॉप 3 में अपनी जगह बना चुके हैं पर्पल माफिया के प्लेयर्स, मॉर्निंग कॉप्स के प्लेयर्स, साथ में वन शॉट के प्लेयर्स जिनके पास अच्छे कंपाउंड्स है, बट एम कॉप्स कमिंग फ्रॉम दोज ओपन रीजियंस। बड़ा जबरदस्त ये माहौल, बड़ा जबरदस्त ये परफॉर्मेंस एम कॉप्स के प्लेयर्स यहाँ पर। अब यहाँ पर नेट जरूर आएंगे बिकॉज ये कंपाउंड नहीं है, जैसे कि मैंने कहा था पीएलएम के पास यहाँ पर अच्छा कंपाउंड है, अच्छा कंपाउंड यहाँ पर एलएसएम के पास भी है। ये सेम जोन ना मैं एक बार स्पेक्ट कर चुका हूँ, बिल्कुल ये सेम जोन मैं कास्ट कर चुका हूँ। ये तीनों कंपाउंड को छोड़ के ना बीच में बनेगा जोन, जहाँ पर एम कॉप्स के प्लेयर्स है ना यहाँ पर बनेगा जोन। फिनिश ऑफ कर दिया उन्हें भी, नाउ इट्स द टाइम फॉर ग्रेनेड्स। ये छोटा सा जो चौकीदार वाला है ना ये यहीं पर आएगा जोन, इस जोन इनको छोड़ देगा, बट ग्रेनेड जा रहे हैं, इन ग्रेनेड्स के चलते जोन उधर जाए या ना जाए पीएलएम की टीम के पास मौका यहां पर रशिन डालने का। डाल सकते हैं, बिल्कुल डाल सकते हैं, सामने से स्पॉट भी कर लिया, वो देखिए ऊपर से जा रहा है, पीछे करना होगा नेट, अब इस दीवार के पीछे नेट करना होगा, मैं ये नेट नहीं करना चाहूंगा। ये नेट पीछे जाता तो कहीं ना कहीं फायदा हो सकता था। क्या पीएलएम के प्लेयर्स जाना चाहेंगे ऑल इन अटैक करने के लिए? एमकॉप्स के प्लेयर्स को मिल चुका रिवाइवल, अंदर बैठना कहीं ना कहीं सेफ नहीं है, जानते हैं एमकॉप्स के प्लेयर्स डॉट एचपीएस। सामने से आएगी मोलोटॉव जो जाएगी जोन के बाहर यहां पर, अभी के लिए मैं इस एंगल पर बैठना चाहता हूं, ये एंगल एकदम ओके, यहां से हम एमकॉप्स के प्लेयर्स को भी देख सकते हैं, देख सकते हैं पीएलएम के प्लेयर्स को भी कि कब आएंगे यहां पर क्लोज इन डालने के लिए। गाइस क्या लगता है आपको चैट सेक्शन में जल्दी बताओ, एमकॉप्स या फिर पर्पल माफिया कौन सी टीम आपके हिसाब से 3v3 की इस फाइट में लेकर जाएगी विनर विनर चिकन डिनर? क्या बोल दिया ना, विनर विनर चिकन डिनर। डिनर किया नहीं ना इसलिए मुंह से डिनर सही से निकल नहीं रहा, ना रात कुछ खाया ना सुबह कुछ खाया, सिर्फ पिया। बट अभी के लिए एम कॉप्स के प्लेयर्स यहां पर मिल जाएंगे आपको, योर गॉड यहां पर थ्रोएबल्स का, अच्छा थ्रोएबल्स का इस्तेमाल मुझे पीएलएम की टीम से देखने को मिल गया, बट एम कॉप्स की टीम के पास आई थिंक यूटिलिटीज की शॉर्टेज, बिकॉज उतना अच्छा थ्रोएबल्स का यूज होता हुआ अभी तक तो हमें नहीं दिखा, बट या फिर वेट कर रहे हैं ना जाने क्या, बट इनके पास अच्छा एंगल है, देखिए स्मोक्स कर रहे हैं बिकॉज मुझे लग रहा है यूटिलिटीज की शॉर्टेज है। दोन होने वाला है छोटा, हील बैटल का भी देख लेते हैं, इनके पास दो हैं और इनके पास है टोटल 4 ही फर्स्ट एड्स, यहां पर 3-0 और 0, 3 फर्स्ट एड्स इनके पास है, 4 उनके पास है, तो हील बैटल में कहीं ना कहीं एम कॉप्स की टीम के ऊपर एक यू नो अपर हैंड जोन होने वाला है फिनिश ऑफ। इसके बाद ये डेथ जोन है, ये बहुत ज्यादा टफ टाइम दोनों ही टीम्स के लिए, ग्रेनेड्स की यूटिलिटीज दोनों के पास ही नहीं है, मामला बड़ा जबरदस्त। एंड चैट सेक्शन में तरफ आई थिंक आई हैवंट लेफ्ट एनी ऑफ द सुपर चैट अभी भी, ओके एवरीथिंग इज गुड, लेजिट इम्बाइब बिल्कुल। यहाँ पर लेजिट भी बढ़िया खेली, बढ़िया खेल रही है यहाँ पर पर्पल माफिया की, लियो की टीम भी एंड साथ में मॉर्निंग कॉप्स की टीम भी। एम कॉप्स के प्लेयर्स योर गॉड बीटा 4 एंड साथ में डेंजर, साथ में यहाँ पर शैन इवर्ट एंड क्रेजी बॉय, हर तरफ स्मोक, चारों तरफ कोरा ही कोरा। एंड आ जाओ अब नीचे आ जाओ, अब ये 9th जोन हो चुका है शुरू, अब सीधा ये डेथ जोन जाएगा। हील बैटल का सिनेरियो हो चुका है शुरू, पीएलएम के प्लेयर्स ने मारी कूदी, यहाँ पर लेकर जाएंगे खेल अपने खाते में एक नॉक, ये दूसरा प्लेयर अभी भी इनके सामने, आई थिंक मॉडलिंग कॉप्स डिड दैट, आई थिंक एम कॉप्स जीत गया। कैसे यहां पर, मैंने खुद देखा मॉडलिंग कॉप्स की टीम, अच्छा वहां पर हील बैटल चल रही थी, ओके पीएलएम की टीम यहां पर करे अच्छे से यूज अपने हीलिंग्स का। एंड कहीं ना कहीं हीलिंग्स तो एम कॉप्स के पास ज्यादा थी, शायद इन्होंने यहां पर अटैक करना ठीक समझा, शायद इन्होंने यहां पर समझा कि उनके पास हीलिंग्स तो ज्यादा होंगे ही बिकॉज उन्हें अच्छे किल्स मिल गए थे बिल्डिंग के अंदर से, बट ऐसा हुआ नहीं। पीएलएम की टीम पर्पल माफिया की टीम लेकर गई बड़ा जबरदस्त चिकन डिनर एंड इस बार इनके पास जाएंगे 11 किल्स बढ़िया तरीके से। पर्पल माफिया फॉर यू 11 किल्स के साथ एक बड़ा बेहतरीन चिकन डिनर, अच्छी रोटेशंस, अच्छी जोन प्रेडिक्शन, अच्छे अपने एरियाज को कैपिटलाइज किया एंड लेकर गए ग्रैंड फाइनल्स के पहले मुकाबले के अंदर ये बेहतरीन चिकन डिनर। बात करें सेकंड पोजीशन की मॉडलिंग कॉप्स की टीम, बहुत ज्यादा किल्स नहीं है,
मेरी टीम को इन्होंने फिनिश ऑफ किया, चार किल्स इनके पास टॉप टू के अंदर, वन शॉट की टीम, लेट रोटेशन डाली, आए सीधा एक मैनसन के छोटे से कंपाउंड में एंड लकीली वो एरिया खाली था, अच्छा होल्ड मिल गया, आगे भी सब फाइट्स करते रहे, ये आराम से लेटर है एंड फॉर्चुनेटली इन्हें टॉप थ्री के अंदर अपनी जगह भी मिल गई, पांच किल्स के साथ मिलेंगे इन्हें डिसेंट पोजिशन पॉइंट्स भी। लेजेट की टीम, किल्स बड़े अच्छे इनके पास, आठ किल्स लेकर गई है ये टीम, थर्ड पार्टी एनक्लोजर्स भी लिए, गेट कीप भी करा, उसके बाद डायरेक्ट स्लैमिंग भी डाला। अनफॉर्चुनेट रहेंगे कि वो स्क्वाड ऑफ जोन के अंदर नहीं था, वहां पर अगर जोन रहता तो कहीं ना कहीं ये चिकन डिनर लेजेट की जेब में भी जा सकता था। बड़ा जबरदस्त मुकाबला यहां पर हमें देखने को मिलता हुआ, ईएम के प्लेयर्स यहां पर खेल रहे हैं, थोड़े से एलक्राफ्ट के प्लेयर्स भी, ई स्पोर्ट्स मेनिया, मेरे यूवी भाई का ये टीम जो कहीं ना कहीं टॉप फाइव में अपनी जगह बनाए बट किल्स एक भी नहीं है। मैंगलोर गेमर्स यहां पर आपको मिल जाएंगे बेहतरीन, नौ किल्स के साथ टॉप सिक्स में अपनी जगह बनाई, नाइन किल्स आर डिसेंट, इफ टॉक अबाउट सम डिसेंट किल्स व्हेन इट कम्स टू डिसेंट पोजीशन, नाइन इज गुड। एंड बात करें टीम सीजीएन की, तीन किल्स इनके पास टॉप सेवन में अपनी जगह बनाई एंड दीज आर ऑल द रिजल्ट्स इन फ्रंट ऑफ स्क्रीन, मी बीइंग द कास्टर, द नेम इज गेमर एक्स मायावी। आई होप जो स्टार्टिंग में जो भी ग्लिचेज एंड ऑल थे उसको इग्नोर करते हुए, इग्नोरिंग दैट फैक्ट, आई होप आई वॉज गुड एंड इफ यस कास्टर वो भी इन द चैट कर दो एंड कहीं ना कहीं यहाँ पर कर दो जल्दी से लाइक एंड सब्सक्राइब एंड विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक एंड विल बी राइट बैक। You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you're just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more, speak out. It's about to head south. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now. Yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now. Leave me on my own. I got a chance to break now. Here I fucking go. Take control of fate now. I control my flow. And I know that I'll be great. How? Putting on a show. I know that I'ma stay loud. Drowning out the noise. The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off eating their own words like pastries. Hate me. And you better find some fucking safety. I'm coming in hot like a bad bitch in pasties. They can't save me, no I ain't lazy, no. But society has me going so crazy, yo. Don't blame me, no my mind's hazy, yo. And I'm sick of me feeling this way daily. I'll always live my life till it's over. And I will not forgive those who hold me down. And I will never give up on moving forward. And I will never miss my chance, take it now. Never cease to fight for the things you think are right. Cause you just might find you control your own mind, eh? You'll be fine, eh? Just take your time, eh? Enjoy the climb, eh? Enjoy the grind, eh? You never really know what's on the other side till you give that shit a try. Know the limit is the sky, eh? Make them take it back, what they said about you. Every time they doubt you, make that shit about you. Forget about the clout, yo. Fuck the word of mouth, yo. Keep your head down, yo. Work until you found, yo. Fight until you make it, yo. Don't think it, no, just take it. Don't wait for someone to break it. Take control, then don't just take it, eh? You can make it happen, you just gotta take some action. Take the ship and be the captain. Head on out and don't look back, yeah. I will always live my life till it's over. And I will not forgive those who hold me down. And I will never give up on moving forward. And I will never miss my chance, take it now.
about to take down. You already know. Get the fuck out of my face now. Yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now. Leave me on my own. I got a chance to break now. Here I fucking go. Take control of fate now. I control my flow. And I know that I'll be great. How? Putting on a show. I know that I'ma stay loud. Drowning out the nose. The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off beating their own words like pastries. Hate me. And you better find some fucking safety. I'm coming in hot like a bad bitch in pasties. They can't save me. No, I ain't lazy. No, but society has me going so crazy. Yo, don't blame me. No, my mind's hazy. Yo, and I'm sick of me feeling this way daily. I'll always live my life till it's over. And I will not forgive those who hold me down. And I will never give up on moving forward. And I will never miss my chance, take it now. Welcome to PUBG Mobile. We will be taking off soon. Be prepared. ओके सो गाइस आ चुके हम यहाँ पर एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आप सबका इम्बाइबी स्पोर्ट्स के यूट्यूब चैनल पर बैटल ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस मैच नंबर टू देखा जाएगा यहाँ पर मीरामार का मुकाबला एंड फॉर दोस्त जो यहाँ पर वेट कर रहे थे कि भाई कुछ बोलो भाई चुप क्यों हो भाई पहले पेट पूजा बाद में काम दूजा थोड़ा सा कुछ खा रहे थे खा ले एक सेकेंड का ब्रेक और लूंगा सिर्फ 15 सेकेंड ठीक है ओके सुना गाइस आई एम बैक सदर्न एरिया से नीचे के एरिया से चुम्मा सेरा पोर्टो पर्सो लॉस लियोनस बनाकर जाएगा हॉट ड्रॉप मजेदार ये फ्लाई पाथ पर जोन गया ना अगर नॉर्दर्न रीजन पर तो कहीं ना कहीं जद्दो पंगा पैजवे टीम सीजीएन जाती है एल्पोजो के रीजन पर गई है चार से ज्यादा टीम्स वहां पर यहां पर आपको मिल जाएंगे यूवी के प्लेयर्स और ट्रस्ट ईस्पोर्ट्स के प्लेयर्स नजर डालूंगा लेजिट की टीम आय हाय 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 लेजिट की टीम अभी के लिए आपको मिल जाएगी आसमान की ऊंचाइयों में और ये मैं आसमान की ऊंचाइयों में बहुत ऊंचे पूरा कोहरा ही कोहरा चारों तरफ बड़े आराम से आसमान की ऊंचाइयों में साथ में आपको मिल जाएंगे यहाँ पर सीजीएन के प्लेयर्स जिन्होंने अर्ली नवाज फाइट भी ले ली है डाकू ने यहाँ पर किया था एक नॉक पिछले मैच में थे सेवंथ थे तीन किल्स इनके पास ये मैच में विनर विनर चिकन डिनर की है रही की दरकार करना पड़ेगा कुछ बढ़िया सा चिकन डिनर के लिए
स्पॉट कर लिया जाएगा। सीजीएन डाकू यहाँ पर अभी के लिए उज्जू करेंगे एक और नॉक, उज्जू की तरफ से भी एक नॉक, टीम सीजीएन अपना खाता खोलेगी, पहला केल अपने खाते में लेकर जाएगी। करीबी मामला यहाँ पर थोड़ा सा और बन सकता है। केओडी बादल देख रहा है तेरी टीम मिल रही है यहाँ पर मेरी तरफ से, आइए बड़ा भाई खेले। यहाँ पर आपको मिल जाएंगे केओडी के प्लेयर्स जो कहीं ना कहीं थोड़े से टफ टाइम को डील करते हुए यहाँ पर पहली कैजुअलिटी देकर गई है टीम सीजीएन। इनको जोन जाएगा एक ऐसे एरिया पर जहां से काफी ज्यादा दूर था फ्लाई पाथ, एंड कहीं ना कहीं यहां पर काफी ज्यादा टफ टाइम देखना पड़ेगा। यहां पर ये जोन ने जो किया है उसे हम कहते हैं चीटिंग करता है तू, चीटिंग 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 करता है तू, चीटिंग करता है तू। जीके गेमिंग वेलकम टू द स्ट्रीम मेरे भाई, गुड आफ्टरनून। मॉर्निंग तो खत्म हो गई अब शायद, जी हाँ। यहाँ पर अभी के लिए एंड थोड़े से करीबी मामला शायद बन सकता है एम कॉप्स की टीम के लिए। हाथ का चिकन मेरे हिसाब से एम कॉप्स ने वहाँ पर छोड़ा भी जरूर, बिकॉज इनके पास चार फर्स्ट एड थी। मेरे पास कुछ मैसेजेस भी आए कि यार एम कॉप्स का चिकन कैसे छूट गया, ये कैसे हो गया, तो वहाँ पर इनके पास चार फर्स्ट एड थी, बट वो शायद या तो हील बैटल में थोड़ा सा लेट हो गए या फिर उन तीनों प्लेयर्स ने अटैक करने की सोची ये सोच के कि शायद हमें अटैक करके पॉइंट्स मिल जाए, बिकॉज उनके पास शायद ज़्यादा हीलिंग्स होंगे। कहीं ना कहीं इंटरप्रिटेशन ठीक भी था, बट दैट डिडंट गो इन द फेवर। एंड अभी के लिए यहाँ पर उज्जू सीजीएन के उज्जू फ्रेडी डाकू एंड गौरव द सेम लाइनअप द प्लेड द प्रीवियस मैच समवेयर और द डिसेंट वे, रोटेशंस अच्छे थे, डाकू को रिवाइवल मिल सकता था। आई होप अगर डाकू उस जगह पर होता जिस जगह पर ये तीन प्लेयर्स फिनिश ऑफ हुए थे, शायद डाकू वहाँ पर होता तो ये ना होता, एंड जिस जगह पर एम कॉप्स की टीम थी वहाँ पर शायद सीजीएन की टीम हो सकती थी। सब अपनी रोटेशंस इनिशिएट करते हुए मैं देखना चाहूँगा पीएलएम की टीम को, जो पिछली बार जोन के सेंटर में पहुंच तो गई थी बट इस बार बहुत ज़्यादा सदर्न रीजन पर है, नीचे काफ़ी ज़्यादा है इस बार। एंड अगर हम बात करें डे वन की तो हमें दो बढ़िया बढ़िया कंटेंट मिले थे मीरामार के मैच में, एक IQ4 के स्पैरो का नेड, एक 1M का विनोद जो ट्रक के नीचे आगे फंस गया था। इस बार हमें कुछ क्लिपिंग मिलेगी या नहीं रहेगी देखने वाली चीज़, बट लेजिट की टीम की यहाँ पर सपोर्ट की दाद देनी पड़ेगी। क्या ज़बरदस्ती इस टीम को सपोर्ट मिल रहा है, क्या ज़बरदस्ती टीम खेलती हुई यहां पर। ब्रो हाउ टू जॉइन योर कस्टम सेज लविश चौधरी, ब्रो फॉलो मी ऑन इंस्टा, लिंक इज इन गिवन डिस्क्रिप्शन। गाइस आज ही मैं एक अनाउंस करूंगा इवेंट जिसके अंदर डिसेंट प्राइस पूल है, अंडरडॉग्स के लिए वो इवेंट रहेगा, फ्री एंट्री रहेगी, सारे खेलो पार्टिसिपेट करो। सेमीफाइनल्स फाइनल्स मैं कास्ट करूंगा एंड इनवाइटेड टीम्स भी रहेंगे सेमीफाइनल्स फाइनल्स के अंदर। जब वो इवेंट शुरू हो जाएगा ना फिर स्ट्रीम पर ये ना बोलना कि भाई हाउ टू ज्वाइन, इसलिए मैं अभी बता रहा हूँ कि बड़े आराम से इंस्टा पर जाओ फॉलो करो, स्टोरी पर आपको लिंक डिस्कॉर्ड सब कुछ मिल जाएगा, बहुत ईजी रजिस्ट्रेशन है, रजिस्टर करो और अपना खेलो आराम से, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, अपॉर्चुनिटीज मिल रही है उनको ग्रैब करो। बट अभी के लिए अप्रश की टीम आपको यहाँ पर मिल जाएगी जो कहीं ना कहीं क्लोज एनकाउंटर में भरोसा रख रही है, गन पावर पर अटैक करना होगा, क्लोज एनकाउंटर के चलते डाउन कर दिया जाएगा। वो यहाँ पर नॉक जरूर करा था, आ गया क्लोज एनकाउंटर, आ गई IYD की टीम, होल्ड पाऊंगा जगह पंगा। IYD की टीम को अभी के लिए यहां पर कर दिया जाएगा खत्म, बाय बाय टाटा गुड बाय गया खत्म। यहां पर मिल जाएंगे आपको हाइव के प्लेयर्स, हाइप एपिक्स मिल जाएंगे, लाइबिलिटी नॉट योर कंटेंट एंड LMG क्योया कॉन्टिन्यूवो का इनका ये रीजन रहता है। हाइप के प्लेयर्स खेल रहे हैं अभी के लिए स्लॉट नंबर 9 पर, इनकी टीम का नाम अर्बन ईस्पोर्ट्स। माया भी शो लेजिट ब्रदर, अभी दिखाई थी वैसे मैंने लेजिट, यार थोड़ी सी फाइट्स कवर करें ये लेजिट दिखाए, चलो एक बार और लेजिट दिखाते हैं। लेजिट के वैनम यहाँ पर आ चुके हैं, जोन के सेंटर में है, कहीं ना कहीं अगर ये जोन हल्का सा भी सदन शिफ्ट लेकर जाता जो कि मुझे लग रहा है शायद लेकर जाएगा, बिकॉज फ्लाईपास सदन था, हार्ड शिफ्ट लिया नॉर्दर्न एरिया पर, जोन बन गया बहुत ऊपर, बट अब सदन शिफ्ट के चांसेस थोड़े से ज़्यादा। एग्जैक्टली वैनम अभी जिस एरिया पर है, एग्जैक्टली लेजिट अभी जिस एरिया पर है, ये कहीं ना कहीं एक डिसेंट एरिया पर जोन में जा सकता है। बहुत ही ज़्यादा ऊपर हैं PMPC के प्लेयर्स, पूरा का पूरा एरिया इनके लिए खाली है, काफ़ी ज़्यादा आसानी से इन्हें जोन के अंदर एंट्री मिल जाएगी। वेस्टर्न एरिया पर यहाँ पर काफ़ी सारी फाइट्स बन सकती है, OFC के प्लेयर्स हैं, ये लीजिए वन शॉट के प्लेयर्स, ये जिस जगह से रोटेशन डालकर जा रहे हैं OFC के प्लेयर्स इनको टारगेट कर सकते हैं। जल्दी बाइक से यहाँ पर गिर पाएंगे नहीं, लकी रहेंगे यहाँ पर रहेंगे ये लकी, बट ये गाड़ी से ठुक गए, चलती गाड़ी से गिर गए तो दुखद हत्या हो सकती है, स्पीड कम कर ले काके नॉक हो जाएगा तो रिवाइवल देने भी किसी ने नहीं आना।
ये धूम मचाए जा रहा है, ये स्टंट मारे जा रहे हैं, मार ली ब्रेक, मार ली, आराम से हील करेंगे, अब किसी तरीके यहाँ पर बच भी जाएंगे। वो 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 धीरे धीरे से फाइट्स बनेंगी एंड कहीं ना कहीं सौदन इंडिया पर आपको मिल जाएंगे बीसीआर के प्लेयर्स। कितने मिनट्स का डिले है, कम से कम 90 सेकंड्स का तो है। बीसीआर रचित यहां पर अभी के लिए होल्ड जरूर करेंगे एंड अर्ली फाइट्स को अवॉइड करेंगे। स्पॉट कर लिया जाएगा बीसीआर के रचित एंड कहीं ना कहीं गाइस यहां पर आपको मिल जाएगी सीएस की टीम, जिन्होंने शायद यहां पर फ्लेयर नहीं मंगाई है, सरकारी ड्रॉप आ रहा है इनके लिए, फ्लेयर अलाउड नहीं है एंड आ चुका है यहां पर सूट बूट में आया कन्हैया बैट बजाने को, बट ओएफसी की टीम नहीं छोड़ रही है किसी को, मिड रेंज के चलते यहां पर करीबी मामला, केओडी की बच गया सिर्फ एक ही प्लेयर, डाउन करा वैसे केओडी ने, मिल सकता है या नहीं। ग्राउंड लेवल पर ओएफसी की टीम कर रही थी डोमिनेट, मिला पहला किल, केओडी का किंग, यहां पर गाड़ी लेकर फॉल बैक करने की कोशिश, क्या अलाउ किया जाएगा, बगी लेकर निकल तो चुके हैं, अब इतनी जल्दी दिक्कत नहीं होने वाली है। केओडी के नाइट्रिक्स भी यहां पर फॉल बैक करने की कोशिश में एंड कर जाएंगे, इजिली फॉल बैक कर जाएंगे। D4M बोलते सेज फ्लाई जेराज, जेराज वेलकम टू द स्ट्रीम, डोनाल्ड ट्रंप यू सेज लेजेट एंड सब यहां पर लेजेट के सपोर्टर्स, गेम ऑन के सपोर्टर्स एंड कहीं ना कहीं यहां पर यूई के भी सपोर्टर्स, अरे वाह अतरस के सपोर्टर्स भी, हाँ चार किल्स इनके पास यहां पर आ चुके हैं, बड़ा जबरदस्त प्रदर्शन यहां पर करते हुए। यूई के गैसली भी मामला अब शायद जोन के सेंटर में धीरे धीरे बन सकता है। टीएनजी की टीम, बात करें अगर टीएनजी की टीम की तो ये एक सेंट मार्टिन के एरिया को अभी के लिए अपना सेंटर बना चुके हैं एंड मैं देखना चाहूंगा कि ये जोन शिफ्ट लेगा कहां पर, बिकॉज बहुत कुछ डिपेंड करता है इस वाले जोन शिफ्ट में, बिकॉज पहला हार्ड था, ये वाला भी हार्ड चला गया तो कहीं ना कहीं ये चीज काफी ज्यादा टफ रहने वाली है, कहीं ना कहीं ये चीज थोड़ी सी मुश्किल जरूर रहने वाली है वो टीम्स के लिए जिन्होंने सदर्न एरिया से आना है, बिकॉज अर्ली फाइट्स मिल जाएंगी उन्हें। ये लीजिए करीबी मामला यहां पर थोड़ा सा बनता हुआ, इम्बाइब के प्लेयर्स यहां पर अपनी फाइट इन्वॉल्व कर चुके हैं, ग्राउंड लेवल पर आपको मिल जाएंगे स्लॉट नंबर 4 के प्लेयर्स एंड विल बी हैविंग गेम ऑन की टीम, गेम ऑन वर्सेस इम्बाइब, मजा आएगा इस एनकाउंटर में, जरूर मजा आएगा, कोई चांस नहीं यहां से दोनों में से किसी का भी फॉल बैक करने का, फाइट होकी ही रहेगी एंड देखना होगा यहां पर गेम ऑन के एक प्लेयर का नाम है, नहीं हो रहा क्या, देखना होगा हो रहा है कि नहीं हो रहा, 3v4 की फाइट है, गेम ऑन के तीन ही प्लेयर्स यहां पर ज्वाइन किए थे यार, चार खेलने चाहिए थे, इतने अच्छे इवेंट के अंदर, इतने अच्छे इनिशिएटिव के अंदर आप ऐसे तीन मैन मत खेलो, मजा नहीं आता यार। गेम ऑन इन द चैट सेक्शन, बट गेम ऑन की टीम यहां पर वाओ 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 वाओ, अच्छा अजम्पशन, अच्छी प्रेडिक्शन, अच्छा एडीएस, बट प्री फायर्स में थोड़े से लेट जरूर, क्योंकि सामने वहां पे पत्थर वाले प्लेयर के पास एक टीपीपी एंगल था, जिस टीपीपी एंगल का उन्होंने अच्छा इस्तेमाल किया एंड एक नॉक की दरकार है, सिर्फ एक नॉक करते ही इम्बाइब की टीम यहां पर इस ट्रैप को फुलफिल जरूर कर देगी एंड यहां पर अगर मास्टर गॉड चाहे तो कहीं ना कहीं डायरेक्ट डैमेज दे सकते हैं। इम्बाइब के सैफ यहां पर करेंगे गेम ऑन का पहला प्लेयर नॉक, साथ ही साथ नेट से करेंगे दूसरा प्लेयर नॉक, अकेले बच जाएंगे यहां पर, नहीं हो रहा। इम्बाइब की टीम डोमिनेशन के अंदर आया यहां पर स्लैमिन, क्या ये अकेला प्लेयर कर पाएगा 1v4, एक नॉक कर चुके हैं बेहतरीन तरीके से, करेंगे यहां पर जंप करेंगे या नहीं, ये वाले एरिया से फाइट निकाली जा सकती है, आई विटनेस सेल्स बिलियन यहां पर, बड़ा अच्छा ये लोटस ग्रेनेड है, ये ग्रेनेड शायद काम कर सकता था, वो अच्छी सोच, अच्छी टैक्टिक्स, बालकनी के अंदर एंट्री मिलेगी या नहीं, स्पॉट कर लिया जाएगा प्री फायर यहां पर, बट जी ओ गेम वन नहीं हो रहा, गोज डाउन, फिनिश ऑफ यहां पर इन्हें भी कर दिया जाएगा। Love from IYD Esports, great initiative by Imbibe. Thank you so much. Your team played decently well in this match. Unfortunately, they are no more in the match, but still, two more matches to go and we wish you good luck.
जबरदस्त प्रदर्शन यहाँ पर इम्बाइब के सैफ क्लोज रेंज के चलते लेकर जाएंगे अपने खाते में खेल सकना। बात करें हम जोन की तो कहीं ना कहीं जैसा मैंने कहा था ये सदर्न एरिया को फेवर करेगा एंड करना भी चाहिए था, तो कहीं ना कहीं अब थोड़ी सी आसानी इवन बीएमपीसी की टीम के लिए भी देखिए गाइस कितनी आसानी हो जाएगी। नॉर्दर्न रीजन पर गए थे बिल्कुल वेकेंट एरियाज थे, गाड़ियाँ इनके पास है ही, लूट बहुत अच्छी होगी इनके पास, बिल्कुल वेकेंट एरियाज को लूट कर आ रहे हैं एंड अभी भी इनके पास अच्छा खासा टाइम है और लूट करने का, तो अपनी लूट बहुत बेहतरीन तरीके से कंटिन्यू करेंगे एंड काफी इजीली इन्हें एंट्री मिल जाएगी जोन के अंदर। नीचे से आती हुई मैंगलोर गेमर्स की टीम को भी सदर्न एरिया से अच्छी एंट्री मिल जाएगी। सेंट्रलाइज एरिया पर पीएलएम की टीम पहुंचने की कोशिश में, लेजेंड बहुत अच्छे एरियाज पर इम्बाइब की टीम को भी एक अच्छा एरिया मिल जाएगा। सीएसए और टीएनजी थोड़ा सा करीबी मामले में शायद आ सकते हैं, इवन हाइप के प्लेयर्स भी मॉन्टेन्यूवोस अपनी रोटेशन इनिशिएट कर आ चुके हैं बिल्कुल जोन के बीचों बीच। अगला शिफ्ट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट एंड 70 प्लेयर्स यहाँ पर बचेंगे गाइस 18 टीम्स के साथ। आइए थोड़ा सा चैट सेक्शन में नजर डालते हैं। एमजी यहाँ पर लाइव लेजिट बढ़िया परफॉर्म करती हुई लिव लेजिट अच्छा खेल रही है लेजिट की टीम, जोन के बिल्कुल एक अच्छे एरिया पर है एंड कहीं ना कहीं डिसेंट फाइट्स लेकर जा रहे हैं। मौका इनके पास बड़ा जबरदस्त, इवन मेरे हिसाब से ये हाइप की टीम के पास भी इस बार मौका, अर्बन ई स्पोर्ट्स की जो टीम रहती है देखना होगा यहाँ पर अर्बन ई स्पोर्ट्स की टीम किस तरीके से डोमिनेशन के अंदर आ पाती है। अर्ली फाइट्स अभी बहुत ज़्यादा नहीं मिलेंगी, थोड़ा सा करीबी मामला शायद यहाँ पर सदर्न एरिया पर मिल जाए बिकॉज यहाँ पर तीन टीम्स का एक रोटेशनल क्लैश शायद बन सकता है। दफा 302 साथ में ओएफसी एंड मैंगलोर गेमर्स तीनों ही टीम आपको मिल जाएगी सदर्न एरिया पर एंड कहीं ना कहीं सारे ही अपनी रोटेशंस को इनिशिएट करते हुए जीके गेमिंग इम्बाइब ओपी हर्षा हर्षा एसएमआर ध्रुव तिवारी से केओडी बट डिसेंट डैमेज मिलेगा दफा 302 को। जैसा कि मैंने कहा था ओएफसी की टीम को यहाँ पर डिसेंट डैमेज, बट व्हाट वाज दैट, इज दैट फॉर रियल, वाज दैट फॉर रियल, क्या इतना आसान रहता है डीएमआर चलाना? मैं आज से M14 चलाऊंगा, मैं भी डीएमआर चलाऊंगा आज से, यू इंस्पायर्ड मी ब्रो, व्हाट वाज दैट, कितनी आसानी से यहाँ पर डीएमआर के साथ गोली के अंदर नॉक कर दिया, इतने में मेरी 40 गोली लग जाती है M4 की और मैं फिर भी नॉक ना कर पाता, बट चल 302 के प्लेयर्स यहाँ पर ये आज बाइज्जत भरी होने आया एंड सामने वाली ओएफसी की टीम को देंगे सजाए मौत या फिर लॉबी का रास्ता। Can we have 150 likes with the graphics guys? Thank you for the 140 rupees super chat. And भाई बात मानो यार guys, यार moderators की मानो ना मानो, but भाई ने कहा 150 like तो 150 like. इसे करते यार जिसने अभी तक like नहीं किया. Moderators please start the like goal. एंड कहीं ना कहीं यहाँ पर आपको मिल जाएंगे 302 के प्लेयर्स ऑल इन अटैक कर रहे हैं एफसी की टीम के ऊपर, जैसे थर्ड पार्टी को भी कवर अप करते हुए अच्छी गेमिंग स्ट्रेटजीज के साथ रिवाइवल वहां पर मिल जाएगा उस प्लेयर को जिनको किया था डीएमआर से डाउन। नाउ इज द टाइम फॉर 302 एंड ओएफसी की एक अच्छी फाइट हमें देखने को मिलने वाली है। अच्छा ये ग्रेनेड गया, ये ग्रेनेड स्मोक के अंदर जाएगा, वो ओएफसी के प्लेयर्स ने यहाँ पर 302 के हुमाश को कर दिया डाउन, पीछे से यहाँ पर एक और प्लेयर भी आ जाएगा 302 का एंड क्लोज एनकाउंटर में भरोसा रखते हुए 69 काफी ज्यादा आगे जा रहे हैं, एक नॉक जरूर की अपनी गन पावर पर यहां पर अपना भरोसा रखते हुए एंड देखना होगा क्या सिनेरियोस बनते हैं। बीसीआर फॉर द विन सेज बीसीआर सोमदीप सरकार, थैंक यू फॉर द 20 डैमेज देने की कोशिश, डीसेंट डैमेज दोनों ने डील करा, एक और नॉक कर दिया जाएगा, दफा 302 की टीम यहां पर भाई सब बरी होने में थोड़ी सी असफल, डाउन कर दिया सैक्रीफाइस को भी, नाउ इज द ओनली प्लेयर सर्वाइविंग एंड दैट टू इज रोटेटिंग, ही इज रोटेटिंग फ्रॉम दैट व्हीकल जो काफी ज्यादा जल्दी फट भी जाती है एंड कहीं ना कहीं यहां पर फॉल बैक करना इज व्हाट आई थिंक ही शुड डू। व्हीकल भी गलत जगह पर रोका, 302 की टीम यहां पर अभी के लिए एक टफ टाइम के अंदर क्लोज रेंज के अंदर यहां पर कितनी फाइट्स निकलती है, सीजीएन की टीम भी यहां पर फाइट्स में इन्वॉल्व होने वाली है। थैंक यू फॉर द 20 मिस्टेक ग्राफिक्स एंड थैंक यू फॉर द 200 स्वदीप सरकार, अनुजू सामने यहां पर आपको मिल जाएंगी कुछ और फाइट्स भी एंड टीएनजी के प्लेयर सामने, इवन हाइप की पूरी टीम यहां पर, अर्बन ई स्पोर्ट्स की टीम साइड में आपको मिल जाएंगे, पीएमपीसी के प्लेयर्स भी एंड करीबी मामले के अंदर आई थिंक लेजिट भी, एजिट एंड एनएक्सजी की भी एक अच्छी फाइट सदर्न एरिया पर, अभी एक अच्छी फाइट हमने कवर करी थी जहां पर डाउन कर दिया जाएगा 302 के प्लेयर्स को, रिवाइवल दे दिया जाएगा सैक्रीफाइस को अगर बिना फिनिश ऑफ किए यहां पर चले गए उसी के प्लेयर्स, तो जो कि मुझे जाते हुए दिख भी रहे हैं बट आगे जाके पहुंच पाएंगे या नहीं वो शायद रहेगी देखने वाली चीज। जी नहीं, मुझे नहीं लग रहा ये रिवाइवल देने देंगे करीबी मामले के अंदर, यहां पर अभी काफी सारी टीम्स फिनिश ऑफ कर दिया M24 के चलते, तीन किल्स वहां पर अपने खाते में लिए टीएनजी के प्लेयर्स यहां पर काफी करीबी मामले के अंदर, सीएनजी सीजीएन की टीम भी यहां पर एंड करीबी मामले में यहां पर लेजिट की टीम भी, लेजिट के गो टू काली पहाड़ी का ये एरिया अच्छी हाइट यहाँ पर लेकर जाना चाहते हैं, ऊपर से इनकी गाड़ी को डैमेज मिलेगा या नहीं। थैंक यू फॉर द 20 GZDRTI हर्ष, बिग शॉट टू हर्ष मेरे भाई एंड थैंक यू फॉर द 20 ब्रो, थैंक यू फॉर द 20 रुपीज सुपर चैट मेरी जान।
ये हम क्या सचिन इंचान शिनचान यहाँ पर। ओ मेरा नाम चिंचन नहारा है गाइस, मैं स्लॉट नंबर 7 पर खेल रहा हूँ। मेरे खाते में अभी तक कोई किल्स नहीं आया। बल्ली बल्ली तिकता वा शवा पियो पियो तिक्का वा कावा गाना खत्म हुआ। आई के प्लेयर्स यहाँ पर स्लॉट नंबर 9 पर, पहला नॉक यहाँ पर, क्लोजिंग के लिए तैयार। क्या सीजीएन की टीम यहाँ पर करेगी क्लोजिंग काउंटर में भरोसा? इसी सिचुएशन के अंदर, सेम सिचुएशन के अंदर एक बार टीम सीजीएन भी फंसी थी, इन्हें कर दिया गया था फिनिश ऑफ इस एरिया पर, जहां पर अभी के लिए हाइप के प्लेयर्स हैं। क्या अपनी गलतियों से सीख कर यहां पर टीम सीजीएन आज अच्छा रिटालिएट कर पाएगी? हाइप की टीम एक बड़ी अप टी1 प्रोफेशनल टीम यहां पर अर्बन ई स्पोर्ट्स को कर रही है अप, यू नो, अभी के लिए इनकी टीम से खेलते हुए। एंड देखना होगा सीजीएन के प्लेयर्स यहां पर अभी के लिए तो अपनी रोटेशंस डालते हुए मुझे दिख रहे हैं। जोन लेकर जाया गया एक डिसेंट शिप, बिल्कुल जोन के सेंटर में हमारी टीम। एंड मेरा मानना कि शायद लेजिट की जो टीम थी ये अभी एक फाइट में इन्वॉल्व थी एनएक्सजी के साथ, जो कहीं ना कहीं इन्होंने ही अवॉइड करी। एंड एक बहुत अच्छा फैसला, जस्ट बिकॉज ऑफ द फैक्ट कि एनएक्सजी के पास ना थोड़ी सी हाइट एडवांटेज थी एंड वो फाइट शायद इनके हाथ से निकल भी सकती थी। बहुत अच्छा फैसला यहाँ पर लेजेंड का उस फाइट को अवॉइड करने का, एक बहुत बेहतरीन एरिया पर अभी तक भी है। एंड वो देखिए वो रही उनके पास हाइट एडवांटेज एनएक्सजी के पास, तो ऑब्वियसली यार हाइट एडवांटेज जब मुंह से अपने आप निकल जाता है तो कहीं ना कहीं उसकी एडवांटेज होती भी है। जेट यहाँ पर अभी के लिए होल्ड करती हुई ईएम के प्लेस को कर दिया जाएगा डाउन। हाइप की टीम यहाँ पर, यह थी एक क्लोज एनकाउंटर बन चुका है हाइप की टीम के पास, करीबी मामला। एंड देखना पड़ेगा यहाँ पर आ चुके हैं हाइप वर्सेस एलक्राफ्ट एक तरीके से। चिनचैन भी मौजूद यहाँ पर, मिल जाएंगे हाइप के प्लेस भी। चिनचैन इनसाइड द ट्रक इज ऑलमोस्ट डॉट एचपी, बावजूद उसके डाउन कर दिया, वो डाउन कर दिया। यहाँ पर 3v2 की यह फाइट है, रिवाइवल दे रही है किंग एपी को, यहाँ पर होल्ड करना ही होगा। नेड किया है ये रेड, एटलीस्ट रास्ता रोकने के काम जरूर आएगा। बट सामने से लाइबिलिटी का नेड आ रहा है, सामने से पैपिस का नेड पक्का आने वाला है। यहाँ पर इसी जगह पर नॉक हो सकते हैं, कितने अनलकी रहेंगे, लो जरूर हो यहाँ पर किंग एके, बट कहीं ना कहीं यहाँ पर अब हील अप कर लिया जाएगा। सामने से एक और ग्रेनेड आएगा ट्रक के अंदर चढ़ने की कोशिश, हाइप वर्सेस एलक्राफ्ट यहाँ पर, अर्बन वर्सेस स्पोर्ट्समैन या एलएमजी क्यों या वहां पर आपको मिल जाएगी बिहाइंड द डमी अराउंड। एंड यहाँ पर आपको मिल जाएगी अपेक्षा लाइबिलिटी। चिनचैन यहाँ पर अच्छे ग्रेनेड्स कर रहे हैं, लो जरूर कर रहे हैं बट नॉकआउट नहीं निकल रहा अभी के लिए। यहाँ पर आपको मिल जाएंगे किंग, जहां पर आई थी अभी के लिए एक मॉली, एंड उस मॉली को देखते ही यहाँ पर किंग जो है वो पता है क्या कर निकल गया। मैं बताता हूँ आपको, यहाँ पर की उन्होंने मोलोटॉव, एंड मॉली को देखते ही यहाँ पर एलक्राफ्ट के किंग ए के हो गई मॉली, यहाँ पर खत्म हो गया ये मीम भी खत्म। एलएमजी क्योया के साथ क्या 1v1 लेंगे किंग, एंड साथ ही साथ यहाँ पर हाइप एपिक्स लाइबिलिटी की फाइट विद ईएम शिनचैन। ये अच्छा ग्रेनेड है, शायद यहाँ पर डाउन कर सकते थे बटन नहीं। पीछे टीम सीजीएन राइट साइड पर आपको मिल जाएंगे पीएमपीसी के प्लेयर्स, लेफ्ट साइड अभी के लिए विकेट हाइट एडवांटेज पर पीएलएम की टीम आ चुकी है, वो पहाड़ी पर आपको मिल जाएगी एनएक्सजी के प्लेयर्स। उस पहाड़ी के पीछे वहां पर लेजिट की टीम भी थी, 17 टीम्स यहाँ पर अभी भी बच जाएंगे विद 63 प्लेयर्स स्टिल सर्वाइविंग इन द मैच। LMG is playing good, अच्छी फाइट्स यहाँ पर निकल कर आती हुई, बड़ा बेहतरीन प्रदर्शन यहाँ पर अभी के लिए। डाउन करने का सिनारियो LMG के किंग ओपी वेट करेंगे अभी इस फाइट्स के लिए। टीम सीजन इन द वेरी सेंटर गाइस, देख सकते किस तरीके से इस मैच के अंदर स्प्लिट एरियाज के अंदर अभी के लिए ओएफसी की टीम अभी तक अच्छा परफॉर्म करती हुई 5 किल्स लेकर जा चुकी है, सिर्फ एक कैजुअलिटी आई है एंड डोमिनेट कर सकती है। अब ये टीम डोमिनेट कर सकती है, लेजिट की टीम के काफ़ी ज़्यादा करीब है, स्पॉट भी कर लिए गए हैं। क्या यहाँ पर लेजिट के वेनम का ये डीएमआर का 4x एक्शन काम आ सकता है? वो एडीएस के अंदर आए थे, रडार के अंदर आए थे, कहा जाएगा लेजिट यहाँ पर थोड़ा सा भी कंफ्यूज्ड भी हैं, बिकॉज अगर यहाँ से अपना फायर का इन्होंने कॉल दे दिया तो ऊपर से एनएसजी के प्लेयर्स भी इन्हें डाउन कर देंगे। राइट साइड पर पीएलएम के प्लेयर्स को भी स्पॉट कर चुके हैं, एंड अब इन्हें लग चुका है कि भाई मैं तो 3 जगह से घिर गया। बिल्कुल यहाँ पर ये 3 जगह से घिरे हुए हैं, एंड स्मोक्स का यहाँ पर इस्तेमाल करके शायद ये एरिया चेंज कर लेना चाहिए। एओडी की टीम की बात करें, 2 ही प्लेयर्स के साथ यहाँ पर जीवित है, बट ऐसा नहीं है कि 2 प्लेयर्स कुछ खास कर नहीं सकते। एक बिहारी सो बिहारी, एंड बीसीआर की टीम यहाँ पर पहली नॉक अभी के लिए लेकर जाती हुई, वही हाइट एडवांटेज वाली टीम। आई थिंक रचित को यहाँ पर रिवाइवल की दरकार है, एंड आई थिंक मिल भी जाएगा काफ़ी ज़्यादा आसानी से मिल जाएगा। एक मिड रेंज एनकाउंटर के चलते, एक अच्छी हाइट के चलते एनएक्सजी के प्लेयर्स ने किया था यहाँ पर एक नॉकआउट, जो कि इतना ज़्यादा आसान नहीं होता नॉक एंड फिनिश डालना। जिन की टीम अब पहुंचेगी जोन के बाहर, इम्बाइब की टीम को जोन के अंदर जाना है। गाइस इस जोन के हिसाब से नंबर ऑफ प्लेयर्स बहुत ज़्यादा है, आप देखिए कहाँ कहाँ पर प्लेयर्स नहीं है। केओडी को कितनी आसानी से मिल जाएगी जोन के अंदर एंट्री।
जोन के बाहर होल्ड करते हुए इन्हें मिल गया फ्री का हार्ड शिफ्ट एंड कितनी आसानी से केओडी की टीम को मिल गई एंट्री, जानते हुए कि पीछे से किसी ने नहीं आना। ये बगी काफी ज्यादा डैमेज ले गई बिना किसी बात का, एटलीस्ट जोन के अंदर होती तो कवर बन सकता था, बट ये बगी भी जोन के बाहर है। सामने मिल जाएंगे आपको अपथ्रश के प्लेयर्स एंड डार्क पाव किलो डास्टली एंड रेड यहाँ पर अभी के लिए एक अच्छे एरिया पर लेजिट एपिक्स एंड कहीं ना कहीं यहाँ पर मेरा मानना ईएम के प्लेयर्स ने भी वहाँ पर फाइट अवॉइड करी, थोड़ा सा फॉल बैक कर निकल गए एंड थोड़ा सा यहाँ पर फॉल बैक करते हुए हमें देखने को मिले हैं हाइट के प्लेयर्स भी। वेट करेंगे गाइस अभी फाइट्स, अभी एक्शन आना बाकी है, धीरे धीरे रोटेशंस बनेगी। किल फीड में तो कोई नाम ही नहीं आया पिछले 8 मिनट से। 63 प्लेयर्स यहाँ पर, LSM के नूब फाइनली एक्शन हुआ शुरू, फाइनली बाइक की टीम को करा यहाँ पर डाउन। मास्टर कॉट यहाँ पर अभी के लिए आपको मिल जाएंगे, ये एक मिड रेंज एनकाउंटर के चलते स्पॉट कर लिए जाएंगे। कैंप कारगर पे नॉक कर पाएंगे जी नहीं, यहाँ पर मैन ऑफ द मैच के प्लेयर को डाउन करने की कोशिश। तरुण विल बी गेटिंग दैट ट्रैवल क्लोज इन के चलते यहाँ पर आपकी टीम, क्या अभी भी मौका नहीं है इनके पास फाइट्स का? बिल्कुल है मेरे हिसाब से। BCR की टीम हाइट एडवांटेज के चलते यहाँ पर डाउन करने की कोशिश करेंगे। CSK स्टेडियम यहाँ पर LSM के प्लेयर्स को डाउन करते हुए, वन शॉट की टीम यहाँ पर अच्छे वाइड मैन बॉल देखना होगा क्लोज इन के चलते। यहाँ पर CSK स्टेडियम क्या और नॉक्स निकाल पाएंगे जोन के बाहर? अभी के लिए जोन के एंट्री लेने का टाइम काफी ज्यादा टफ इनके लिए होने वाले। बात करें अगर टीओडी के फ्रॉस की तो यहां पर हम ले रहा हूं रिवाइवल, वन शॉट के प्लेयर्स विल बी गेटिंग दैट रिवाइवल। बैरल के चलते यहां पर मैप के मास्टर कॉट कर देंगे, बैंगलोर गेमर्स के एक प्लेयर को डाउन। कहीं ना कहीं यहां पर टफ टाइम होने वाला क्लोज एनकाउंटर के लिए, मास्टर कॉट बिल्कुल तैयार है। बाइक की टीम यहां पर आपके लिए अच्छे खेल सन, अच्छी फाइट सन, अच्छे इवेंट्स लेकर आती रहेगी। एड यहाँ पर करा जाएगा प्री नेट के चलते, क्या कर सकते हैं डाउन? ये अच्छा ग्रेनेड है, कहीं ना कहीं से डैमेज जरूर मिलेगा, डॉट एचपी यहाँ पर बच सकते थे, बट कहीं ना कहीं मास्टर कोड यहाँ पर अभी के लिए एक 1v4 सिचुएशन में स्विप्स यहाँ पर आ जाएंगे सिस्टम के लिए। साफ भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, एक अर्ली कैजुअली टीम के पास आ चुके प्री नेट यहाँ पर करेंगे, ग्रेनेड कनेक्शन बना सकते थे जी नहीं, काफी ज्यादा पीछे अभी के लिए, और अच्छे ग्रेनेड्स करने होंगे। मैंगलोर गेमर्स वर्सेस इंबाइब की फाइट, ग्रेनेड्स यहाँ पर अच्छे चलते हुए, जतिन को यहाँ पर थोड़ा सा लॉक करा, एक और ग्रेनेड की दरकार, एटलीस्ट एक लॉक जरूर होने वाला है। तरुण पीछे से एडीएस कर पा देते हैं, ये वाले नेट्स आई थिंक जतिन विल बी डाउन, हियर यू गो जतिन गोस डाउन। पहला नॉक यहां पर निकलता हुआ इंबाइब के पास, मैन एडवांटेज। सामने से यहां पर फ्लैक्स आ जाएंगे एमजी के प्लेयर्स, ओपन एरिया से आते हुए बारह इनके हाथ में, एक और नॉक, मास्टर गॉड 1v2 खाते में एंड मिलेगी जोन में एक डिसेंट एंट्री भी। टीम सीजन यहां पर अपनी एंट्री लेकर जाना चाहिए किल फील्ड में, यहां पर TNG का नाम आ रहा है। कहीं ना कहीं सदर्न एरिया पर यह फाइट भी हो सकती है या हो सकती है नॉर्दर्न रीजन पर भी। TNG के गोहान यहाँ पर आपको मिल जाएगा, डैमेज देने की पूरी कोशिश करेंगे, अच्छी फाइट यहाँ पर आपको देखने को मिलती थी, कोई फाइट मिस ना करूँ मैं ऐसा कोशिश जरूर करूंगा। अभी हमने देखी थी फाइट की फाइट यहाँ पर हो रही है TNG की फाइट, मैन एडवांटेज को यहाँ पर हानि पहुंच सकती थी, मिल जाएगा यहाँ पर एक इजी रिवाइवल एंड कहीं ना कहीं यहाँ पर TNG की टीम अभी के लिए अच्छे एरियाज पर। फाइट्स में रखना पड़ेगा भरोसा, TNG के प्लेयर्स यहाँ पर क्लोज एनकाउंटर के लिए तैयार, ऑस्टम यहाँ पर बच जाएंगे, अकेले जोन के अंदर एंट्री लेकर जाना चाहेंगे, कहीं ना कहीं एक डिफरेंट एंगल से जा रहे हैं। सामने यहाँ पर इनके पास कुछ और फाइट्स आएंगी, लेफ्ट साइड पर CGN के प्लेयर्स इन द ओपन रीजन, राइट साइड पर इनको अच्छी फाइट्स मिल जाएगी। कहीं ना कहीं CGN चाहे तो कुछ अच्छे थर्ड पार्टी किल्स लेकर जा सकती है, बट जोन के अंदर जाना शुड बी द प्रायोरिटी। एंड ये लीजिए, जोन ने सभी को धोखा दे दिया, इवन लेजिट की टीम भी यहाँ पर थोड़ी सी सरप्राइज जरूर रहेगी, इतने अच्छे एरिया पे होने के बावजूद भी ये जोन लेकर जाएगा एक सदर्न हार्ड शिफ्ट एंड अब सभी को नीचे आना पड़ेगा। सबसे ज्यादा दौड़ लग गई PMPC की, बावजूद उसके ये टीम जोन में है, गई थी बिल्कुल नॉर्दर्न एरिया के टॉप में। पांचवा जोन अगर एक सदर्न हार्ड शिफ्ट लेता उसके बावजूद भी ये टीम सदर्न एरिया पर है, यानी कि IGL OP इन द चैट। एक बार ध्यान से सुनो गाइस मैंने क्या बोला, PMPC की टीम यहां गई थी यहां कैंपो मिल्टार की तरफ और जोन के सदर्न एरिया पर अभी के लिए बैठी है। आईजीन लेवल देखो कितना जबरदस्त एक्सपीरियंस यहाँ पर कैरी कर रहे हैं PMPC के प्लेयर्स एंड कैरी क्यों ना करें इतना अच्छा एक्सपीरियंस जब ये खुद इतने टफ मैचेस खिलाते हैं यहाँ पर प्लेयर्स को, जब ये खुद इतने टफ मैचेस देखते हैं तो देखते देखते भी एक्सपीरियंस कहीं ना कहीं आ ही जाता है। फ्रेडी यहाँ पर अभी के लिए डाउन है, गौरव भी यहाँ पर डाउन है, उर्जु यहाँ पर डाउन करने की कोशिश करेंगे। लाइव वर्सेज CGN के अंदर कास्टर वर्सेज ऑर्गेनाइजेशन की यहाँ पर जो टीम खेल रही है ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा टफ टाइम में अंदर अभी के लिए। गौरव को यहाँ पर रिवाइवल मिलेगा या नहीं? डाकू को भी यहां पर डाउन कर दिया जाएगा, इवन हाइप की टीम यहां पर अभी के लिए इनको डाउन करती हुई, रिवाइवल देने के लिए ये बिल्कुल भी ठीक टाइम नहीं। सदर्न एरिया पर यहां पर कुछ फाइट्स बन सकती है बट नॉर्दर्न एरिया का टफ टाइम मुझे काफी ज्यादा टफ लग रहा है अभी के लिए। TNG की टीम जोन के बीचों बीच, अच्छी एडवांटेज इनके लिए। गाइस लाइक यहाँ पर करती रहिएगा, जिन लोगों ने अभी तक भी लाइक नहीं करा यार रिक्वेस्ट रहेगी कि अप्रिशिएट द एफर्ट्स डन बाय द कास्टर, बाय द मैनेजमेंट, बाय द स्ट्रीमर, सो प्लीज मेक श्योर यू एटलीस्ट प्रेस द लाइक बटन टू अप्रिशिएट द फैक्ट। एंड बात करें अगर MCOFS की टीम की, पिछले मैच में थे सेकंड, इस मैच में मचा रहे हैं फुल बूम बम। TM के प्लेयर्स, LMG के प्लेयर्स, TOD की टीम फिर से जोन के बाहर। एजिट की टीम यहाँ पर अच्छी फाइट लेकर जाती हुई, आप इसके प्लेयर्स यहाँ पर अपनी एंट्री लेकर जाने की कोशिश करते हुए, नाउ द टाइम फॉर CGN टू रोटेट एज वेल।
अपनी अपनी व्हीकल से निकाल कर लेकर जा रहे हैं जोन का। आ चुका है समय, क्या डाकू को मिल पाएगी एंट्री? जब व्हीकल अवेलेबल थी तो सिर्फ बगी ही क्यों? सामने से यहाँ पर चलती गाड़ी से एकेएम का स्प्रे, कनेक्शन बनाने की कोशिश। ये बग्गी तो ऑलमोस्ट पार ही सकते थे, ये बग्गी डॉट एचपी है, तरुण को यहाँ पर डाउन कर सकते हैं, सभी की रोटेशन यहाँ पर। कितना टफ ये मैच चलता जा रहा है। जोन के कच्चे एरिया पर आ चुके हैं, सामने यहाँ पर आइट के प्लेयर है, कौन सा गेट आएगा जल्दी के जो यहाँ को भी डाउन करेंगे। पहला किल लेंगे सीजन के लेकर पर, पांच किल के पास आ जाएंगे। सामने से यहाँ पर बॉट कर लिया जाएगा, क्या और फाइट निकाल पाएंगे सीजन के उर्जू को यहाँ पर डाउन कर दिया जाएगा। सामने यहाँ पर ईएम की टीम, डाकू यहाँ पर अभी के लिए एडीएस स्कोर पास देना होगा। 1v3 की फाइट पर सीजन डाकू डाउन कर दिया जाएगा थर्ड पार्टी के चलते। बच जाएंगे यहाँ पर फ्रेडी, फ्रेडी के पास अब फर्स्ट एज भी नहीं है, फ्रेडी जोन के बाहर भी है। टीएमसी यानी स्नोबॉल इन द मैच, हाई प्लेबिलिटी यहाँ पर, अकेले जरूर है बट बड़ा जबरदस्त ये मैच, बड़ा टफ ये मैच। नंबर ऑफ प्लेयर्स बहुत ज्यादा बच गए थे यहाँ पर, अच्छी हाइट एडवांटेज के साथ एनएक्सजी की टीम ने पूरा ऊपर से बैठ के मैच को किया एंजॉय। एंड कहीं ना कहीं यहाँ पर एनएक्सजी की टीम अभी भी और किल्स लेकर जा सकती है। गैजेट की टीम को होना पड़ेगा अभी के लिए फिनिश ऑफ। पीएमपीसी की टीम यहाँ पर एक अच्छे एरिया पर, मैं आइजलिंग की दाद देता हूँ पीएमपीसी की, एक भी किल नहीं है, नेवर माइंड, बट यू वर एट द बेस्ट ऑफ दोज इंडिविजुअल्स। एंड एचजीके पीएलएन की टीम भी जीत सकती है मैच। नीचे से डैमेज दे रही है, क्रॉस एयर ऊपर कर कर यहाँ पर डैमेज देकर जा रही है, ये चीज आसान नहीं होती। गोपीता यहाँ पर बच जाएगी अकेले, डाउन इनको भी कर दिया जाएगा। एनएक्सजी के फिजिक यहाँ पर करना होगा, 1v2 डाउन कर दिया जाएगा। पीएलएम की टीम आज किसी को मौका नहीं दे रही है, बहुत ऊपर तक बैठे हुए थे एनएक्सजी के प्लेयर्स, काफी ज्यादा देर तक बैठे रहे थे, बट पीएलएम की टीम यहाँ पर मौत को छू के टक से वापस आ सकता है। बिल्कुल, मौत को छू के से वापस आ गए। एमकॉस की टीम वर्सेस पीएलएम, दोनों ही टीम्स यहाँ पर अभी के लिए टॉप 5 में अपनी जगह बनाएंगे। इवन अब थ्रस्ट के प्लेयर्स यहाँ पर टॉप 3 की जगह बनाएंगे, जगह बनाई यहाँ पर पीएमपीसी ने भी बिना किसी खेल के, बट नेवर माइंड, पोजीशंस बहुत अच्छे हैं। हाइप कैलेबिलिटी अकेले जरूर है, हाइप कैलेबिलिटी जोन के अंदर जरूर है, और कितनी जगह अपनी बना पाएंगे ये देखना होगा। यहाँ पर अभी के लिए इनको भी डाउन कर दिया जाएगा। नाउ इट्स द टाइम फॉर ओजी, नाउ इट्स द टाइम फॉर यू ही टू गेट द एंट्री इनसाइड द जोन एरिया। यहाँ पर खोला, डॉट एचपी करेंगे, कास्टली गोज डाउन, कास्टली की किल कंफर्म, जोन के अंदर एंट्री यहाँ पर टफ कर सकते हैं पीएलएम के ये प्लेयर्स। कार को भी किया डाउन, 1v2 फॉर हिम, बिना कोई खास डैमेज दिए। क्या रेड को भी डाउन कर देंगे? एकेएम का डैमेज, 1v3 यहां पर पीएलएम की क्रेजी बॉय, आर यू क्रेजी, 1v4, इज इट फॉर रियल? कितनी आसानी से एक ही पत्थर के पीछे खड़े यहां पर कितनी आसानी से 1v4 कर चले गए। अब थ्रश की टीम को यहां पर पर्पल माफिया की टीम ने कितनी आसानी से कर दिया फिनिश ऑफ। एंड यहां पर अब जाना पड़ेगा जोन के अंदर, बहुत ही अच्छे एरिया पर। एमकॉप्स की टीम यहां पर स्लॉट नंबर 20 पर, हैविंग अ सिंगल किल इन देयर पॉकेट, बट स्टिल दे आर इन टॉप 3 वन मोर टाइम। इन द प्रीवियस मैच दे in the top 2 and PLM got the chicken in the previous match and they are in the top 3 one more time. So kahin na kahin points table yahan par aapke samne hi hai and mil jayegi aapko PMPC ki team jinke paas abhi bhi ek bhi kill nahi hai, just by holding the areas they are in the top 3. But salute to the IGLing, salute to the zone prediction and salute to your rotations as well. स्मोक्स कर यहाँ पर रिवाइवल देने का सिनेरियो, हील करने का सिनेरियो, फाइट्स अच्छी लेकर जा रहे हैं। पीएमपीसी की टीम अभी तक भी जोन के अंदर है, इन दोनों में से कोई भी टीम अभी जोन के अंदर नहीं है। अगर यहां पर पीएमपीसी अकेली बंदर बैठ के पूरा शो देखे, ये दो बनियों की फाइट में अकेली पीएमपीसी जीत जाएगी, बट कहीं ना कहीं अब मौका नहीं मिलेगा। एक बार फिर से हमको देखने को मिलेगा एमकॉप्स वर्सेस पीएलएम, बट ऐसा नहीं, यहां पर अच्छा रिटेलिएट करते हुए पीएमपीसी के डाकू के जो नेट जा रही है, अब ये खतरनाक है। माय गॉड, नेडो से ही एमकॉप्स की टीम को तबाह करने की कोशिश में, सिर्फ एक ही प्लेयर बचेगा एमकॉप्स का भी। नंबर ऑफ नेट्स यहाँ पर कर जा रहे हैं, एक ही प्लेयर डेंजर, यहाँ पर अकेले बच जाएंगे। मैन एडवांटेज को एकदम से यहाँ पर वक्त बदल दिया। एमकॉप्स की टीम अभी 4 प्लेयर्स के साथ थी एंड पीएमपीसी की टीम ने एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। ओ भाई, मारो मुझे। हाँ बिल्कुल, यहाँ पर अभी के लिए प्रेस कनेक्शन देने की कोशिश। पीएलएम की टीम ऑलरेडी गॉट दैट चिकन इन द प्रीवियस मैच, वन मोर टाइम दे आर द प्रबल दावेदार्स। क्रेजी बॉय ओपी, गाइस ओपी इन द चैट। गाइस अगर कास्टिंग अच्छी लग रही है तो यार फॉलो कर सकते हो इंस्टाग्राम पर, आपके लिए मैं भी अच्छे अच्छे इवेंट्स लेकर आता रहूंगा एंड अच्छे अच्छे इवेंट्स के अंदर आपको कास्ट करता हुआ देखने को मिलता रहूंगा। रिक्वेस्ट रहेगी आपसे कि आप मुझे भी थोड़ा सा सपोर्ट करिए एंड थैंक यू सो मच।
कहीं ना कहीं पीएलएम के प्लेयर्स एक बार फिर से अपनी जगह बना चुके हैं। बढ़िया ये इवेंट चलता हुआ। ग्रेनेड इतना बढ़िया कैसे कर रहे हो? ये पर्पल माफिया की टीम है कि ये रशियन माफिया के प्लेयर्स हैं? आतंकवादी हो क्या बे? मारे ही जा रहे हो, रुकने का नाम नहीं ले रही है ये टीम। पीएलएम के क्रेजी बॉय ऑलरेडी 1v4 कर चुके हैं, कभी चला रहे एकेएम, कभी चला रहे उजी। घर से लेकर आए हो क्या गन्स अपने? खतरनाक परफॉर्मेंस यहाँ पर, टोटल डोमिनेशन इन द लॉबी। द ओनली प्लेयर सर्वाइविंग फ्रॉम पीएमपीसी इज पीएमपीएल लेजेंड, एंड एक्चुअली यू आर अ लेजेंड just because of the fact you are holding the areas from so long and still inside the zone, still holding those areas and trying to provide the revival. Are you kidding me? Are you serious? इतने tough time के अंदर revival कैसे दे रहे हो? अगर PMPC की टीम यहाँ पर chicken dinner लेकर जाती है, मेरी casting fees इनको दे देना इस मैच की। मैं कह रहा हूँ मेरी casting fees इनको दे देना। भाई ये कैसे कर सकते हैं? ऐसे थोड़ी होता है कि अभी भी hold कर रहे हैं। ये chicken dinner लेकर भी जा सकते हैं इस तरीके से। ये पीएमपीसी का लेजेंड गलत खेल रहा है। पॉट कर लिया जाएगा वहां पर ओपन एरिया से आते हुए, एक नॉक भी कर सकते हैं। डाउन कर दिया, नहीं यहां पर अब बच जाएंगे अकेले। अब ओपन एरिया के अंदर है सेटअप, अब काफी है टफ होने वाला। एंड ये लीजिए मेरे पैसे भी बच गए। एंड पीएलएम की टीम लेकर जाएगी, पर्पल माफिया की टीम लेकर जाएगी चिकन डिनर एक बार फिर। पिछली बार थे 11, इस बार है 12-14, इस बार है 14। Set up for PLM, Purple Mafia is playing tremendously well, having 14 kills in their pocket. PMPC के players यहाँ पर 2 kills के साथ, but in top 2, बढ़िया captaincy, बढ़िया ailing यहाँ पर, जबरदस्त performance यहाँ पर। कहीं ना कहीं मिलेंगे आपको यहाँ पर MCOPS के players भी, single kill इनके पास, Optrus के पास यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, decent 10 kills with them। कहीं ना कहीं यहाँ पर Hype की team भी अच्छा dominate करती हुई, Liability के पास आ जाएंगे 4 kills, NXT के players आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, इनके पास आ जाएंगे अच्छे 9 kills इनके खाते में। Esports Mania की बात करें, 3 kills in top 7, these are all the results in front of the screen. I hope you guys have enjoyed. Me being the caster, I enjoyed a lot. This match was a bizarre. And me being the caster, the name is GamerXMyV. कर सकते हो support, like कर दो, subscribe कर दो, Insta पे मुझे भी follow करो। ला रहा हूँ शाम को एक event, free entry रहेगा, खेलना आराम से, story के अंदर सारी details मिल जाएंगी। जल्दी से जाओ, follow कर लो, support कर दो यार caster को भी। And लेते guys एक छोटा सा break, we'll be right back. And जो breakfast मैंने अपना आधा छोड़ दिया था, पूरा करके वापस लौटता हूँ। मिलेंगे आपके साथ इसके बाद तीसरे मैच के लिए, जो कि होने वाला है सारों का मुकाबला। स्टे ट्यून, लाइक कर जाना एंड जल्दी से वापस भी आ जाना। You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. No, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you're just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head out. You're never gonna make it.
There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Yeah. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you, face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head down. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back? Yo, don't blame me, no, my mind's hazy, yo, and I'm sick of me.
will never give up. I'm moving forward, and I will never miss my chance. Take it now. Never cease to fight for the things you think are right, cause you just might find you control your own mind, eh? You'll be fine, eh? Just take your time, eh? Enjoy the climb, eh? Enjoy the grind, eh? You never really know what's on the other side till you give that shit a try. Know the limit is the sky, eh? Make them take it back, what they said about you. Every time they doubt you, make that shit about you. Forget about the clout, yo. Fuck the word of mouth, yo. Keep your head down, yo. Work until you found, yo. Fight until you make it, yo. Don't think it, no, just take it. Don't wait for someone to break it. Take control, then don't just take it, eh? You can make it happen, you just gotta take some action. Take the ship and be the captain. Head on out and don't look back, yeah. I will always live my life till it's over. And I will not forgive those who hold me down. And I will never give up on moving forward. And I will never miss my chance. Take it now. Captain, head on out and don't look back, yeah. I will always live my life till it's
it's over. And I will not forgive those who hold me down. And I will never give up on moving forward. And I will never miss my chance, take it now. दिल दिया है जान भी देंगे अंडरडॉग तेरे लिए. ये हर ऑर्गेनाइजेशन को कहना चाहिए बिकॉज ये है बैटल ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस. गेमर एक्स माया विद दिस साइड वेलकम्स यू ऑल ऑन इंबाइबी स्पोर्ट्स यूट्यूब चैनल. प्ले टुगेदर स्टे यूनाइटेड. ग्रैंड फाइनल्स ऑफ बैटल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन का ये तीसरा मुकाबला यहां पर खेला जाने वाला है. स्वागत करता हूं आप सबका एक बार फिर से. इस बार खेला जाने वाला है सानो का मुकाबला. पहला मैच खेला गया था इरांगल का. लेकर गई थी चिकन डिनर पर्पल माफिया की टीम. सेकेंड मैच में हुआ मीरा मार का मुकाबला एंड उसमें भी बड़ा जबरदस्त डोमिनेशन हमें देखने को मिला पर्पल माफिया की टीम से, पीएलएम की टीम से. 1v4 वहां पर हमने विटनेस किया था. दैट वाज वेरी वेरी गुड आउट देयर. एंड कहीं ना कहीं इस मैच के अंदर भी हमें डोमिनेशन देखने को मिलने वाली है. 80 प्लेयर्स की ये लॉबी यहां पर बन चुकी है. छोटा सा ये मुकाबला 80 प्लेयर्स के साथ. इट्स गोना बी अ लॉट ऑफ फन टू विटनेस एंड आई होप यू गाइस हैव एंजॉयड all the two matches we have casted. Now is the time for the third and apni kursi ki petiya bandh lijiye because ye fly path ud chuka hai, ye plane aa chuka hai and hum aapko dikhane wale hain abhi ke is match ka fly path. Fly path coming from very closer areas to paradise, making hot drops of cave, camp charlie and query. But kahin na kahin is map ke andar main hot drop kuch nahi manta. ये मैप ही छोटा सा है. आप एक कोने से दूसरे कोने में उड़ उड़ के जा सकते हो. तो कहीं ना कहीं ये हॉट ड्रॉप तो सभी हैं. कैंप अल्फा तक भी आप जा सकते हो. बूट कैंप तो वैसे ही बहुत बड़ा हॉट कैंप है. पैराडाइज भी एक बहुत बड़ा हॉट ड्रॉप है. बट कहीं ना कहीं जो मैं देख पा रहा हूँ पैराडाइज बींग दी हॉट ड्रॉप ऑल्सो इज टोटली वेकेंट. कोई भी यहाँ पर नहीं है. ना बंदा है ना बंदे की जात. बट अभी के लिए ये सेंट्रलाइज एरिया पर आपको मिल जाएंगे बूट कैंप के रीजन पर टीम CGN के प्लेयर्स. जाती है मेरी टीम हमेशा बूट कैंप. ऑलरेडी दो मैचेस के अंदर डिसेंट परफॉर्मेंस थी. इस मैच में रहेगी चिकन डिनर की दरकार एंड बूट कैंप में है काफ़ी सारे प्लेयर्स. एंड गौरव भाई यहाँ पर आराम से अपने पैराशूट के साथ जमीन के अंदर मिट्टी का टेस्ट चाटते हुए. मिट्टी की खुशबू आ गई. डाकू भी यहाँ पर. अभी के लिए ये थोड़ा सा लॉबी रेंडर में समय लेगा बिकॉज बहुत सारे प्लेयर्स एक ही जगह पर हैं. हम भी बूट कैंप से बाहर निकलकर लेजेंड की टीम की तरफ चलते हैं जो आराम से एक अकेली जगह पर है एंड काफ़ी आसानी के साथ हमें ये अपना मैच दिखाएंगे. B4MXPMPC OP in the chat from Adil Gaming and अच्छा सपोर्ट यहाँ पर अपनी टीम को आप लोग देते हुए. बड़ा अच्छा ये इवेंट, बड़ा अच्छा ये सपोर्ट आप लोगों की तरफ से हमें देखने को मिल रहा है. एंड कहीं ना कहीं इम्बाइब की टीम आपको मिल जाएगी यहाँ पर अच्छी फाइट से दी. मास्टर गॉड यहाँ पर डोमिनेशन के अंदर BCR के प्लेयर्स को कर रहे हैं डाउन. मिल जाएगी यहाँ पर डिसेंट गन पावर इनके हाथ में. मास्टर गॉड यहाँ पर लीड अप करेंगे अपने हाथ में लेकर जाएंगे वेक्टर. अब ये क्लेश भी हो जाएगा श्रीक. साथ ही साथ यहाँ पर BCR की टीम रचित को भी यहाँ पर डाउन कर दिया. अनुभव यहाँ पर बच जाएंगे. बिना किसी अनुभव के, बिना किसी गन के ये पानी की तरफ जा रहे हैं. ये एक ऐसे वेकेंट एरिया की तरफ जा रहे हैं जो कि इनके फेवर में अभी के लिए तो नहीं है. गुस्तावो के हाथ में भी कोई गन नहीं है एंड बिना गन के एक ऐसे कंपाउंड की तरफ बढ़ दिए हैं, चल दिए हैं जहाँ पर ऑलरेडी मॉडलिंग कॉप्स के प्लेयर्स हैं. बात करें जोन के बिल्कुल सेंट्रलाइज एरिया पर तो इम्बाइब वर्सेस CGN, ओनर वर्सेस कास्टर की एक बार फिर से बूट कैंप के रीजन में फाइट. पराग भाई इस बार मेरी टीम भी कुछ कर कर दिखाने वाली है. थैंक यू द 40 सपोर्ट टू गेम ऑन. बिग शाउट टू इग्नाइट TFX. गेम ऑन की टीम की तरफ भी डालेंगे नजर. इम्बाइब के स्ट्रेल्स यहाँ पर साथ में आपको मिल जाएगी. CGN की टीम KOD के प्लेयर्स यहाँ पर डाउन करते हुए मजा आएगा यहाँ पर KOD की टीम की फाइट देखने में.
केवड़ी के किंग, ये खुद का बादल यहाँ पर खेलता हुआ। हाय, इनके पास भी यहाँ पर बढ़िया लूट है, इनके पास भी बढ़िया स्किन्स हाथ इनके ये रीजन पर, एंड कहीं ना कहीं गेम ऑन की टीम अभी के लिए फाइटमैन वॉर्ड नहीं है। पाइनान के रीजन पर आपको मिल जाएगी एनएक्सटी एंड मैंगलोर गेमर्स की टीम। बूट कैंप के एरिया की तरफ नजर डालने में आएगा जरूर मजा, एक बार ये वाली फाइट जरूर कवर करेंगे। मास्टर गॉड यहाँ पर डिसेंट एरिया में अभी के लिए डैमेज लेकर जा चुके हैं। बूट कैंप के रीजन पर यहाँ पर हील अप करेंगे, क्लोज एनकाउंटर के लिए तैयार। बूट कैंप के अंदर क्या टीम सीजन कर पाएगी डोमिनेट? यहाँ पर खेलते हुए लंकेश्वर, The owner of team CGN, Gamer X लंकेश्वर यहाँ पर खेलने आ चुके हैं, ओनर यहाँ पर आ चुके हैं, तो कहीं ना कहीं अब गन पावर में मजा जरूर, एंड देखना होगा लंकेश्वर यहाँ पर क्या अपनी टीम के लिए कुछ बेहतरीन केस निकाल कर दिखाने वाले हैं आज। पॉट कर लिया जाएगा सामने यहाँ पर, एंड कहीं ना कहीं ये नेट को किया है, ये नेट अच्छा जा सकता है, ये पीक कर कर नेट किया गया है, ये नेट अच्छा जा सकता है, ये नेट से एक नॉक जरूर निकल सकता है। टॉड एचपी, व्हाट एन अमेजिंग स्प्रे दैट वाज, लाउ नॉक कर देंगे यहाँ पर लंकेश्वर। क्लोज इन के लिए बिल्कुल तैयार, नॉट टाइम फॉर सीजीएन। डाकू डाकू एंड लंकेश्वर की जोड़ी यहाँ पर बनाएगी कितनों की घोड़ी, बट देखना पड़ेगा यहाँ पर सीजीएन के उर्जू क्लोज एनकाउंटर ले सकते हैं आगे जाकर, वहां पर रूफ से जगह मिलती है डैमेज देने की। अब थोड़ा सा लेट जरूर हो गए, काफी ज्यादा लेट हो गए मेरा ये मानना। गौरव को मिल जाएगा रिवाइवल, लंकेश्वर स्टिल ऑन दैट ऑफ एंगल, नो लंकेश्वर इज इनसाइड द बूट कैंप अरीना नाउ, हेवी टुवर्ड्स दैट स्टॉप इज नाउ यहां पर कर दिया जाएगा, एंड आई थिंक यहां पर डाकू भी हो जाएंगे डाउन। देखते ही देखते पूरी टीम का यहां पर बूम बम, दो ही प्लेयर्स यहां पर बचे थे, इंबाइब की टीम ने ऊपर खड़े खड़े पूरी टीम को यहां पर फिनिश ऑफ कर दिया। टैग टोजिन डाला बिना नेट के बिना स्मोक के, गलती वहां पर थी जिसका खामियाजा भुगतना पड़ा, एंड टीम सीजन अपना ये एरिया डिफेंड नहीं कर पाई। एनएक्सजी के बी नूव यहां पर अभी के लिए सामने आपको मिल जाएंगे मैंगलोर गेमर्स के प्लेयर्स। पाइनान के रीजन पर केवड़ी को मिलेगी अच्छी एंट्री, फोर एस के प्लेयर्स यहां पर गेम ऑन की टीम से खेलते हुए, हैविंग नंबर स्लॉट नंबर फोर। ये वेकेंट एरिया है अभी, आसपास इनके कुछ खास फाइट नहीं है, ना ही कुछ फाइट है यहां पर टी एन जी के प्लेयर्स के पास, एंड ना ही कुछ फाइट है लेजिट के प्लेयर्स के पास। इवन आप थ्रस्ट की टीम यहां पर डॉक्स के एरिया पर निकल कर आ जाएगी बहुत ही आसानी के साथ, करीबी मामला अभी कहीं पर भी नहीं है। सान और केस छोटे से मुकाबले के अंदर भी हमें अर्ली फाइट्स जितनी अभी तक देखने को मिली है, इसके अलावा और ज़्यादा अर्ली फाइट्स नहीं है। पाइनान के रीजन पर थोड़ी सी हल्की फुल्की नोक झोंक जरूर रहेगी, तब तक के लिए हम नज़र डालते हैं चार्ट सेक्शन की तरफ। भाई ओपी के फाइनल्स कब से हैं? कल से हैं ब्रो, अमन झा मेरे भाई कल से हैं ओपी के फाइनल्स, एंड एंड्रयू गेमर सेज एनएक्सजी, देयर यू गो। NXG and Mangalore Gamers की फाइट होती है इन द पाइनान रीजन, एंड अब कहीं ना कहीं क्लोज एनकाउंटर यहाँ पर बड़ा जबरदस्त बनाकर जाते हैं, एंड देखना पड़ेगा मैंगलोर गेमर्स की टीम अभी तक का दबदबा थोड़ा सा हल्का जरूर, एंड देखना पड़ेगा यहाँ पर डोमिनेशन के अंदर आ पाती है MG मैंगलोर गेमर्स की टीम या नहीं। एजेट लव फ्रॉम SMR, राहुल आराध्य, राहुल बिग शॉट टू यू मेरे भाई, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग द स्ट्रीम, एंड आई होप यू गाइस आर एंजॉयिंग। बूट कैंप क्रेजी, बिल्कुल बूट कैंप क्रेजी था, क्रेजी फाइट यहाँ पर बूट कैंप के लिए पर हमने विटनेस की, एंड कहीं ना कहीं मैंगलोर गेमर्स की टीम पाइनान के रीजन पर एक अच्छी फाइट लेकर जाती हुई। PMPC की टीम इस बार जाएगी जोन के सेंटर में, लेजेंड का प्लेयर आई थिंक एक चलती व्हीकल से यहाँ पर डाउन जरूर कर दिया गया है। ये फाइट यहाँ पर EM के प्लेयर्स भी निकाल सकते हैं, EM का एक प्लेयर काफ़ी ज़्यादा आगे यहाँ पर जा चुका है, मैं दिखाना चाहूँगा सचिन के पास यहाँ पर मौका है, लेजेंड के काफ़ी करीबी एरिया से ये जाएंगे। लेजेंड के प्लेयर्स ने IM के XRT को कर दिया डाउन, दिस इज व्हाट आई वाज टॉकिंग अबाउट। लेजेंड की टीम यहाँ पर करीबी मामले में इन्वॉल्व जरूर हो सकती है, अल्फा को यहाँ पर डाउन कर दिया, बट वेनम के पास यहां पर मौका, गो टू चिकन पावर को कैरी करते हैं अल्फा को जाएंगे रिवाइवल देने के लिए, साथ ही आपको मिल जाएगा चोको गॉड, लेजिट के चोको गॉड चिकन पावर कैरी करते हैं। IM बिफोर द विन, इंबाइ फॉर द विन, गेम ऑन इज व्हाट एवरीबॉडी स्पैमिंग इन द चैट, दिस इज द थर्ड मैच गाइस, कम ऑन वी नीड द सपोर्ट, योर टीम नीड द सपोर्ट, एंड चैट सेक्शन के अंदर फुल बूम बम कर दो यार, जहां पर आप अपनी टीम को अपना सपोर्ट दिखा सकते हैं, कहीं ना कहीं डोमिनेशन के अंदर आपकी टीम आप हमें आती हुई देखने को मिलेगी। लेजिट के चोको गोड सामने यहाँ पर स्लॉट नंबर 7 पर एरिया खोलेंगे, स्पॉट करेंगे, डैमेज लेकर जाएंगे भी लेजिट की टीम यहाँ पर। चोको गॉड सही में गॉड हो क्या भाई, क्या ये स्प्रे था, कितनी आसानी से वापस स्काउट कर लिया, एंड कितनी आसानी से डोमिनेट करती हुई यहाँ पर लेजिट की टीम को, बहुत ही इजीली यहाँ पर 4 किल्स मिल जाएंगे। ई-स्पोर्ट्स मेनिया की टीम जो एलक्राफ्ट की टीम यहाँ पर खेल रही थी अभी के लिए कर दी जाएगी पूरी की पूरी टीम डाउन, एंड किंग ए के साथ में स्पाइडर एंड एक्सॉटिक चारों ही प्लेयर्स यहाँ पर फिनिश ऑफ। एमकॉप्स की टीम यहाँ पर एक डिसेंट एरिया पर फाइट रहती हुई हमें देखने को मिल रही है, ये नजर आते हैं स्पाइडर गोस डाउन, एंड ग्राउंड लेवल पर हमें मिलेंगे देखने से पहले ही खत्म। एमकॉप्स की टीम को मिलेंगे कुछ किल्स, सामने यहां पर बच जाएंगे CS के एस्टम। भाई ओपी के फाइनल्स कब से हैं मायावी? भाई अमन झा मैं आपको ऑलरेडी दो बार रिप्लाई कर चुका हूं, मैं एक बार फिर से आपको रिप्लाई करूंगा कि कल से फाइनल्स है, ओपी ऑफिशियल्स के फाइनल्स कल से हैं।
एम कॉप्स बीटा 4 यहाँ पर अभी के लिए होल्ड करेंगे, मिल जाएंगे आपको वन शॉट के प्लेयर्स भी। ये अभी के लिए एक बैकयार्ड रीजन से जा रहे हैं, कहीं ना कहीं यहाँ पर ये डैमेज देकर जा सकते हैं एम कॉप्स के प्लेयर्स को। ये ओडी दिखा हुआ, ये के ओडी को दिखाते हैं, एंड के ओडी के प्लेयर्स, के ओडी के किंग यहाँ पर। ब्रो हमारी टीम खेल सकती है क्या? ब्रो आप मुझे इंस्टा पे फॉलो कर लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पर आज ही मैं एक इवेंट ऑर्गेनाइज करने जा रहा हूँ, 10,000 रुपये उसका प्राइस पूल डाल रहा हूँ मैं अपनी तरफ से ही, एंड 600 स्लॉट्स हैं, काफ़ी इजीली आपको एंट्री मिल जाएगी। रजिस्टर करो, खेलो, फाइनल्स में सेमीफाइनल्स में इनवाइटेड स्लॉट्स रहेंगे सब टीम्स के, एंड काफ़ी इजीली आपको वहाँ पर चांस मिल सकता है। तो परफॉर्म करो एंड खेलो एंड मौका पाओ खेलने का मेरी कास्टिंग के साथ भी, मेरी इन्वाइटेड टीम्स के साथ भी, साथ में एक अमेजिंग प्राइस पूल भी एंड प्रॉपर एक्सपोजर भी। LSM के प्लेयर्स यहाँ पर अभी के लिए वन शॉट की टीम, हाइट एडवांटेज यहाँ पर BCR के प्लेयर्स थोड़ा सा टफ टाइम में दो वाली कैजुअलिटीज को यहाँ पर फेस आउट करती हुई। इम्बाइब के प्लेयर्स के पास यहाँ पर मौका, फिर यहाँ पर अच्छे स्पेस देकर जाएंगे, ये देंगे सीधा स्प्रे कवर किया तुम्हारे भाई ने LSM के नू को, सिंगल एसपी यहाँ पर छोड़ा LSM के पी उसे, क्या ये कर पाएंगे इम्बाइब के स्किल्स को डाउन। ये अभी के लिए फाइट्स में उतने ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है, इनका थोड़ा सा पिंग इशू भी लग रहा है, एंड मिड रेंज के चलते एम कॉप्स की टीम भी यहाँ पर थर्ड पार्टी किल्स लेकर जाने की कोशिश में आ चुके हैं रिवाइवल देने के लिए। इम्बाइब की टीम इतनी जल्दी ये सब कुछ अलाउ नहीं करेगी। वेस्टर्न एरिया पर हाइप की टीम बहुत ही बेहतरीन एरिया पर, IYD की टीम यहाँ पर जिस जगह पर बढ़ रही है वहीं पर मिलेंगे आपको हाइप के प्लेयर्स भी। ये धीरे धीरे आगे ज़रूर बढ़ रही है, ये ADS खोल के चेक ज़रूर कर रहे हैं, बट ये शायद नहीं जानते कि आगे कितना बड़ा खतरा इनका इंतजार कर रहा है। IYD की टीम के नाम आपको किल फील्ड में शायद ज़रूर देखने को मिलने वाले हैं अभी के लिए, बट PMPC की टीम एंड PLM के प्लेयर्स दे आर ऑलरेडी इन द टॉप टू, दे आर ऑलरेडी परफॉर्मिंग ट्रिमेंडसली वेल। इफ यू टॉक अबाउट द प्रीवियस टू मैचेस वी हैव कास्ट, the very first match, if we talk about the Rangel one, they've got the first position with 11 kills in their pocket, and if we talk about the second match happening in the Miramar match, they'll be having 14 kills with them. PLM OP in the chat, you guys can definitely make this thing happen, and me being the caster, the name is GamerX. If you think the caster is decent enough and have a decent exposure in the communication skills, please make sure you press the like and subscribe button for the stream and follow me on my Instagram handle. Thank you so much. And nazar dalte hain yahan par early fights ke taraf, mil jayenge aapko yahan par UE ke players having them at slot number 3, decent areas ke andar saron ke mukable ke andar 17 teams abhi bhi bachi hain, 59 players are still in the match, and KOD will be getting that decent entry inside. Imbibe will be getting that decent entry, and I think now is the time for them to gatekeep modeling cops and that players are from one shot around. PLM for the win. PLM is playing tremendously well. Leo YT बड़ा जबरदस्त ये टीम खेल रही है, क्या ही 1v4 पिछले मैच में था, बड़ा जबरदस्त ये माहौल बनता हुआ। UES एंड हाइप अर्बन ईस्पोर्ट्स एक्स हाइप की टीम भी यहाँ पर, जैसा कि मैंने कहा था IVD का नाम आप जरूर पढ़ेंगे यहाँ पर किल फीड के अंदर, हम लेकर चलेंगे आपको डायरेक्टली उसी जगह पर जहाँ पर हाइप के प्लेयर्स के साथ इन्वॉल्व कर चुके हैं। एक अच्छे एरिया पर ये फाइट है, जिस जगह पर ये फाइट हो रही है ये बिल्कुल जोन का सेंटर रहने वाले, दो जोन के अंदर ये एरिया जरूर जोन के अंदर रहने वाला है, तो कहीं ना कहीं अपना सेंटर होल्ड करने की ये फाइट। IYD ऑलरेडी दो डाउन है, एक प्लेयर की कैजुअलिटी, एक और की कंफर्म कर दी, दो ही प्लेयर्स यहां पर बचेंगे, तो सुना दिस पर 2v4, एंड कहीं ना कहीं हाइप की टीम के कान खड़े कि चाहो दो और किल्स लेकर आओ। नजर डालते एक बार हाइप के एंगल से, नजर डालते एक बार अर्बन ईस्पोर्ट्स के एंगल से, डोमिनेशन करना जानते हैं। ग्रेनेड यहां पर आएगा जरूर, ग्रेनेड का कनेक्शन नहीं बन पाएगा। हाइप की अपेक्स यहाँ पर अभी के लिए थंबंग के एरिया पर, गेम ऑन की टीम मॉडलिंग कॉप्स के साथ यहाँ पर फाइट लेती हुई नजर डालेंगे उनकी फाइट की तरफ भी, बिकॉज यहाँ पर अभी थोड़ा सा समय जरूर लग सकता है। हाइप की टीम यहाँ पर डोमिनेशन के अंदर आ सकती है बिकॉज दे आर हैविंग द मैन एडवांटेज एज वेल, एंड इफ यू टॉक अबाउट 4 एस गेम ऑन के प्लेयर, चारों प्लेयर्स यहाँ पर जीवित, मॉडलिंग कॉप्स के यहाँ पर प्लेयर्स जीवित, इम्बाइब को मिल जाएगी एक अच्छी एंट्री, सेंट्रलाइज एरिया पर आपको मिल जाएगी मैंगलोर गेमर्स के प्लेयर्स। गेम ऑन की टीम के लिए यहाँ पर थोड़ा सा टफ टाइम, डिसेंट डैमेज यहाँ पर मिलेगा, सेक्सी शॉट यहाँ पर, हैविंग दैट 6x अराउंड, विल बी यूजिंग दोस 4M एंड क्या यहां पर मॉडलिंग कॉप्स के यू नो क्रॉस ना करने दे इस ब्रिज को। हाइप लाइबिलिटी, IYD गोज डाउन, IYD की पूरी टीम को कर दिया जाएगा फिनिश ऑफ, एक और नॉक यहां पर कर जाएंगे, एंड ये प्लेयर पानी के अंदर से निकल कर डैमेज देने के लिए आगे पहुंच चुका है ऑलमोस्ट। मॉन की टीम यहां पर अच्छी फाइट्स लेकर जाएंगी, क्या निकाल पाएंगे कुछ अच्छे किल्स। ELM for the win is what we'll be having in the chat section, and I gonna witness them as well. NXG ki team finally coming from that Painan region. Oh my god, look at the number of fights, look at the number of players in the region, in the region of Painan we'll be having a number of players around, and now it's the time for NXG to get that close encounter done, just because of the fact they'll be having those man advantage. Now it's the time for them to get some kills in the pocket as well.
सामने यहाँ पर मिल जाएंगे आपको एमजी के जतिन एंड ये जोन के अंदर आ चुके हैं। गेट कीप करने के लिए काफी ज्यादा आसानी इन्हें होने वाली है। दफा 302 के प्लेयर्स यहाँ पर थोड़े से टफ टाइम के अंदर बच जाएगा इनका एक ही प्लेयर जो कि शायद यहाँ पर के चलते इनको भी कर दिया जाएगा फिनिश ऑफ। मैंगलोर गेमर्स को मिल जाएंगे यहाँ पर कुछ किस्म निकाते में। इम्बाइब की टीम विल बी लुकिंग फॉर सम थर्ड पार्टी किल्स एंड यहाँ पर नंबर ऑफ फाइट्स एकदम से बढ़ने वाली है जैसे कि बढ़ गई थी पिछले मैच के अंदर। काफी सारी टीम सभी जोन के बाहर आपको मिल जाएंगे। आज के प्लेयर्स यहाँ पर एलजी के साथ काफी अच्छे एरिया पर लेजेंड विल बी गेटिंग द डिसेंट एंट्री इनसाइड द जोन एंड बहुत ही बेहतरीन एरिया पर लेजेंड की टीम को मिल जाएगी एंट्री। इवन अब थ्रस्ट विल बी एंजॉयिंग द जोन एंट्री एंड नाउ इट्स टाइम फॉर इम्बाइब। इम्बाइब के साथ भी यहाँ पर क्लोज रेंज मास्टर डाउन कर दिया जाएगा या नहीं पूरी बेहतरीन कोशिश एंड इम्बाइब के प्लेयर्स को यहाँ पर अभी के लिए डाउन कर दिया जाएगा। अगर आपने एमिनेम का अभी तक स्वाद नहीं देखा तो एक बार एमिनेम भी आपको हम दिखाने वाले हैं। नजर डालेंगे यहाँ पर एमिनेम की तरफ भी अगले जोन के अंदर नंबर फोर विल बी हैविंग टीम गेम ऑन। यहाँ पर अभी के लिए एक सिंगल किलिंग के पास है, चार प्लेयर्स यहाँ पर इनके पास है। जोन के अंदर एंट्री लेने में इतना ज्यादा आसान इनके लिए नहीं होने वाला। मॉडलिंग ऑफ्स के एक प्लेयर को यहाँ पर डाउन कर दिया जाएगा। रिवाइवल देने की पूरी कोशिश करेंगे, रिवाइवल शायद मिल जाएगा या नहीं, शायद नहीं मिल पाएगा। दो प्लेयर्स के साथ यहाँ पर मॉडलिंग ऑफ्स की टीम जोन के बाहर अभी के लिए ऑन फुट अपनी रोटेशन करके जा रहे हैं। जोन के अंदर जाने की एक पूरी कोशिश करेंगे, क्या मिल पाएगी, डिसेंट एंट्री बोलेगी देखने वाली चीज। बात करें अगर केओडी के हमारे बादल भाई की टीम यहाँ पर आपको देखने मिलेगी स्टार्ट नंबर 16 पर। एक सिंगल किल इनके पास है, चार प्लेयर्स यहाँ पर जीवित है, जोन के बाहर है, ऑन फुट ये भी अपनी रोटेशन कर रहे हैं। सारा के मैच के अंदर ये मैप रहता है सपोलो का, जहां सपोले वहां पर आपके किल्स हर जगह पर आपको कोई ना कोई लेटा हुआ जरूर मिलने वाला आगे कुछ आने वाले और अगले जोन की तरफ। तो कहीं ना कहीं ये टफ टाइम रहने वाला है। बकाडी की टीम, बीसीआर की टीम यहाँ पर जोन के अंदर एक अच्छे टाइम में मिल जाएगी। डैमेज इनको भी मिल जाएगा, अनुभव यहाँ पर थोड़े से लो जरूर हो जाएंगे। पीछे से पीएलएम के प्लेयर्स एंड दो टीम हैव ऑलरेडी गॉट टू बैक टू बैक चिकन डिनर्स आर प्लेइंग वेरी वेरी गुड आउट देयर एंड बीसीआर की टीम के लिए थोड़ा सा टफ टाइम। दो प्लेयर्स ऑलरेडी डाउन है। इवन ओएफसी एंड पीएमपीसी की टीम यहां पर अच्छी फाइट्स में इन्वॉल्व, देखना होगा गेट कीप कर देंगे क्या पीएमपीसी की टीम को। Providing that damage throughout that gate scenario, PMPC की टीम के लिए भी tough time, legend is low, काला डाकू काले जादू का इस्तेमाल कर पाएंगे नहीं। जोन के अंदर जाने की कोशिश, KOD के विजिटा को डाउन कर दिया जाएगा। यहाँ पर ये गेट कीप किए जा सकते हैं जोन के अंदर एंट्री लेकर जा रहे हैं FC की टीम, शायद इन्हें ये अलाउ ना करे, शायद ये अलाउ ना करे। स्पॉट कर लिया जाएगा, डैमेज देने की कोशिश, वो देखिए कर लिया स्पॉट। डॉट एच पी छोड़ा बादल यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। दो प्लेयर्स के साथ यहाँ पर रिवाइवल देने की कोशिश कर रहे हैं। पीछे से जोन भी आ रहा है, पीछे से आ रही है गेम ऑन की टीम भी। शायद केओडी की टीम के लिए थोड़ा सा टफ टाइम होने वाला है बिकॉज शायद अलाउ नहीं किया जाएगा। आनंद सिंह यहाँ पर इस चीज को अलाउ किया जाएगा। सामने पीएलएम की टीम है, सारे थर्ड पार्टी किल्स भी लेकर जाने हैं, सब आपको मिल जाएंगे रोटेट करते हुए। इम्बाइब का डोप यहाँ पर अकेला, अब ये थोड़े अपने कदमों पर अपना वो कहते हैं ना बोच के चलेंगे बिल्कुल। लेट्स गेम ऑन बॉयज, पीएलएम की टीम यहां पर कर रही है बेहतरीन प्रदर्शन। इम्बाइब के डोप ओजी यहां पर बिल्कुल अकेले, मैंगलोर गेमर्स की टीम सामने से जरूर आना चाह रही है एंड कहीं ना कहीं ये इम्बाइब का अकेला प्लेयर शायद 1v3 के सिनेरियो के अंदर कर भी सकता है। कहीं बार इन्हें ये चीज करते हुए देखा है एंड ये थोड़ा सा और आगे जाना चाह रहे हैं। सामने पीएलएम के प्लेयर्स है, पीछे आपको मिल जाएंगे मैंगलोर की टीम, टफ टाइम फॉर इम्बाइब। डोप यहां पर होल्ड करेंगे, पीछे से पड़ेगी पीएलएम से, डाउन इनको कर दिया जाएगा। कवर के अंदर आ जरूर चुके हैं, स्मोक यहां पर कर सकते हैं, हील करने का टाइम नहीं मिलेगा। सामने पीएलएम के सिंपल एएफ है एंड ये सिंपल एएफ की तरफ इन्हें फिनिश ऑफ भी कर दिया जा सकता है। बोले बन गए स्पॉट करने में टफ टाइम, पीछे से आ रही है टीम डाउन करने की कोशिश, सैंडविच सिचुएशन के अंदर इम्बाइब की टीम। नाउ इज द टाइम फॉर मैंगलोर वर्सेस पीएलएम, फाइट बनेगी बड़ी जबरदस्त बनेगी। पीएलएम की टीम साथ में यहां पर अच्छी हाइट पर आ चुके हैं, 9 टीम्स यहां पर आपको देखने को मिल जाएगी। पीएलएम के लियो यहां पर लगातार चैट सेक्शन के अंदर स्पैम कर रहे हैं, रिक्वेस्ट देगी लियो भाई थोड़ा सा कम स्पैम करो यार, आप मॉडरेटर हो, चैट सेक्शन वाले ठीक है बट मॉडरेटर मत करो स्पैम। यहाँ पर डाउन कर दिया जाएगा डॉट एचपी के चलते, यहाँ पर फ्लैक्स को भी कर देगा डाउन। पीएलएम की टीम को मिल जाएगी किल जोन के अंदर एंट्री, एक सिंगल गोली की दरकार, शैन को कर दिया जाएगा डाउन। पीएलएम की टीम जोन से खा गई मात यहाँ पर, हर बार चिकन थोड़ा सा टफ जरूर रहता है बट इनके पास है 11 फर्स्ट एड्स है, हील बैटल का इंतजाम है, कर लेंगे यहाँ पर काफी सारा वेट। OFC की टीम सारे प्लेयर जोन के बाहर, आखिरी फर्स्ट एड पॉप इन नहीं हो पाएगी। OFC की टीम का इस तरीके से हुआ एलिमिनेशन, स्पॉट कहां पर कर लिया जाएगा हाइप की टीम को और थ्रश की टीम को, एकदम से टॉप 5 यहां पर निकल कर आ गए एंड गेम ऑन की टीम को मिलेगी बेहतरीन जोन की एरियाज, बेहतरीन एरियाज। लेजेंड विल बी एंजॉयिंग दिस जोन एरियाज एज वेल, आसानी से शायद रिवाइवल भी मिल जाएगा देखना चाहूंगा। जी हाँ मिल चुका है लेजेंड के चोको गॉड एंड गेम ऑन, इन दोनों ही टीम्स को काफी अच्छे एरिया मिल चुके हैं एंड हाइप की टीम यहाँ पर शायद ओजी की टीम को, अब्तरश की टीम को अलाउ नहीं करेगी जोन के अंदर जाना।
अर्बन ईस्पोर्ट्स की टीम हाई प्लायबिलिटी यहाँ पर अच्छे से जानते हैं इन्हें खेलते हुए, अच्छे से इनकी रोटेशन से मैं रूबरू वाकिफ एंड करती है परफॉर्म चार किल्स के साथ। ओपन एरिया से अब जाएंगे, कहीं ना कहीं गेम ऑन भी डैमेज इन्हें देगा, सारे के सारे यहाँ पर इन्हें ही डैमेज अब देने वाले, बट एक छोटी सी रिच का एक छोटा सा कवर इनके पास जिसके चलते जिस रस्ते से लायबिलिटी यहाँ पर गए हैं शायद यहाँ पर इसी रस्ते को फॉलोअप करते हुए सभी को एंट्री मिल जाएगी। बट नॉट द टाइम फॉर अप्रेस वर्सेस अर्बन, तरश की टीम यहां पर कर पाएगी अटाई, बिल्कुल यहां पर पहला नॉक, दूसरा नॉक, तीसरा नॉक, देखते ही देखते एकदम से वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, देखते ही देखते यहां पर पूरी टीम के लिए दिक्कतें खड़ी कर दी। अब तरश की टीम ओपी इन द चैट आप बिल्कुल कर सकते हैं, अर्बन के लिए यहां पर टॉप टाइम, एक अकेला प्लेयर यहां पर बचा, डॉट एक्सपिन को भी कर दिया जाएगा, अर्बन की टीम को यहां पर फिनिश अप कर दिया जाएगा, बट आई थिंक यहां पर टफ टाइम फॉर अत्रश एज वेल बिकॉज डॉट एच भी यहाँ पर अकेले रेड बचे हैं एंड इनको अभी दो रिवाइवल जोर देने हैं, जोर आने में सिर्फ 25 सेकंड्स बचे हैं, एक प्लेयर को रिवाइवल देने की दरकार। यहां पर 4M के प्लेयर्स गेम ऑन के प्लेयर्स भी दे रहे हैं रिवाइवल, इन्हें अभी जोन के अंदर भी जाने, लेजिट की टीम भी रिवाइवल दे रही है, तो तीनों ही टीम के प्लेयर्स एक एक रिवाइवल देते हुए सबको मिल जाएगा इनफ टाइम, बट जोन के अंदर एंट्री जाने के लिए सबसे ज्यादा मुश्किल होने वाली अत्रश के लिए, अलाउ नहीं किया गेम ऑन के प्लेयर्स ने इस चीज को, कर दिया यहां पर अत्रश के प्लेयर्स को डाउन, टॉप थ्री में अपनी जगह बना ली एंड अत्रश का एक प्लेयर अभी भी जीवित है भाई। डैमेज इनको भी लग रहा है, रेड चले गए जोन के बाहर, कर दिया फिनिश ऑफ, गेम ऑन की टीम यहां पर लेकर जाएगी किल्स अपने खाते में 8 किल्स के साथ, गेम ऑन की टीम यहां पर खेलती हुई इग्नाइट जीएफएक्स में भाई की ये टीम, डॉट एच भी यहां पर जरूर बच जाएंगे, हील करने का टाइम शायद मुश्किल मिल पाएगा, पत्थर का कवर मिल जाएगा तो शायद ये चीज हो सकती है, बट नहीं, लेजिट ओपी इन द चैट प्ले ट्रेमेंडसली वेल, गॉट द डीसेंट चिकन अराउंड, जस्ट वो 13 किल्स का सेकंड डिनर आउट ऑफ दो 13, 8 किल्स लेकर गए लेजिट के, गो टू ओपन द चैट फॉर लेजिट, गो टू ओपन द चैट फॉर लेजिट एंड ओपन द चैट फॉर इम्बाई फॉर ऑर्गेनाइजिंग सच एन इवेंट, प्लेइंग द थर्ड मैच इन द स्वारक मैप एंड दे हैव गॉट एन अमेजिंग चिकन डिनर फ्रॉम टीम लेजिट। बढ़िया निकालते हुए लेजिट के प्लेयर्स 5 किल्स के साथ, गेम ऑन की टीम 8 किल्स के साथ इन टॉप 2, अब थ्रस्ट की टीम को मिलेंगे 3 किल्स जो कि मिले सिर्फ एंड में, अर्बन को किया था डाउन, टॉप 3 में अपनी जगह बनाई 3 किल्स के साथ, चौथे पायदान पर आपको मिल जाएगी अर्बन की टीम 4 किल्स इनके पास, पीएलएम की टीम इस बार हील बैटल करते हुए पांचवें पायदान पर पहुंचे हुए तो सिंगल किल, मैंगलोर गेमर्स इनके पास आ जाएंगे 6 किल्स, साथ में मॉडलिंग कॉप्स के प्लेयर्स 6 किल्स के साथ अपनी जगह बनाई टॉप 7 के अंदर। ये था हमारा आज का तीसरा मुकाबला, बैक टू बैक चौथा मुकाबला भी होगा, वो भी खेला जाएगा रंगल का मुकाबला एंड रहेगा डिसाइडर मैच। दीज आर ऑल द रिजल्ट्स इन योर फ्रंट ऑफ योर स्क्रीन, ये थे सारे के सारे अभी तक के 3 मैचों के रिजल्ट्स के। यू नो मैं आपको हिंट दूं तो कहीं ना कहीं पीएलएम, पीएमपीसी एंड लेजिट और साथ ही साथ एक और टीम आई गेस अपथ्रस्ट और हाइप एज वेल, अर्बन एंड अपथ्रस्ट, इन सबको टॉप 5 में हम अभी के लिए देख सकते हैं। बट लेते हैं यहां पर एक ब्रेक, मिलते हैं आपसे एक बार फिर से। अगर कास्टिंग अच्छी लग रही हो मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर, लाइक कर सकते हैं स्ट्रीम को, सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को एंड इंतजार कर सकते हैं हमारे वापस आने का। तब तक के लिए लेते हैं एक ब्रेक एंड विल बी राइट बैक। You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Fight back.
and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not like a stray kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you're just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore, I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more, speak out. It's about to head south. Never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. You're never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Yeah. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not like a stray kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you're just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more, speak out. It's about to head south. Never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back? I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's
let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night fitting. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, baby, right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen. Okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'd be me. If I want it, then I'll get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit. Have no shame, I admit it. They can find me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. To God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on. Need a hand out, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the grand now, feeling in command now. They're looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be. Society has me going so crazy, yo. Don't blame me,
crazy, yo. And I'm sick of me feeling this way daily. I'll always live my life till it's over. And I will not forgive those who hold me down. And I will never give up on moving forward. And I will never miss my chance, take it now. Never cease to fight for the things you think are right. Cause you just might find you control your own mind. Hey, you'll be fine, hey. Just take your time, hey. Enjoy the climb, hey. Enjoy the grind, hey. You never really know what's on the other side till you give that shit a try. Know the limit is the sky, hey. Make them take it back, what they said about you. Every time they doubt you, make that shit about you. Forget about the clout, yo. Okay, so guys, कैसे हैं आप? Gamer XMA with the side welcomes you all and Battle of Organizations Grand Finals play together, stay united. आपको यहाँ पर हम देखने को मिल जाएंगे चौथा मुकाबला, ये खेला जाएगा रैंगल के मैप के अंदर. इस बार टीम्स थोड़ी सी कम होने की वजह भी ये हो सकती है कि अब थोड़ा सा क्वालिफिकेशन तो टफ हो ही चुका है. फाइनल्स यहाँ पर आपके चल रहे हैं. फॉर्मेलिटी के लिए खेलना तो कई टीम्स ने लाजमी नहीं समझा. नहीं आई स्पोर्ट्स मेनिया के प्लेयर्स, मुझे नहीं दिखे यहाँ पर मॉडलिंग कॉप्स के प्लेयर्स भी. एंड कहीं ना कहीं हमारे पास लॉबी है 70 प्लेयर्स की. इवन अप्थ्रस के भी यहाँ पर तीन ही प्लेयर्स है, एक प्लेयर्स यहाँ पर कम ज़रूर रहेगा. बाकी सब लाइन अप यहाँ पर बिल्कुल पंक्चुअल, बिल्कुल प्रॉपर यहाँ पर खेलती हुई. एंड मिलेंगे आपको यहाँ पर एक हेल्दी कॉम्पिटिशन के साथ, ये 70 प्लेयर्स खेलते हुए देखने को मिलेंगे. एंड सेक्शन पर डालते हैं नज़र. 400 लाइक गोल बॉयज, बिल्कुल PLM OP, Leo OP. PLM is playing very good. This match is some or the other way very important for PLM just to confirm their first prize, because kahin na kahin yahan par thoda sa competition aa sakta hai, PMPC se bhi aa sakta hai. And thoda sa competition mein yahan par mujhe dekhne ko mili thi. वैसे तो एम कॉप्स की टीम के पास भी अच्छे पॉइंट्स थे, बट इस मैच में ना खेल के एम कॉप्स ने यहाँ पर अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी यहाँ पर अपने हाथों से गवाई जरूर है. कैट सेक्शन पर डालते रहेंगे नज़र, फ्लाई पाथ की तरफ तब तक रखते हैं नज़र. एंड कमिंग फ्रॉम नोवर अपनॉय, कमिंग फ्रॉम मिलिट्री बेस विल बी हेडिंग टुवर्ड्स जॉर्ज पूल हॉस्पिटल कटका एंड 10 हाउसेज बान हाउसेज. दीज एरियाज विल बी दी हॉट ड्रॉप, फेरी पेयर बिंग दी हॉट ड्रॉप, इम्बाइब के काफ़ी करीब ये हॉट ड्रॉप. एंड सिटी के एरिया तक जाती है, सिटी के रीजन तक जाती है हमारी टीम CGN. एंड अर्बन ई स्पोर्ट्स ओपन द चैट फॉर बैंटी 79 सुमंत CR. हाई ब्रो, व्हाट्सअप सुमंत. गाइज मेरा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मैं अपना इंस्टा का पेज खोल रहा हूँ, साथ साथ फॉलो करते जाओ, साथ साथ पाओ शॉट आउट. एंड मिलेंगे आपको यहाँ पर कुछ और बेनिफिट्स भी. आज ही मैं एक 10,000 रुपीज़ प्राइस पूल का इवेंट अनाउंस कर रहा हूँ. एंड उसके अंदर यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स रहेंगे जो अभी के लिए यहाँ पर फॉलो कर रहे हैं, तो जल्दी से जाओ फॉलो कर लो, पेज खोल रखा है, साथ साथ फॉलो करते जाओ, बेनिफिट्स अपने उठाते जाना. मिलेंगे आपको यहाँ पर मिलिट्री बेस पर एटलीस्ट दो टीम्स एंड दफा 302 की टीम एंड साथ में मैंगलोर गेमर्स के प्लेयर्स. दफा 302 की टीम के प्लेयर्स बिग क्लॉक, ये जाएंगे बिग एरियाज पर, यानी कि हमारे ये जो ऊपर ब्रिज का एरिया रहता है, अच्छी हाइट एडवांटेज यहाँ पर ब्रिज के रीजन पर मिलती है. यहाँ पर कितनी गन्स इन्हें मिलती है, बिकॉज सब कुछ मिल गया, अभी तक कोई गन नहीं मिली इन्हें. ये मिलेगी सस्ती DP PP बाइजन, यहाँ पर हो जाएंगे तुरंत प्रोन एंड पूरी इन्फॉर्मेशन गैदर करने के लिए बिल्कुल तैयार. ये गन कहीं ना कहीं आयरन साइड पर अच्छी ही चलती है. हुमाश आपको यहाँ पर मिल जाएंगे VSS इनके पास एंड थम बोए हम से खेल रहे हैं लग रहा है. केवलार यहाँ पर अभी के लिए जोन जाएगा एक ईस्टर्न एरिया पर फ्लाई पाथ से बिल्कुल उल्टा. पोचिंकी के रीजन पर हमें मिलेंगे दो टीम्स गेम ऑन एंड TNG की वहाँ पर एक अच्छी फाइट होती हुई. ऑल इन द मैच गन फाइट्स यहाँ पर पोचिंकी के रीजन पर एक अच्छा ड्रॉप क्लैश है. मैंगलोर गेमर्स के प्लेयर्स दफा 302 की टीम की तरफ करते हुए ग्रेनेड्स यहाँ पर डायरेक्ट रच जाने वाला है, डायरेक्ट क्लोज इन डालने वाला है. तो चलिए एक बार सीधा से नजर डालते हैं मिलिट्री बेस की तरफ. द
कर दिया जाएगा स्पॉट। क्लोज रेंज के चलते 302 की टीम क्या कर पाएगी यहां पर रिटालिएट। पेज को करेंगे रिफ्रेश। Acura OP, big shout out to you Acura OP, thanks for tuning into my Instagram Acura OP. You'll be having a decent amount of slot in the upcoming tournament I'll be organizing today. I'll be announcing it today. टॉमी का डैमेज प्री फायर अच्छे करेंगे रीलोड। सामने आपको मिल जाएंगे यहाँ पर मैंगलोर गेमर्स के प्लेयर्स। मॉली यहाँ पर जाएगी, मॉली अच्छी है, ये मॉली से डाउन एक प्लेयर जरूर होगा। दूसरा प्लेयर आया हेड करेक्शन, इनको भी कर दिया जाएगा नॉक। केवलर यहाँ पर अच्छे नॉक्स निकालते हुए स्पॉट कर लिया जाएगा। एक और नॉक, आखिरी प्लेयर को भी डाउन कर सकते हैं, करेंगे अपनी गन चिप शॉट गन से क्लच। 1v4 फॉर केलर, चारों के चारों किल्स इनके खाते में जाएंगे। केवलर ओपी इन द चैट, दफा 302 की ये टीम कर देगी यहाँ पर अपने आप को बाइज़त पर। ये एंड सजा है, मौत सजा है, लॉबी दे दी इन्होंने हमारी मैंगलोर गेमर्स की टीम को। बढ़िया क्लच से टॉमी यहां पर मोलोटॉव का अच्छा किया इस्तेमाल एंड किया शॉट गन पर स्विच एंड लेकर गए चारों के चारों किल्स अपने खाते में। Easy 1v4। बात करें यहाँ पर TNG गोहान की, पोचिंकी के रीजन पर मिल जाएंगे यहाँ पर TNG एंड साथ में गेम ऑन के प्लेयर्स। गेम ऑन के डिलन, फोरेस मान, साथ में कैन, OFC के प्लेयर्स इन्वॉल्व विद PLM। ओके सो दिस इज गोना बी फन इफ PLM यू नो माइट बी, अगर ये चीज मुमकिन हो सकी तो, अगर कुछ ऐसा सिचुएशन बनता है इफ PLM वोंट बी एबल टू यू नो कैपिटलाइज दिस फाइट, वोंट बी एबल टू डिफेंड दिस फाइट, देन इट्स गोना बी अ बिट प्रॉब्लम फॉर हैविंग दैट फर्स्ट पोजिशन इन द टेबल। आई बी रीलोडिंग माई इंस्टा वन मोर टाइम। और किसी को स्लॉट चाहिए ही नहीं क्या? लास्ट मैच डिनर ओपी, व्हाट आर अमेजिंग मैचेस वी आर हैविंग टुडे इन द ग्रैंड फाइनल्स। एंड कहीं ना कहीं यहां पर अर्ली फाइट हमें मिल सकती थी। लेजेंड गई है मेल्टा, केओडी नोवर अपनॉय, वेकेंट एरिया से इम्बाइट जाती है फेरी पियर। एनएक्सजी की टीम प्रीमॉक्स के रीजन पर बिल्कुल अकेली। सेंट्रलाइज एरिया पर केओडी ने OFC की टीम ना कोई कैजुअलिटी दी ना कोई ली एंड अपने रास्ते निकल जाएंगे। सीजन इन दैट जॉर्जो सिटी रीजन, CSK प्लेयर्स आपको मिल जाएंगे सिटी के रीजन पर। IYD की टीम भी सिटी पर है एंड OG यहां से निकल जाएगी सवनी के रीजन पर। नॉर्दर्न साइड से अपनी एंट्री लेकर जाएगी। अर्बन ईस्पोर्ट्स के प्लेयर्स आपको मिल जाएंगे स्लॉट नंबर 9 पर एंड कोई बहुत ज्यादा अर्ली फाइट्स हमें देखने को नहीं मिलने वाली है। Crazy 1v4, Arpita Jain, that was amazing and welcome to the stream. For those who are new to the channel, like and कर दीजिए, subscribe कर दीजिए, मुझे Instagram पे follow कर सकते हैं। अच्छे events आपको cast करता हुआ देखने को मिल जाऊंगा regular basis पर। आप लोगों के लिए underdogs के लिए अच्छी opportunities create करते रहेंगे and कहीं ना कहीं मैं एक आपके लिए वो messenger बन जाऊंगा जहां पर अच्छे events को आप तक information पहुंचाना। एंड खैर ये वाला तो मेरा ही अपना इवेंट है जो मैं खुद ही डाल रहा हूँ। 10,000 रुपीज प्राइस पूल का इवेंट, डिसेंट अमाउंट ऑफ स्लॉट्स ओनली फॉर अंडरडॉग्स। PMCO and PMPL invited teams in the semis and the finals. So कहीं ना कहीं अच्छी opportunity रहेगी, cast करूंगा इसे मैं खुद and मजा जरूर आएगा इस event में। तो join करने के लिए Insta पे follow कर सकते हैं, वहां पर आपको सारे registrations के details मिल जाएंगे, कर लीजिएगा and let's enjoy the event. साथ ही साथ यहां पर early fights की बात करें, CGN might get involved with the players very near to them in the Georgia City backyard region. I think we'll be having slot number 19, IYD will be having them around. So legit is nowhere involved in a fight. They are in the Milta region, pretty much a vacant areas, having no kills. Won't be able to involve in any of those fights because Milta is a very vacant area as of now. We'll show you legit. I will show you your team, but there's no point because no one is there around with them. Akira OP DMB करते हैं भाई, कौन से tournament की बात कर रहे थे 10K stream पे? मुझे तो कोई पोस्ट नहीं दिख रहा उससे रिलेटेड, आपको मिलेगा उससे पोस्ट। मैंने क्या बोला कि मैं शाम को अनाउंस करूंगा, पोस्टर बन चुका है, टूर्नामेंट अनाउंस कर दिया जाएगा डायरेक्टली। ओपी इन द चैट, गाइस लेजिट प्लेइंग, बिल्कुल खेल रही है लेजिट, आपको आपकी स्क्रीन पर देखने को मिल जाएगी। एंड कहीं ना कहीं CGN के प्लेयर्स करीबी मामले में, दफा 302 की टीम एक बार फिर से अब की बार इन्वॉल्व लेगी अपनी फाइट। करीबी मामला यहां पर LMG के प्लेयर्स के साथ एक अर्ली कैजुअलिटी देकर चले गए। 302 के थंब बॉय लेकर गए थे 1v4, नोवर अब नॉइज से निकल कर ये टीम यहां तक आ चुकी है। स्पॉट के लिए जाएगा DPA के ADS में, रेड डॉट के चलते डैमेज देने का सिनेरियो वाज डिसेंट। Where are you from? Nagarjun CS. I am from Delhi. TNG Gohan yahan par game on ke players ko kar rahe hain down, poaching ke region par aega chief fight.
TNG के प्लेयर्स यहाँ पर डाउन कर दिए जाएंगे। गेम ऑन के प्लेयर्स की अच्छी डोमिनेशन, क्लोज एनकाउंटर के लिए तैयार। मौली के चलते यहाँ पर किया एक और नॉक। TNG का आखिरी प्लेयर बच जाएगा, द नेम इज इमोर्टल। Immortal will be done very soon, getting that one knock with that TP, but there was no chance provided by Game On. They got four kills, they've got one decent casualty as well. So कहीं ना कहीं एक सिंगल किल जाएगा TNG के खाते में, एक सिंगल कैजुअलिटी जाएगी Game On के खाते में, but dominate करती हुई लेकर जाएगी तीन किल्स Game On. पोचिंकी का रीजन हुआ उनका। जॉर्ज सिटी के बैकयार्ड रीजन पर आपको मिल जाएगी टीम CGN, IYD के काफी ज्यादा करीब। अगर IYD की बात करूं तो इनके एंगल से दे आर नॉट एट ऑल प्रीटी मच यू नो लुकिंग फॉर सम फाइट्स इन द अर्ली मैचेस, बट आई थिंक नाउ इट्स अ टाइम टू टेक सम फाइट्स just because of the fact you'll be getting some decent position in the points table, because if you avoid the fights one more time then aapke liye khone ke liye aapke paas khone ke liye to kuch hai nahi, aane ke liye aap yahan par kill points le sakte hain. Are you from Kudre Mukh? I'm from Delhi bro. Where are you from? Arpita. Acha, Arpita se baat. Oh, can I call you Arpi? Okay, smart bombs hi chal rahi hai yahan par. Do स्पॉट कर लिया जाएगा पीएलएम के प्लेयर्स काफी ज्यादा करीब। किया था पिछले मैच में 1v4 सेकंड मैच में किया था पिछले मैच में, थोड़ा सा गेट कीप का सिनेरियो बन गया था, करीबी मामला यहां पर बनता हुआ। क्लोज एनकाउंटर के लिए बिल्कुल तैयार मिल जाएगी यहां पर सीएस के प्लेयर्स। वो बिल्कुल सामने से निकल कर चले जाएंगे। डीएमआर स्पेशलिस्ट यहां पर एक्सपर्ट लेकर जाएंगे खेल्स अपने खाते में। पीएलएम का एक अकेला प्लेयर यहां पर चुपचाप बैठा रहा एंड बाकी प्लेयर्स यहां से निकल कर चले गए। खाली कुकर गैस पर चढ़ा दिया। TGN के प्लेयर्स क्या करेंगे अटैक यहाँ पर, रिवाइवल भी दे दिया, DMR एक्शन भी देख लिया। किल्स कैपिटलाइज करने आसान नहीं होते एंड उसी चीज के टकरार में अभी भी टीम CGN आउट ऑफ द जोन, बिल्कुल जोन के बीचों बीच मिल जाएंगे आपको LMG के प्लेयर्स एंड PMPC के प्लेयर्स। इस वाली मैच में लॉबी थोड़ी सी हल्की, नंबर ऑफ प्लेयर्स थोड़े से कम, जिसके चलते अर्ली तीन जोन के अंदर तो हमें शायद फाइट नहीं मिल पाएगी, तीसरे या चौथे जोन के बाद ही हमें फाइट मिलेगी। DMPC 11 यहां पर अभी के लिए एंड देखना होगा अर्ली फाइट से किस तरीके से निकल कर आती है। स्पॉट कर लिया जाएगा यहां पर आपको मिल जाएंगे गेम ऑन के प्लेयर्स। ऑलरेडी इनके पास चार किल्स हैं, डिसेंट फाइट्स का यहां पर माहौल बनना चाहिए तो जरूर, बट अभी के लिए सब यहां पर थोड़ा थोड़ा अपना फाइट्स को अवॉइड करते हैं। यहाँ पर एक मौका है लेजिट के प्लेयर के पास, LSM वन शॉट के प्लेयर्स के पास। सामने से यहाँ पर 302 की टीम निकल कर चली गई व्हीकल के साथ एंड कहीं ना कहीं यहाँ पर देखना होगा क्या सिनेरियोस बनकर आते हैं। LSM के प्लेयर्स को डिसेंट डैमेज भी लग रहा है यहाँ पर। TGN की टीम लेकर जाना चाहेगी फाइट्स या नहीं, होल्ड कर रहे हैं, अटैक थोड़ा सा कम, स्पॉट कर रहे हैं, अच्छे एरिया को स्पॉट किया था। डाकू के पास यहाँ पर टीपी का स्प्रे देने का अच्छा मौका। ये मैच थोड़ा सा स्लो जरूर चला गया, काफी ज्यादा ये मैच स्लो चला गया, नंबर ऑफ प्लेयर्स यहां पर काफी ज्यादा कम हो गए एंड ओली मैच में थोड़ी सी फाइट्स भी हो चुकी थी। आ गया एक प्लेयर यहां पर, जरूर आ गया CSK STM, ये तीन प्लेयर्स के साथ में यहां पर घिर जरूर चुके हैं। स्प्रे इनको भी लगना चाहिए था जो कहीं ना कहीं बच के आराम से निकल कर चले गए, बट इस रिज पर भी इनके सामने यहां पर तीन से ज्यादा प्लेयर्स है। स्पॉट कर लिए जाएंगे एक बार फिर से, डिसेंट डैमेज एक बार फिर से इन्हें मिलेगा। जिधर जा रहे हैं अब वहां बंदे हैं, बगी भी डैमेज एंड ये लीजिए अब करा यहां पर BCR ने अटैक, लेकर जाएगी पहला किल। स्पॉट कर लिया जाएगा PMPC के प्लेयर्स BCR को कर रहे हैं डाउन, अच्छा फाइट यहां पर लेकर जाते हुए। PMPC ने पहला किल यहां पर कंफर्म भी कर दिया, करीबी मामला इम्बाइब के पास भी। शेल्टर के रीजन पर यहाँ पर सब आ चुके हैं, बाइक के सर भी यहाँ पर बैल का इस्तेमाल करते हुए दिया प्रोन शॉट, कर दिया यहाँ पर डाउन दो प्लेयर्स इनके ऑलरेडी डाउन है। करना होगा यहाँ पर तरुण को 1v2, अकेले बच गए हैं, अकेले बच गए हैं। सामने यहाँ पर आपको मिल जाएंगे NXG के प्लेयर्स, क्लोज आउट के चलते तरुण यहाँ पर बचा लेंगे अपनी टीम को। करा इनको भी नॉक, करा इनको भी फिनिश ऑफ, कर रहे हैं कन्फर्म, सिर्फ डॉट एच की है। बहुत बेटर रहेगा पहले खुद हील करके अपने प्लेयर्स को रिवाइवल दे दे। फाइव के प्लेयर्स की फाइट थोड़े से अलग एंगल से निकल कर आती हुई, सीधा यहां पर रशिन डालना चाहेंगे। NXG के स्कल यहां पर दो प्लेयर्स के साथ, आई थिंक NXG के फॉक्स यहां पर, फ्यूजिक यहां पर ये डाउन कर रहे हैं इनके पूरे प्लेयर्स को, पूरा फिनिश ऑफ करेंगे। अब दिखाना चाहूंगा वापस से रिवाइवल कितने को दे पाएंगे तरुण, एक ही प्लेयर के साथ अभी भी 1v1 की फाइट में इन्वॉल्व।
1v2 ऑलरेडी कर चुकी है, क्या इंबाइब के तरुण ने, यस तरुण के नाम से जो जाने चाहते थे, क्या कर पाएंगे यहां पर 1v3। दो अच्छे किल्स निकाले, पहला दिया था प्रोन शॉट, दूसरा दिया था अच्छा हेड चेस का नतीजा, गाड़ी के पीछे आ चुके हैं रिवाइवल देने के लिए, बट आई थिंक पहले रिवाइवल देना चाहेंगे सैफ को, जो कि शायद नहीं दे पाएंगे, थोड़ा सा लेट जरूर हो जाएंगे। अब दूसरे को रिवाइवल देने की बारी, थोड़ा सा 1v1 का फाइट वहां पर बना, अवॉइड करना चाहा था उस फाइट को, एंड यहां पर अब के लिए टीम सीजीएन के एक प्लेयर को जोन से होना पड़ गया नॉकआउट, ना मिले उतने हीलिंग्स जोन के बाहर ही ये फाइट में इन्वॉल्व। ये ड्रॉप मुझे वैसे भी कभी नहीं पसंद आता, एंड इस ड्रॉप को ये छोड़ देना चाहिए, बिल्कुल भी अच्छा ये ड्रॉप नहीं है। शॉट कर लिया जाएगा, अच्छे एरियाज की फाइट कवर करते हैं, बिल्कुल जोन के बीचों बीच शायद यहाँ पर एक बार फिर से इम्बाइब के पास मौका, एनएक्सजी की टीम निकल कर चली जाएगी केओडी के पास, अच्छा मौका यहाँ पर थर्ड पार्टी किल्स लेकर जाने का, बच जाएंगे सिर्फ 16 टीम्स यहाँ पर अभी के लिए, एंड केओडी के किंग स्पॉट कर लिए जाएंगे इम्बाइब के प्लेयर्स, एक नॉक जरूर कर सकते थे यहाँ पर केओडी के किंग, बादल के पास था मौका, हेड चेस जरूर किया था, स्प्रे दिया था वहां पर, डॉट एचपी जरूर किया था, थोड़ा सा आगे जाकर यहाँ पर अटैक कर सकते हैं केओडी के प्लेयर्स, व्हीकल लेकर जाना चाहेंगे, व्हीकल इनकी बड़ी प्यारी, ओए होए होए क्या ही व्हीकल की स्किन, यूएस कम थार ज्यादा, तो मणक मोड़न होता थार रखिया बुलेट तारा किया पटाके पोणनु रीजियन प्लेयर्स, क्या हाल है माया वी ओपन द चैट ब्रो, थैंक यू सो मच, बिग शाउट आउट टू रीजियन प्लेयर्स, वेलकम टू द स्ट्रीम मेरी जान, एंड कहीं ना कहीं जोन के बीचों बीच थोड़ी थोड़ी नोक झोंक, थोड़ी थोड़ी फाइट्स निकलती जा रही है, आईवाईडी के प्लेयर्स ने किया यहाँ पर फॉल बैक, फाइट्स यहाँ पर सब कर रहे हैं, वॉइड सेंट्रलाइज एरिया पर सब आ चुके हैं, इम्बाइब के आई थिंक दो ही प्लेयर्स बचाएंगे, जी हाँ दो ही प्लेयर्स के साथ यहाँ पर सेंटर होल्ड कर अच्छे किल्स निकालने की कोशिश, सौरभ कुमार मैं भी ओपी, थैंक यू सो मच ब्रो सौरभ कुमार, थैंक यू सो मच, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कनेक्ट कर सकते हैं मेरे साथ, पा सकते हैं मौका खेलने का इन्हीं मैचेस के अंदर, बाइब के तरुण यहां पर की मामला, यहां पर एनएक्सजी के फिजिक भी, लेजेंड की टीम निकल कर आ चुकी है, मिल्टा के एरिया को छोड़ चुकी है, अब इनके पास मौका क्लोज एनकाउंटर बनाने का, फाइनली यहां पर धीरे धीरे जोन जब तक छोटा नहीं होगा तब तक फाइट्स वैसे भी नहीं बनेगी, वैसे ही सिर्फ 52 प्लेयर्स है, आखिरी मुकाबला ग्रैंड फाइनल्स यहां पर महज एक फॉर्मेलिटी काफ़ी टीम्स के लिए, बिकॉज कहीं ना कहीं मेरे हिसाब से पीएलएम की टीम ही ये बी जीत कर जाने वाली है, करीबी मामले के चलते 302 की टीम को भी कर दिया जाएगा एक और कैजुअलिटी से रूबरू, एंड कहीं ना कहीं ये क्लोजिंग के लिए आप तैयार भी हैं, पॉट कर लिया जाएगा डीएमआर का एक्शन, साथ में यहां पर डीपी भी, 4x के चलते सिनेरियो नहीं बन पाएगा, बिग क्लॉक यहां पर, बिग क्लोक डैमेज देने का मौका, अच्छे कवर पर आ चुके हैं, स्प्रेस कनेक्ट करने का सिनेरियो था, दफा 302 की टीम को अभी भी यहां पर फाइट्स नहीं मिल पाई, टीम सीजीएन जोन के काफी ज्यादा बार बहुत ही ज्यादा लेट, लेजिट की अभी कोई खास फाइट नहीं है, यहां पर लेजिट के चोको गॉड बीच आ चुके हैं थोड़ी सी उसी रिच की तरफ, सैंडविच सिचुएशन यहां पर स्पॉट करा, कार 98 का एडियस अच्छा खोला था, अच्छा वहां पर एम कनेक्ट करने का प्रयास था जो कि बन नहीं पा रहा, बट अब शायद बन सकता है, जी नहीं अभी भी नहीं बना, कोशिशें जारी किया स्पॉट, कार 98 का फटका नहीं चटका, होल्ड करते हुए लेजिट के चोको गोड यहाँ पर अभी के लिए ये वाले स्क्वाड हाउसेस को अपना एरिया बनाना चाहेंगे, एंड ये कहीं ना कहीं बेहतर भी, इन प्लेयर्स के साथ सामने यहाँ पर एनएक्सजी के प्लेयर्स एक नॉक कर ही स्लैमिंग डालना बिल्कुल ठीक रहेगा, एंड कहीं ना कहीं 302 के केवलार ही यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे जो पहले नॉक निकालेंगे एंड उसके बाद क्लोजिंग डालने में ही बेहतर रहेगा, क्या करेंगे फॉल बैक या फिर डार्क क्लोजिंग डाल दिया यहाँ पर नॉक कर सकते थे पहले, बट अच्छा हुआ कि खुद नॉक नहीं हुए, एंड आ चुके डार्क स्लैम इनके लिए, एक प्लेयर ऑलरेडी डाउन द रिज है, कवर के अंदर नहीं है, बाहर ही आ चुके हैं, ये 2v3 का ये सिनेरियो रहने वाला है, प्री नेट्स को कर चुके हैं, प्री नेट्स यहाँ पर ऑलरेडी इनके हाथ में, कहीं ना कहीं ये प्री नेट इन्हीं के प्लेयर को ना लग जाए,
पॉलीज जा रही है पैनिक रूम के अंदर, भी आ सकता है कुछ। आया ग्रेनेड पैनिक रूम में, स्पॉट कराएगा अच्छे रीजन को, नेड वहां पर हो गया वेस्ट एंड कहीं ना कहीं केवलार का रहेगा इंतजार फ्रॉम द एंगल ऑफ एनएक्सटी फिजिक। गौरव को कर दिया डाउन, अब थ्रस्ट वर्सेस सीजीएन, बाहर से लग गया बहुत डैमेज लग गया, हील करना होगा यहाँ पर। फर्स्ट एड पॉप इन कर दिया, क्लोज इन डालने का बिल्कुल ठीक समय, केवलार के पास इससे अच्छा मौका नहीं होगा, कर दिया उन्हें भी डाउन। अकेला प्लेयर यहाँ पर NXG का, बिल्कुल अकेला, स्मोक कर देंगे बट उसका कोई खास फायदा नहीं। अक्यूरा गेमिंग, मैंने अपने जो इंस्टाग्राम पर डीएम करा ना, मैंने उसको पढ़कर यहाँ पर स्ट्रीम पर रिप्लाई भी कर दिया था उसका। NXG स्कल को भी कर दिया डाउन, बालकनी के अंदर एंट्री लेकर कर दिया डाउन एंड आई थिंक यहाँ पर टीम CGN देखते ही देखते शायद फिनिश ऑफ भी हो गई। हाँ यहाँ पर फिनिश ऑफ हो चुकी है, अब थ्रस्ट की फाइट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी साथ में IYD के प्लेयर्स। क्वीन के डार्क यहाँ पर दो प्लेयर्स के साथ हैविंग 4 किल्स विद देम, एक अच्छी एंट्री लेकर जाना चाह रहे हैं एंड शायद वो मिल भी जाएगी। सदर्न इंडिया पर यहाँ पर अच्छी फाइट मिल सकती है, लेजिट की टीम एक अच्छी रोटेशन को फॉलो अप करती हुई। मिलेगा यहाँ पर मौका सभी को एंड कहीं ना कहीं कर सकते हैं आप यहाँ पर लाइक एंड सब्सक्राइब जिसने अभी तक नहीं किया एंड इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं, मुझे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा एंड खेलने का मौका पा सकते हैं एक 10,000 रुपये प्राइस पूल का इवेंट एंड कास्ट करूँगा उसे मैं ही। OFC के प्लेयर्स एक अच्छी फाइट में इन्वॉल्व, फाइनली यहाँ पर कुछ फाइट्स हमको देखने को मिलेंगी PMPC के प्लेयर्स के साथ यहाँ पर एंड नेड आया, बड़ा बेहतरीन ये ग्रेनेड आया। दोनों ही जगहों से यहाँ पर नेड्स का ट्रेड होता हुआ। आई थिंक PMPC के लिए थोड़ा सा टफ टाइम बिकॉज इस एरिया पर अभी के लिए तो ये काला डाकू ही है अकेले जो बच गया। एल इवेंट यहाँ पर काफी ज्यादा पीछे है, क्या कर पाएंगे 1v3 गेम से डैमेज देने का प्रयास अच्छा कर सकते हैं। एक नॉक तो बड़ा अच्छा करा इन्होंने भी कर, तो प्लेयर भी डाउन है पीछे से, आ चुके थे इवेंट भी, काला डाकू फिर से अकेले। AKM का प्री फायर कनेक्शन देने की कोशिश, निकल कर जा सकते हैं बाहर, रीलोड भी करना है अभी तो लग रहा है ये क्लच कर सकते हैं बट नहीं, यहाँ पर काला डाकू बिल्कुल आसानी के साथ यहाँ पर हो गए फिनिश ऑफ। एक नॉक अच्छा था बट उसके बावजूद वहाँ पर चीज़ें उतनी ज़्यादा इफेक्टिव नहीं। OFC की टीम लेकर जाएगी खेल्स, लेजेंड के प्लेयर्स इन द सदर्न रीजन, कहीं ना कहीं यहाँ पर डीजन फाइट्स हो रही हैं, एक तरफा फाइट्स हो रही हैं, यहाँ पर कॉम्पिटिटिव फाइट्स थोड़ी सी कम। वापिस एक बार 302 केवलार की टीम, इस बार 6 किल्स के साथ, ये ग्रेनेड जाएगा शैक के अंदर तो आई थिंक यहाँ पर डार्क को तो डाउन कर ही दिया जाएगा। सामने से ग्रेनेड आया भी है बट जाने वाला अच्छा रेड यहाँ पर अकेले, केवलार एक बार फिर से ग्रेनेड के साथ, ऑलरेडी अच्छे किल्स लेकर जा चुके, ये वाला नेड ओवर कुक था, अंदर जाएगा डार्क को करेंगे फिनिश ऑफ, रेड यहाँ पर बच जाएंगे अकेले। 1v1 का मौका, नेड आएगा सीधा मुंह पर, ये गाड़ी की मोलोटॉव, ये डैमेज देने का प्रयास कहीं ना कहीं रेड के लिए बहुत टफ टाइम है। हाइप की फाइट यहाँ पर होती हुई, हाइप के साथ लेकर जाएगी अर्बन की टीम वो किल्स अपने खाते में, वेट यहाँ पर कर रहे थे, मिल गए इनको 2 किल्स। कहीं ना कहीं सेंट्रलाइज एरिया पर OG के रेड जो भागने की कर रहे हैं कोशिश, शायद उन्हें वो चीज़ अलाउ नहीं की जाएगी, फिनिश ऑफ उन्हें भी कर दिया जाएगा। इवन KOD की भी यहाँ पर फाइट होती हुई, प्री नेट्स यहाँ पर करेंगे क्लोज एनकाउंटर के अंदर, यहाँ पर BCR वर्सेस KOD, ओ माय गॉड दिस फाइट्स गोना बी फन। जाएगा KOD वजीटो वो यहाँ पर काफी ज्यादा डैमेज देकर चले आएंगे KOD वजीटो यहाँ पर अभी के लिए। KOD वजीटो सामने यहाँ पर आ जाएगी वन शॉट की टीम भी, इवन BCR के प्लेयर्स भी यहाँ पर मौजूद हैं। आई थिंक BCR के प्लेयर्स के पास यहाँ पर ग्रेनेड्स की थोड़ी सी शॉर्टेज है, वरना ऊपर प्लेयर्स को नेड आउट करने में ज्यादा प्रॉब्लम तो नहीं होनी चाहिए। थोड़ी के विजिटो यहाँ पर अकेले बचे हुए हैं एंड कुछ खास प्रॉब्लम तो नहीं होनी चाहिए इन्हें डाउन करने में। क्या KOD के विजिटो BCR को कर पाएंगे डाउन? जाएगा डाउन या नहीं KOD के वजीटो को,
काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर होल्ड चलता हुआ। लेजेंड की टीम पहुँच जाएगी अपने जोन के अंदर काफ़ी आसानी से। वेस्टर्न एरिया से अपनी रोटेशन शुरू कर रही है जोन के कॉर्नर कॉर्नर से। ये देखिए आप लेजेंड की रोटेशन कितनी आसानी से मिल जाएगी जोन के अंदर एंट्री भी। इवन अर्बन ईस्पोर्ट्स के प्लेयर्स को भी अच्छी एंट्री। IYD इन द वेरी सेंटर, OFC इन द जोन सेंटर एंड कहीं ना कहीं यहाँ पर गेम ऑन के प्लेयर्स भी अपनी रोटेशन इनिशिएट करते हुए डाउन कर दिया जाएगा। यहाँ पर नंबर ऑफ टीम्स बहुत ज्यादा कम हो चुकी हैं। अभी चौथा ही जोन चल रहा है, सिर्फ 32 टीम्स बची है। BCR को डाउन कर दिया जाएगा। LS के प्लेयर्स यहाँ पर अच्छी फाइट लेकर जाएंगे। वन शॉट के प्लेयर्स यहाँ पर अच्छी फाइट लेकर जाएंगे। LSM के पीयूष इन दैट फाइव सामने यहाँ पर अकेला प्लेयर KOD के वजीटा अभी भी होल्ड करते हुए। मॉलीज यहाँ पर आ रही है। अच्छा अटैक इनके ऊपर अब होने वाला है। अकेले जरूर बच जाएंगे। AKM से डैमेज देने का पूरा प्रयास करेंगे। एजिट की टीम आराम से पहुंच जाएगी जोन के अंदर। KOD Vegito AKM is what they gonna use. Back to back चौथा ये मैच एंड कहीं ना कहीं इस वाले मैच में कॉम्पिटिशन बिल्कुल ना के बराबर। फाइनल्स के अंदर जिस तरीके से टीम्स खेली हैं, इस तरीके से पूरा इवेंट खेली होती तो कहीं ना कहीं एक तरफा पॉइंट स्टेबल ना होता। PLM को इतनी ज़्यादा मैन एडवांटेज ना मिली हुई होती। PLM कितनी आसानी से ये इवेंट जीत गई पता भी नहीं चला। टीम के पास खेल उतना ज़्यादा नहीं है पर 302 की टीम अब यहाँ पर अच्छा परफॉर्म करने की कोशिश में। गेमॉन की टीम लेजेंड के साथ फाइट में इन्वॉल्व। शिफ्ट लेंगे जल्दी से। लेजेंड की फाइट यहाँ पर स्पॉट कर लिया जाएगा। गेमॉन के प्लेयर्स यहाँ पर लेजेंड का POV दिखाना भी जरूरी। यहाँ पर शहरी को कर दिया डाउन। प्री नेट्स यहाँ पर करेंगे। चोको गॉड के यहाँ पर अच्छे नेट्स कनेक्ट होते हुए। क्या ये वाला नेट भी कनेक्शन बना पाएगा? लो एस यहाँ पर स्मोक भी करेंगे, विजन ब्लॉक भी करेंगे, अटैक भी करेंगे। प्री नेट्स यहाँ पर आते हुए चारों ही तरफ से। लेजेंड के प्लेयर्स यहाँ पर ऑल इन अटैक के अंदर अगी लेकर फ्लैंक डालना चाहेंगे। एक सिंगल कैजुअलिटी भी है लेजेंड के प्लेयर्स एंड कहीं ना कहीं मेरा ये मानना कि लेजेंड के प्लेयर्स अब जो ये फ्लैंक डाल रहे हैं ये इन्हें किल्स देकर जरूर जा सकता है। एजिट वेनम भी फॉल बैक कर रहे हैं। ये फिर से फाइट्स अवॉइड कर रहे हैं। ये फिर से फाइट्स अवॉइड कर निकल जाएंगे। गेमॉन की टीम को भी छोड़ दिया। बच जाएंगी सिर्फ 8 टीम्स एंड बच जाएंगे इनकी टीम का एक अकेला प्लेयर। रिवाइवल देने की रहेगी दरकार। सामने थम बॉय अकेले। क्या PLM के प्लेयर्स इन्हें भी कर देंगे डाउन? केलवार इज ऑलमोस्ट आउट। HP विल बी एबल टू प्रोवाइड इन द रिवाइवल? नो, छोड़ दिया जाएगा यहां पर रिवाइवल। आते आते रिवाइवल छोड़ दिया एंड मिल जाएंगे यहां पर IYD के प्लेयर्स जो कहीं ना कहीं OFC के साथ गाड़ी के नीचे से डैमेज दे रहे हैं। डाउन किया यहां पर। बेहतरीन ग्रेनेड भी IYD के मस्जिद OP। Only 25 प्लेयर्स इन द मैच। सामने यहाँ पर OFC की टीम, IYD के मैजिड यहाँ पर ये कर सकते हैं ग्रेनेड या फिर इनके ऊपर भी आने वाला है ग्रेनेड। अब गाड़ी के पीछे रिवाइवल देने आ चुकी है। मैजिड यहाँ पर कर पाएंगे गाड़ी के नीचे एक नेड। गाड़ी के नीचे एक नेड करके कर सकते हैं एक नॉक। राइट साइड से 2 प्लेयर्स आ रहे हैं। क्या 1v2 कर पाएंगे? अच्छा प्री नेड, अच्छा स्मोक। यहाँ पर कहीं ना कहीं मौका इनके पास 1v2 करने का मौका। ADS खोला, डाउन कर दिया जाएगा। IYD की गोस डाउन। यहाँ पर अच्छा परफॉर्म करती भी OFC की टीम। दे हैव गॉट सम डीसेंट 8 किल्स विद देम, विल बी प्रोवाइडिंग दैट रिवाइवल वेरी इजीली। लेजेंड की टीम्स ने हाथ की फाइट वहाँ पर अवॉइड जरूर की। गेम ऑन की टीम को दिया वहाँ पर एक और मौका। PLM की टीम यहाँ पर होल्ड करती हुई। अभी के लिए कुछ खास किल्स नहीं है बट काफ़ी इजीली टॉप 7 में अपनी जगह बना ली। एंड ये वाला मैच कुछ ज़्यादा ही ऐसा लग रहा है जैसे क्लासिक का मैच चल रहा हो। बिल्कुल कॉम्पिटिटिव लेस ये वाला मैच जा रहा है एंड एक तरफा जो टीम्स थी वो डोमिनेशन के अंदर। PLM खेल रही है बढ़िया, OFC बहुत बढ़िया खेल रही है। आई थिंक ये वाले मैच के चलते OFC पॉइंट्स टेबल में काफ़ी ज़्यादा उलटवेर करने वाली है। अगर OFC ने लेजेंड के साथ भी ये वाली फाइट निकाल ली तो कहीं ना कहीं शशि भाई की ये टीम कर जाएगी डोमिनेट। OFC की ये टीम कहीं ना कहीं पॉइंट्स टेबल में उलटफेर बहुत ज़्यादा कर देगी। गेम ऑन की टीम को कर दिया डाउन। वन शॉट के प्लेयर्स यहाँ पर गेम ऑन के प्लेयर्स को कर रहे हैं डाउन। करीबी मामला फ्रॉम लेजेंड अल्फा एज वेल। ये नेट्स अच्छे करते हैं बट उसके बाद फिर अटैक नहीं करते। बट अब यहाँ पर लेजेंड की टीम बढ़ चुकी है आगे। OFC के बाप को करेंगे नॉक। लेजेंड अल्फा AKM से एक नॉक, ग्रेनेड से एक नॉक। OFC जो पलटवार करना चाह रही थी क्या करेंगे उसे अलाउ? हील यहाँ पर करने का मौका शायद नहीं दिया जाएगा। सलमान बॉय के चलते यहाँ पर गाड़ी आगे। एक ही प्लेस यहाँ पर बच जाएगा OFC के सीनियर। और HP ऑलरेडी है। ये तो बहुत ज़्यादा टॉप टाइम है। लेजेंड की टीम काफ़ी आसानी से ये वाले किल्स अपने खाते में लेकर जाएगी। OFC की टीम को यहाँ पर कर दिया जाएगा फिनिश। अब बात करें गेम ऑन की, इन्होंने अपने .HP के प्लेयर को दे दिया जाएगा इजीली रिवाइवल एंड कहीं ना कहीं बहुत ही आसानी के साथ गेम ऑन की टीम भी यहाँ पर मैच के अंदर वापसी बनाते हुए। एक बार फिर से डिलन एस यहाँ पर PLM के प्लेयर्स को डाउन कर रहे हैं। अर्बन के प्लेयर्स, अर्बन वर्सेस PLM, इट्स गोना बी अ गुड फाइट। वेटरन सिनेरियो है, बहुत ज़्यादा नीचे चले जाएंगे। मिल जाएगा यहाँ पर हील अप करने का एक और मौका। पिछली बार मौका दिया था लेजेंड की टीम ने, क्या इस बार भी दे देगी मौका?
आउट करने की कोशिश, डैमेज देने की कोशिश। लेजिट के चोको गॉड यहाँ पर पत्थर के पीछे कॉन्स्टेंट है यहाँ पर अभी के लिए। फाइट्स लगातार मिलती जा रही है लेजिट की टीम को। हाइप एंड पीएलएम की टीम साथ में यहाँ पर दफा 302 का वो अकेला प्लेयर जिसका नाम है थम बॉय। 8 किल्स इनकी टीम के पास है, क्या ये आराम से होल्ड करके इन सबको लड़ने दे एंड आराम से चिकन डिनर के लिए, आराम से टॉप 2 के लिए होल्ड करता रहे। जोन जाएगा एक नॉर्दर्न शिफ्ट, जी नहीं, लेजिट की टीम इज इनसाइड द जोन वेरी इजीली। हाइप की टीम भी यहाँ पर जोन के अंदर जाना चाहेगी एंड आई थिंक रोटेशन बिल्कुल एकदम से ही इनिशिएट कर देंगे। लेजिट की टीम यहाँ पर काफी आसानी से ये मैच के अंदर डोमिनेशन, 7 किल्स इनके पास आ चुके हैं। जोन का एडवांटेज भी इनके पास है, मैन एडवांटेज भी अभी के लिए इनके पास है, और क्या चाहिए, कुछ नहीं। यहाँ पर कर दिया जाएगा नेड, वाहेगुरु दीदी सा, ये नेड कनेक्ट हो जाएगा, मजा आ जाएगा। बट यहाँ पर LSM के मॉड PLM को कर रहे हैं डाउन, टफ टाइम यहाँ पर फॉर PLM भी। PLM के प्रेस की तरफ डालते हैं नजर, PLM के शैन यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। टॉडिस भी यहाँ पर कर दिया, किल्स यहाँ पर कर रहे हैं कन्फर्म, मिला पहला किल, हो गई बोनी। एजेट यहाँ पर बेहतरीन परफॉर्मेंस करती हुई इस बार एंड ये वाला नेट शायद कनेक्शन बना भी सकता है। पीछे से वो अकेला बचा हुआ प्लेयर, हाथ में नहीं थी गन, हवा में चल रहे थे मुक्के। आई थिंक शैन को पहले रिवाइवल दे देना चाहिए, शैन को पहले हील कर लेना चाहिए, बट थम बॉय को यहाँ पर डैमेज देकर जा रहे हैं। वापिस से डैमेज, वापिस से कवर, डाउन कर दिया थम बॉय को। राइट साइड पर वहां पर मिल जाएंगे आपको वन शॉट की टीम के प्लेयर्स, फर्स्ट एड यहाँ पर पॉप इन करेंगे, सामने से यहाँ पर इजीली रिवाइवल भी मिल जाएगा। गेम ऑन की टीम के यहाँ पर दोनों प्लेयर्स अभी भी पत्थर के पीछे, लेजेंड की टीम को मिल जाएगा यहाँ पर डिसेंट टाइम कवर अप करने का, हील अप करने का। मॉली यहाँ पर जाएगी, क्या ये मॉली काफी रहेगी, काफी ज्यादा ये पीछे कर दी जाएगी मॉली, काफी ज्यादा पीछे। वन शॉट की टीम यहाँ पर इजिली रिवाइवल दे दिया जाएगा, गाड़ी के पीछे प्री फायर्स, वन शॉट वर्सेस PLM, अच्छा ये फाइट, अच्छा ये सिनेरियो। काफी आसानी से यहाँ पर 3 किल्स के साथ प्रबल दावेदारी लेकर जाने की कोशिश में अर्बन स्पोर्ट्स के प्लेयर्स भी। लेजिट भी यहाँ पर प्रबल दावेदारी चिकन डिनर की, लेजिट भी यहाँ पर अच्छा कंपटीशन देकर गई है चारों ही मैचेस के अंदर। ग्रैंड फाइनल्स यहाँ पर बड़ा जबरदस्त परफॉर्मेंस मेरे हिसाब से लेजिट अल्फा का निकल कर आता हुआ, लेजिट के वेनम एंड चोको गॉड। स्पॉट कर लिया जाएगा लेजिट के वेनम, लेजिट के अल्फा यहाँ पर अभी के लिए एंड ओकेनेस हाइप के प्लेयर्स यहाँ पर, अर्बन स्पोर्ट्स के प्लेयर्स यहाँ पर। अब जाएगा जोन एक बार फिर LSG के फेवर में एक बार फिर, बट LMG क्यों यार, जिस एंगल से जा रहे हैं वहां पर ऑलरेडी आपको मिल जाएंगे PLM के प्लेयर्स। पर्पल माफिया की ये टीम चोको कर रहे हैं फाइट्स, लेजिट चोको कर रहे हैं अटैक, 8 किल्स ऑलरेडी। पीछे से आ जाएगी अर्बन की टीम, नाउ इट्स अ टाइम टू रिटेलिएट विद अर्बन। नीचे से एंट्री लेकर जाना चाह रहे हैं ढिलन यहाँ पर अकेले, PLM की टीम को मिलेगी एंट्री, हाइप यहाँ पर प्रोन हो जाएगी। राइट साइड पर एक और प्लेयर जीवित है एंड उसका नाम रहने वाला है ढिल्लो एस, ये होल्ड कर सकते हैं, ये वेट कर सकते हैं। नॉट एवन टेंट को कितनी आसानी से स्पॉट कर चुकी है, बहुत बेटर रहेगा अगर यहाँ पर गन फायर करें ही ना, चलाएं ही ना गोलियों को, होल्ड करें बस। नेट्स जा रहे हैं, क्या ये नेट्स काफी रहेंगे। लेजिट की टीम यहाँ पर अच्छे एरियल व्यू की तरफ हम जाना चाहेंगे और ऊपर जाऊंगा उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ सबके एरियाज। PLM अभी के लिए नॉर्दर्न रीजन पर, ईस्टर्न पर आपको मिल जाएगी वन शॉट की टीम। लेजिट इन द वेरी सेंटर, एक अकेला प्लेयर यहाँ पर अभी के लिए आपको गेम ऑन का भी मिल जाएगा, साथ में यहाँ पर हाइप के प्लेयर्स, अर्बन ई स्पोर्ट्स के प्लेयर्स। आई थिंक वहां पर उनको डाउन कर दिया जाएगा या नहीं, जी नहीं, लेजिट विल विन दिस इवेंट, बट उसके लिए लेजिट को इस मैच में चिकन डिनर लेकर जाना काफी ज्यादा आवश्यकता है उस चीज की। लेजिट के चोको गॉड यहाँ पर एंड वेट करते हैं गाइस, शायद यहाँ पर मौका बन जाए। लेजिट के प्लेयर्स यहाँ पर अटैक कर रहे हैं एंड PLM की टीम यहाँ पर जोन से डैमेज लेकर जा रही है, वन शॉट के प्लेयर्स को किया डाउन। PLM के क्रेजी बॉय पिछले मैच में किया था एक बड़ा जबरदस्त 1v4, उनके अंदर एंट्री मिलना टॉप डॉट HP, PLM विल बी डाउन, PLM विल बी आउट ऑफ द जोन, PLM इज ओवर इन द मैच नाउ, फिनिश ऑफ कर दिया जाएगा। ओह नो, PLM गोज डाउन, ये अब फाइनल मौका, ये अब फाइनल मौका। नाउ इट्स अर्बन वर्सेस लेजेंड, नाउ इट्स अर्बन वर्सेस लेजेंड, थ्री ऑफ दोस प्लेयर्स फ्रॉम लेजेंड, चारों प्लेयर्स यहां पर जिंदा। अर्बन के डाउन यहां पर करने की कोशिश, नॉट ए कंटेंट गोज डाउन, मैन एडवांटेज कर दी बराबर। जोन के बाहर यहां पर एक प्लेयर ढिलन वहां पर अकेले वेट करते हुए, लेजेंड के दो प्लेयर्स यहां पर बच जाएंगे, लाइबिलिटी क्लोजिंग के लिए तैयार है लेजेंड वेनम वर्सेस हाइप। नॉट ए कंटेंट अवल यहाँ पर देने की कोशिश, लेजिट के अल्फा यहाँ पर अभी के लिए डैमेज देने की पूरी कोशिश करते हुए, देखना होगा क्या सिनेरियोस इनके लिए बनकर आते हैं। हाइप के लाइबिलिटी यहाँ पर एक अच्छा एंगल क्रिएट करती हुई,
देखना होगा सिनेरियो क्या निकल कर आता है, कितना अच्छा यहाँ पर फाइट निकल कर जा पाते हैं। हाई लायबिलिटी एक अलग एंगल पर एक अच्छे मौके के साथ, वहाँ पर वो प्लेयर काफ़ी अकेला काफ़ी आराम से होल्ड करता हुआ, सिर्फ 12 मीटर जोन के अंदर जाना है एंड ये अकेला प्लेयर शायद चिकन भी लेकर चला जाए जब इन दोनों की फाइट्स हो रही हो। मज़ा आएगा ये सिनेरियो देखने में, मज़ा ज़रूर आएगा। एमोन का ये प्लेयर बिल्कुल अकेला, ये अकेला बंदर बन सकता है इन दोनों बिल्लियों की बाजी फाइट्स में, बाजी मार सकता है। दोनों बिल्लियों को लड़ने दो, तुम आराम से देखो आराम से खेलो एंड बिना गोली चलाए बस होल्ड करो एंड वेट करो इन लोगों की फाइट्स के होने का। आई क्या अपेक्षा यहाँ पर करेंगे कुछ ग्रेनेड्स कनेक्शंस बनाने की कोशिश है। लेजेंड के अल्फा नीचे आ जाएंगे तो अब तो स्पॉट करना ही पड़ेगा, अब तो फायर करना ही पड़ेगा। लेजेंड एक प्लेयर शॉट है, लेजेंड एक प्लेयर शॉट है, यहाँ पर हाइप की टीम अब करेगी अटैक, करना ही होगा यहाँ पर अर्बन को अटैक। अर्बन के पास मौका जाएगा ग्रेनेड जोन के बाहर, लेजेंड कुछ भी मुश्किल नहीं है। आई थिंक ये मैच अर्बन के हाथ का मैच है, भी कर दिए जाएंगे लेजेंड का वो आखिरी प्लेयर कर दिया जाएगा, इन्हें भी डाउन, जोन के बाहर भी हैं। बहुत ही ज्यादा आसानी के साथ ये मैच मेरे हिसाब से अर्बन की टीम लेकर जा सकती है। की टीम यहां पर कोशिश का भी जारी है, जोन का एक बेहतरीन कॉर्नर इनके पास, माई गॉड क्या ही कॉर्नर मिला इनको जोन का, कुछ छोड़ दिया यहाँ पर, स्मोक्स पे स्मोक्स करते जा रहे हैं। लेफ्ट साइड से अगर कोई प्लेयर आएगा तो उसे तो कर दिया जाएगा डाउन एंड 2v3 का ये सिनेरियो, क्या लेजेंड की टीम कर पाएगी गाइस। लेजेंड और अर्बन लेजेंड की टीम यहाँ पर AKM इनके पास 11 किल्स है, हाइप की टीम के पास भी यहाँ पर 8 से 10 किल जरूर होंगे, 1 किल्स हैं अभी के लिए, 3 किल्स और 2 किल्स और मिल जाएंगे, 8 किल्स का चिकन डिनर हो सकता है, वहां पर 3 किल्स मिल जाएंगे तो 14 किल्स का चिकन डिनर लेकर जाएगी लेजेंड एंड पॉइंट्स टेबल में मिल जाएगी बड़ी बेहतरीन जगह। उसे यहां पर कर रहे हैं, पेशेंस यहां पर रखे हुए हैं, ज्यादा मूवमेंट नहीं दे रहे हैं, हाइप के लायबिलिटी यहां पर अच्छे एम के साथ अच्छे पेशेंस के साथ स्पॉट नहीं होना चाह रहे हैं एंड स्काउटिंग करते हुए स्टेप मिल रहा है, इन्हें स्टेप मिल रहा है, जान चुके हैं कि अब घर के अंदर ही प्लेयर है। हाइप लायबिलिटी यहां पर, जून का डैमेज भी मिल रहा है उन्हें भी एंड लेजेंड चोको गॉड को यहां पर कर चुके हैं स्पॉट की वो घर के अंदर है अभी के लिए। फोकस करेंगे एक बार फिर से, एबिलिटी के पास अगर थ्रोएबल्स होते यूटिलिटीज होती तो कहीं ना कहीं अंदर करने में कुछ खास प्रॉब्लम नहीं होती। हाइप के एपिक्स तो बिल्कुल कुछ मूवमेंट नहीं दे रहे, ना ही दे रहे हैं मूवमेंट यहां पर क्योया। टफ टाइम यहां पर दोनों ही टीम्स के लिए, पहला अगर नॉक हो गया, अगर यहां पर पहला नॉक निकल गया अर्बन की टीम का तो कहीं ना कहीं मेरा मानना लेजेंड के लिए टफ टाइम, बट यहां पर कर दिया जाएगा फिनिश ऑफ एंड देखते ही देखते विनर चिकन डिनर लेकर जाएगी अर्बन की ये टीम। लुक एट द रिजल्ट्स एंड लुक एट द पॉइंट्स दे हैव गॉट, 8 किल्स का चिकन डिनर, बेहतरीन परफॉर्मेंस यहां पर लेजेंड की भी लेकर जाएगी, बड़े जबरदस्त 11 किल्स विद द टॉप 2 पोजीशन। गेम ऑन की टीम भी अच्छा खेली, 6 किल्स इनके पास इन टॉप 3। LSM वन शॉट की टीम 5 किल्स के साथ इन टॉप 4। पर्पल माफिया प्रबल दावेदार इस टूर्नामेंट को जीतने के, 3 किल्स के साथ इन टॉप 5। 302 की जो टीम थी इनके पास आ जाएंगे 8 किल्स एंड OFC की टीम ने भी बेहतरीन फाइट्स ली थी, 8 किल्स के साथ अपनी जगह बनाई टॉप 7 के अंदर। दीज आर ऑल द रिजल्ट्स इन फ्रंट ऑफ योर स्क्रीन। आई होप यू गाइस हैव एंजॉयड ऑल द 4 बैक टू बैक मैचेस कास्टेड बाय गेमरएक्स मायावी, ऑर्गेनाइज्ड बाय इंबाइब बैटल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। दिस वाज ग्रैंड फाइनल्स, वी हैव कंप्लीटेड ऑल द मैचेस, दिस वाज द वेरी लास्ट मैच फॉर द इवेंट। प्ले टुगेदर स्टे यूनाइटेड इज व्हाट इंबाइब्स गॉट टू से एंड मी बीइंग द कास्टर आई वुड सजेस्ट यू ऑल टू ग्राइंड हार्ड, keep supporting everyone and get support in return. So make sure you follow me on my Instagram handle as well and I'll be there to support you every time. We'll be announcing an event in the very evening after 6 p.m. and you guys can register that event very easily. 10,000 is the prize pool, free entry is what we're gonna keep it up and we'll be taking a leave as of now. Being the caster, GamerX Mai with this side, signing off. Thank you for having me. This event was one of the best initiatives in the ban period and I salute Imbai for keep innovating such ideas and creating such opportunities for all the players around having in the community. Thank you so much for having me. Bye-bye. Stay safe. Stay healthy. And you guys can join me on OP Officials. I'll be streaming that semi-finals last day of OP Officials on their channel. Tab tak ke liye, bye-bye. Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down.
time, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow. And I know that I'll be great, how putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the noise. The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off beating their own words like pastries. Hate me, and you better find some fucking safety. I'm coming in hot like a bad bitch in pasties. They can't save me, no I ain't lazy, no. But society has me going so crazy, yo. Don't blame me, no my mind's hazy, yo. And I'm sick of me feeling this way daily. I'll always live my life till it's over. And I will not forgive those who hold me down. And I will never give up on moving forward. And I will never miss my chance, take it now. Never cease to fight for the things you think are right. Cause you just might find you control your own mind, eh? You'll be fine, eh? Just take your time, eh? Enjoy the climb, eh? Enjoy the grind, eh? You never really know what's on the other side till you give that shit a try. Know the limit is the sky, eh? Make them take it back, what they said about you. Every time they doubt you, make that shit about you. Forget about the clout, yo. Fuck the word of mouth, yo. Keep your head down, yo. Work until you found, yo. Fight until you make it, yo. Don't think it, no, just take it. Don't wait for someone to break it. Take control, then don't just take it, eh? You can make it happen, you just gotta take some action. Take the ship and be the captain. Head on out and don't look back, yeah. I will always live my life till it's over. And I will not forgive those who hold me down. And I will never give up on moving forward. And I will never miss my chance, take it now.
so live it right. Keep your friends tight and your family in sight. Never cease to fight for the things you think are right, cause you just might find you control your own mind. Hey, you'll be fine, hey, just take your time, hey. Enjoy the climb, hey, enjoy the grind, hey. You never really know what's on the other side till you give that shit a try. Know the limit is the sky, hey. Make them take it back, what they said about you. Every time they doubt you, make that shit about you. Forget about the clout, yo, fuck the word of mouth, yo. Keep your head down, yo, work until you found, yo. Fight until you make it, yo, don't think it, no, just take it. Don't wait for someone to break it, take control, then don't just take it, hey. You can make it happen, you just gotta take some action. Take the ship and be the captain, head on out and on the back, yeah. I will always live my life till it's over. And I will not forgive those who hold me down. And I will never give up on moving forward. And I will never miss my chance, take it now.